Hello students, a warm welcome to JKSHA classes. This is Professor Chartered Accountant Dhaval Thakkar. I'll be taking revision for Accounting Standards of Group 2, that is nothing but paper number 5, Advanced Accounting. So, I'll be taking revision of these accounting standards in a sequence in which you are supposed to study. So, let us start one by one. So, first accounting standard hum lene ja rahe, that is nothing but AS4. Contingencies and events occurring after balance sheet date. आपको already पता है ये contingencies AS29 में transfer हो चुकी है. So AS29 is nothing but provisions, contingent liability and contingent assets. So majority सारी की सारी contingency अलग standard में shift हो गई है. But still यहाँ पे AS4 में provision for doubtful debts. ये एक contingency अभी भी यहाँ पे covered है. That is the reason ये standard का नाम change नहीं किया. Else majority all the contingencies are transferred to new accounting standard. That is nothing but AS29. Now, so in this particular standard, the main focus will be on events occurring after balance sheet date. अभी events occurring after balance sheet date होता क्या है? Events occurring after 31st March, that is nothing but after balance sheet date, but up to the books of accounts are approved by the board of director or I can say approved by the governing body. So, ye do particular date ke beech mein jo bhi events honge, sir, that will be called as events occurring after balance sheet date. Now, events occurring after balance sheet date are categorized into two parts or two categories, adjusting event and non-adjusting event. So, adjusting event means the events which required adjustment in the current financial statement only. Non-adjusting event, just ko hum next financial year mein, next financial statement mein adjust karenge. To sir, adjusting event ko current financial statement mein hi adjust karna hai. Current financial year ke hi financial statement mein adjust karna hai. Non-adjusting event ko sir, next year ke financial statement mein adjust karenge. Next year ke financial statement mein record karenge. Haan. But even though it is a non-adjusting event, hume usko current year ke financial statement mein at least director's report mein disclose karna padega. So we have to give at least disclosure. Now, sir, adjusting event matlab kya? Adjusting event ke liye do condition. Pehla, 31st March को event के related कोई existing condition होनी चाहिए. 31st March, balance sheet date पे कोई condition exist करनी चाहिए. And after 31st March, we will get some additional evidence which will help to record that transaction at what amount. So basically, what I am trying to say, sir, in case of adjusting events provide additional evidence that assist in the estimation of amount relating to conditions existing on the balance sheet date. तो ये हो गया मेरा first part. Sir, balance sheet date पे कोई condition exist करनी चाहिए. 31st March को कोई condition exist करनी चाहिए. And then 31st March के बाद sir, हमें एक additional evidence मिलेगा which will help us to estimate the amount of that event and हम उसको record कर सके. तो sir, that is nothing but the adjusting event. Quickly एक example देता हूँ. Sir, 31st March के पहले, let us say 25th of March को हमारे डेटर के प्रीमाइसेस में बहुत बड़ी आग लग गई एंड सर 10th ऑफ अप्रैल को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो गया. तो सर ये पर्टिकुलर जो इवेंट हुआ, जो इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो गया, वो मुझे मेरे करंट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ही एडजस्ट करना है नहीं करना है? तो सर आंसर इज ऑब्वियसली यस, बिकॉज 31st मार्च को सर कंडीशन एग्जिस्ट कर रही थी कि भाई वो पर्टिकुलर कस्टमर डेटर है, उसके प्रीमाइसेस में बहुत बड़ी आग लगी है, उसका फाइनेंशियल कंडीशन ऑलरेडी खराब है एंड सर फाइनली 10th ऑफ अप्रैल को वो इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो चुका है. तो सर 31st मार्च को कंडीशन एग्जिस्ट कर रही थी, उसके रिलेटेड हमें एडिशनल एविडेंस कब मिला? तो सर 10th ऑफ अप्रैल को, विच विल हेल्प अस टू एस्टिमेट द अमाउंट ऑफ दैट पर्टिकुलर इवेंट टू रिकॉर्ड इन द करंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट. सो सर दिस इज नथिंग बट द एडजस्टिंग इवेंट. नाउ एडजस्टिंग इवेंट के अंदर एक एक्सेप्शन है, दिस इज एक्सेप्शन एंड विच इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट, विच सेज इफ योर गोइंग कंसर्न अजम्पशन स्टैंड्स इनवैलिड, मतलब अगर कोई पर्टिकुलर इवेंट के वजह से आपका गोइंग कंसर्न अजम्पशन वैलिड नहीं रहता है, देन दैट पर्टिकुलर इवेंट विल बी कंसिडर एज एडजस्टिंग इवेंट even though relating to that additional event there is no condition existing on balance sheet date. मतलब 31st मार्च को कोई condition exist नहीं कर रही है, उसके बाद सर एक additional evidence मिला और एक इनसे कोई particular event हुआ है जिसके वजह से सर आपका going concern assumption valid नहीं रहता, तो still that will be considered as adjusting event because मेरा सर going concern assumption ही valid नहीं है, मेरा business बंद होने वाला है. So सर 31st मार्च को भले कोई condition exist नहीं कर रही थी, but सर जो 31st मार्च के बाद event हुआ है जिसके वजह से मेरा going concern assumption valid नहीं है, in that particular case, sir
we will consider that event as adjusting event, even though 31st March ko condition exists nahin kar rahi hai. So you can see this. Adjusting events may provide evidence that the fundamental accounting assumption of going concern is not appropriate. So based on this, there's one question. You can see question number one. An earthquake destroyed a major warehouse of Eco Limited on 20th of May 2017. Okay. The accounting year of the company ended 31st March 2017. Sir, matlab ye jo bhi loss wagara hua hai, earthquake ne jo major warehouse destroy kiya, that is on 20th of May. To sir, 20th May ko hua, to sir, 31st March ko to koi condition exist kari nahi hai ki bhai, sir, ye earthquake already pehle hi aa gaya tha, loss pehle hi ho gaya tha, nothing like that. So sir, ideally dekhenge to sir, 31st March ko koi condition exist nahi kari, to ye non-adjusting hona chahiye. But if you can see here, they have given the word here, major warehouse. So, here you have to give your alternate answer that because of this earthquake which has destroyed our major warehouse, if the going concern assumption is not valid, then definitely this will be considered as adjusting event. They have given the word major. They have given the word major warehouse. The accounts were approved on 30th June 2017. The loss from the earthquake is estimated at 30 lakhs. State with reason whether loss due to earthquake is an adjusting or non-adjusting event and how the fact of loss is to be disclosed by the company. So again, here the word major warehouse they have given. So there is a huge loss. So there is a possibility our going concern assumption will not be valid. So alternate answer, definitely you have to mention based on going concern assumption. Okay. Non-adjusting event, you can see here they have written that non-adjusting events do not affect balance sheet figures. It means you are not supposed to adjust in current financial year. But the impact of these events have to be appropriately disclosed in the director's report. So with this, your AS4 is over. Let us move to the next accounting standard, that is nothing but AS5. AS5 is nothing but your P&L statement. ये आपका क्या है पीएनएल स्टेटमेंट. मतलब मैं बोलता हूं सर AS5 ने रिक्वायरमेंट दिया कि भाई पीएनएल अकाउंट रखें से पीएनएल स्टेटमेंट बनाना चाहिए. अभी तो क्या कंपनीज के लिए देयर इज अ कंपनीज एक्ट 2013 व्हिच ओनली गिव्स द फॉर्मेट फॉर पीएनएल स्टेटमेंट एंड बैलेंस शीट. बट कंपनीज एक्ट 2013 के पहले कंपनीज एक्ट 1956 था, वहां पे तो कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट का फॉर्मेट नहीं दिया था. तो देयर वाज अ रिक्वायरमेंट ऑफ AS5. AS5 का रिक्वायरमेंट है कि भाई ऑर्गेनाइजेशन को, बिजनेस को पीएनएल अकाउंट, पीएनएल स्टेटमेंट बनाना चाहिए. अब इन दिस पर्टिकुलर पीएनएल स्टेटमेंट, लेट अस क्विकली बाइफरकेट द आइटम्स इनटू ऑर्डिनरी एक्टिविटी एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्टिविटी. सो प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम ऑर्डिनरी एंड प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्टिविटी. ऑर्डिनरी एक्टिविटी इट मींस इट इज रिलेटेड टू बिजनेस. बिजनेस है तो सर ये एक्टिविटी होगी. एक्स्ट्राऑर्डिनरी मतलब सर इट इज नॉट रिलेटेड टू बिजनेस, इट इज बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ द बिजनेस. सो now in ordinary activity again I will bifurcate into two areas. So first is nothing but the normal item or normal activity, and second is nothing but the exceptional. Second is nothing but the exceptional. So even though exceptional items comes under ordinary activity only, but it is still different from the extraordinary activity. So I'm repeating once again, sir ye jo ordinary activity hai iske andar maine do part kiye hai, normal and exceptional. So this part is nothing but your normal and this part is nothing but your exceptional. Sir, normal item, let us say example wages paid, salary paid, normal jo routine aapke items hote hai wo. Exceptional item, main wapas bol raha hu, exceptional item is nothing but the part of the ordinary activity only, but it will differ from the normal items based on size, nature or incidence that their disclosure is relevant to explain the performance of the enterprise. So let us say example सेल ऑफ मशीनरी. सर हमने मशीनरी बेचा. अब मशीनरी बेचा तो आपको ऐसा लगेगा सर वो तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी होना चाहिए. बॉस, फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज रिलेटेड टू योर बिजनेस ओनली. अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो सर देयर विल बी अ ट्रांजैक्शन विद रिस्पेक्ट टू परचेस ऑफ मशीनरी, सेल ऑफ मशीनरी. डेफिनेटली सर, लेट अस एग्जांपल मशीनरी का एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ इज ओवर, सो एट द एंड ऑफ द यूजफुल लाइफ सर हम उसको स्क्रैप करेंगे या बेचेंगे, तो सर वो ट्रांजैक्शन तो आने ही वाला है. इट मींस इट इज रिलेटेड टू बिजनेस, इट इज रिलेटेड टू बिजनेस. बिजनेस है तो वो होगा ही, बट
बेस्ड ऑन द फ्रीक्वेंसी, क्या ये सेल ऑफ मशीनरी फ्रीक्वेंटली होने वाला है? द आंसर इज नो. सो दिस विल नॉट बी कंसिडर एज नॉर्मल, दिस विल बी कंसिडर एज एक्सेप्शनल. वो एक्सेप्शनल गिना जाएगा. सो यू कैन सी हियर, बेस्ड ऑन साइज, नेचर, इंसिडेंट्स, दैट द डिस्क्लोजर इज रिलेवेंट, बिकॉज दोज आर नॉट इन नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस. दे आर रिलेटेड टू बिजनेस एक्टिविटी ओनली, दे आर रिलेटेड टू योर ऑपरेटिंग और आई कैन से द ऑर्डिनरी एक्टिविटी ओनली, बट दे आर एक्सेप्शनल इन नेचर. सो दे हैव गिवन हियर द एग्जाम्पल. Also, write down of inventories to NRV, disposal of fixed asset, disposal of long-term investment, litigation settlement, etc. So these are nothing but the exceptional item which are forming part of the ordinary activity only. मतलब simple language में अगर मैं बात करूँ तो सर business है तो ये होगा ही. मतलब अगर हम business कर रहे हैं तो सर ये exceptional item भी आएगी. So exceptional items are still related to business activities only, but based on the size, nature, incidents, frequency of the transaction, it is differing from the normal item. Second is nothing but the extraordinary activities. Now, extraordinary activities are basically clearly distinct from the ordinary activity. मतलब it is not related to business. मतलब ऐसा नहीं है कि भाई अगर हमें business करना है तो ये extraordinary activities आएंगे ही आएंगे. तो सर ऐसा नहीं है. जैसे कि say example, loss due to fire, loss due to earthquake, loss due to enemy attack, government grants become refundable, attachment of property, loss due to enemy attack and etc. So definitely these are not डायरेक्टली रिलेटेड टू बिजनेस. मतलब मैं ऐसा नहीं बोल सकता हूँ कि भाई मैं बिजनेस कर रहा है तो सर ये आइटम्स आएगी ही आएगी. इट इज नॉट लाइक दैट. तो सर दीज आर नॉट रिलेटेड टू द डे टू डे बिजनेस ऑपरेशन, और आई कैन से इट इज नॉट रिलेटेड टू द बिजनेस एक्टिविटी. सो एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स आर इनकम्स और एक्सपेंस दैट अराइज फ्रॉम इवेंट्स और ट्रांजेक्शन दैट आर क्लियरली डिस्टिंक्ट फ्रॉम ऑर्डिनरी एक्टिविटीज ऑफ द एंटरप्राइज. नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज नथिंग बट द डिस्क्लोजर पार्ट. सर ये जो एक्सेप्शनल आइटम है एंड ये जो एक्स्ट्रॉर्डिनरी आइटम है उसका हमें डिस्क्लोजर कैसे देना है? सो आपने पीएनएल स्टेटमेंट का फॉर्मेट ऑलरेडी देखा हुआ है इन कंपनी फाइनल अकाउंट्स. तो पीएनएल स्टेटमेंट और आई कैन सी इन मेनी अदर चैप्टर्स वेयर यू हैव प्रिपेयर्ड कंपनीज पीएनएल स्टेटमेंट. सो वहां पे एक रिक्वायरमेंट है, दैट इज नथिंग बट प्रॉफिट और लॉस बिफोर एक्सेप्शनल एंड एक्स्ट्रॉर्डिनरी आइटम्स. देन आप एक्सेप्शनल आइटम का एडजस्टमेंट देखोगे, देन प्रॉफिट before extraordinary item, then you will give the adjustment or I can say effect for the extraordinary item, and then profit after extraordinary item. So you have to clearly give the impact on profit or loss of this exceptional item and extraordinary item. So here they have also mentioned, you can see this particular line, disclosure is relevant to explain the performance of the enterprise for the period. So here you have to show the impact of this exceptional item and extraordinary item on your P&L. So आपको clearly उसका effect बताना है, that is profit or loss before exceptional and extraordinary item, then the adjustment, and last profit or loss after exceptional and extraordinary item. It means हमें हमारे stakeholders को बताना है कि भाई ये हमारा profit or loss before exceptional and extraordinary item है, and then इसका हमने adjustment किया, and then ये हमारा final profit है. ठीक है, let us move to the next part, that is nothing but changes in accounting estimate. अभी चेंजेस इन अकाउंटिंग एस्टिमेट क्या होता है, तो इसके अंदर सबसे बेस्ट एग्जांपल आता है, दैट इज समथिंग बट डेप्रिसिएशन. आपने डेप्रिसिएशन के अंदर कुछ क्वेश्चन भी देख रहेंगे AS 10 में, दैट इज नथिंग बट चेंज इन द डिटरमिनेंट्स ऑफ डेप्रिसिएशन. डिटरमिनेंट्स मतलब सर एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ चेंज हो गया या एस्टिमेटेड स्क्रैप वैल्यू चेंज हो गया, तो सर डेफिनेटली आपका डेप्रिसिएशन का अमाउंट भी चेंज होगा. बेसिकली अगर मैं बात करूँ तो डेप्रिसिएशन इज नथिंग बट व्हाट सर, डेप्रिसिएशन इज नथिंग बट द एस्टिमेटेड अमाउंट ओनली. तो सर वो चेंज हो सकता है? द आंसर इज येस सर, वो चेंज हो सकता है. सो बेसिकली अगर मैं डेप्रिसिएशन का फॉर्मूला लिखूँ, सो डेप्रिसिएशन का SLM का फॉर्मूला इज नथिंग बट द ओरिजिनल कॉस्ट माइनस एस्टिमेटेड स्क्रैप वैल्यू डिवाइड बाय एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ. सर ये ओरिजिनल कॉस्ट ना यही सिर्फ एक एक्चुअल फिगर है, बाकी एस्टिमेटेड स्क्रैप वैल्यू एंड एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ बोथ आर एस्टिमेटेड फिगर. तो सर जो मेरा डेप्रिसिएशन का अमाउंट रहेगा दैट विल आल्सो बी एस्टिमेटेड फिगर ओनली. नाउ If there is a change in estimated scrap value or estimated useful life later on, तो definitely sir आपका depreciation का amount भी change होगा. Simple logic है, because sir depreciation is based on these estimated figures, and if that estimated figures will change, your depreciation will also change. So let us say example, original cost of the asset is nothing but 2 lakhs, बराबर है, minus estimated scrap value is nothing but 20,000, and the estimated useful life is nothing but 10 years. तो सर यहाँ पे एवरी ईयर डेप्रिसिएशन कितना आएगा? 18,000 का डेप्रिसिएशन आएगा. अब 8 साल तक हमने डेप्रिसिएशन चार्ज किया, 9th ईयर के बिगनिंग में आइडियली रिमेनिंग यूजफुल लाइफ तो 2 इयर्स होना चाहिए, बट देन वी केम टू नो ड्यू टू अ बेटर मेंटेनेंस प्रोग्राम
सर हमारा ये जो एसेट है उसका रिमेनिंग यूजफुल लाइफ इज नॉट 2 years, रिमेनिंग यूजफुल लाइफ इज 4 years, मतलब टोटल लाइफ 12 years हो गया। तो सर डेफिनेटली 9th ईयर ऑनवर्ड्स हमारा डेप्रिसिएशन का अमाउंट चेंज होगा, एंड डेफिनेटली हम 9th ईयर ऑनवर्ड्स ही हमारे डेप्रिसिएशन का अमाउंट चेंज करेंगे। इट मींस वी आर गोइंग टू गिव इफेक्ट प्रोस्पेक्टिवली, हम रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं देंगे। रेट्रोस्पेक्टिव मतलब क्या, डे वन से ईयर वन से सारा डेप्रिसिएशन का अमाउंट रिकैलकुलेट करेंगे। ईयर टू, ईयर थ्री, ईयर फोर, ईयर फाइव, आर वी गोइंग टू डू दैट? द आंसर इज नो, हम ऐसा नहीं करने वाले हैं। So definitely here what we are going to do, तो सर हम prospective effect देंगे। Prospective मतलब immediate effect से changes करेंगे, that is nothing but changes in accounting estimate। तो सर अगर हमारे figures, estimated figures change होंगे तो सर हमारा depreciation का amount भी change होगा। Now here if you can see, the estimates can be revised if this particular line, changes occur regarding the circumstances on which the estimates are based as a result of new information, more experience, subsequent development. Those are more information, subsequent development, or again say new information ke wajah se hame kuch pata chala ki sir ye asset ka value aur not value basically sir asset ka useful life aur badh sakta hai, to sir useful life aur badh sakta hai, to definitely sir in that case our depreciation amount will change. So this is nothing but changes in accounting estimate. Now this particular line is very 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 important. Revision of accounting estimate is not an extraordinary item or a prior period item. Matlab ye jo mere accounting estimate change hue, kya ye extraordinary item hai? The answer is no sir, it is related to business only. Matlab it is nothing but very much normal. Sir maine pehle estimate kiya tha ki mera asset ka useful life 10 years hoga, but sir now the estimated useful life is coming to 12 years. To theek hai, matlab it is something like कि भाई ये बिजनेस कर रहे तो ऐसा हो ही नहीं सकता, हमारे अकाउंटिंग एस्टिमेट चेंज हो ही नहीं सकते, समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी? द आंसर इज नो सर। तो सर चेंजेस इन अकाउंटिंग एस्टिमेट सर इज नथिंग बट वेरी मच ऑर्डिनरी ओनली, तो सर ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। दूसरा इट इज नॉट इवन प्रायर पीरियड आइटम्स। अभी प्रायर पीरियड आइटम्स मतलब क्या, तो सर प्रायर पीरियड आइटम मतलब थर्ड स्टेज ऑफ रेक्टिफिकेशन, पास्ट रेक्टिफिकेशन। लेट अस एग्जांपल 2 साल पहले, 3 साल पहले अगर से एग्जांपल कुछ एरर हो जाता है तो जिसका हम करंट ईयर में रेक्टिफिकेशन कर रहे हैं। इफ यू रिमेंबर फाउंडेशन में चैप्टर था रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स, उसमें थर्ड स्टेज था, एक होता था फर्स्ट स्टेज दैट इज रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर बिफोर प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस, दूसरा होता था आफ्टर प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस बट बिफोर क्लोजर ऑफ फाइनल अकाउंट्स, एंड थर्ड स्टेज इज नथिंग बट रेक्टिफिकेशन इन द नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर, मतलब आफ्टर क्लोजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। सो सर दिस इज नथिंग बट द प्रायर पीरियड आइटम। तो क्या अकाउंटिंग एस्टिमेट चेंज होना हमारा रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स है? द आंसर इज नो। मतलब यहाँ पे देखो, ये मेरे वाले एग्जाम्पल में पहले मैंने एस्टिमेट किया था कि एसेट का यूजफुल लाइफ कितना होगा, 10 ईयर्स होगा। कितना होगा? 10 ईयर्स। तो 10 ईयर्स तक ये एसेट का मैं यूज करने वाला हूँ, पहले मैंने ऐसे एस्टिमेट किया था, बराबर है? अब मेरा एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ चेंज हो गया, 10 से 12 हो गया। तो क्या पहले मैंने एरर किया था? द आंसर इज नो सर। पहले जितना मेरे पास इन्फॉर्मेशन अवेलेबल था उसके बेसिस के ऊपर मैंने एस्टिमेट किया कि 10 साल चलेगा, बट नाउ सर मैंने पहले ही रिपीट किया था, बेस्ड ऑन द बेटर मेंटेनेंस प्रोग्राम, सर अभी ये एसेट का यूजफुल लाइफ बढ़ गया है, 10 से 12 साल चलेगा, तो बेस्ड ऑन न्यू इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट डेवलपमेंट सर ये एसेट का यूजफुल लाइफ बढ़ गया। तो सर क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ पहले जो मैंने एस्टिमेट किया था वो मेरी गलती थी, एरर था? द आंसर इज नो। पहले जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल था उसके बेसिस के ऊपर मैंने 10 ईयर्स एस्टिमेट किया, अब और इन्फॉर्मेशन मिली, लेटेस्ट डेवलपमेंट मिला, तो सर उसके बेसिस के ऊपर आई एम सेइंग इट इज नथिंग बट 12 ईयर्स। तो सर ये मेरा पास्ट रेक्टिफिकेशन नहीं है, दिस इज नॉट रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स। सो ह्योर they are saying, I'm repeating once again, revision means a change in accounting estimate is not an extraordinary item or prior period item. Now classification of change in accounting estimate, ab ye classification kya hai, to dekho the effect of change in an accounting estimate should be classified under the same classification in the statement of profit or loss as was used previously for the estimate. Matlab aapka original estimate jo category mein tha, आपका ओरिजिनल एस्टिमेट जो कैटेगरी में था, तो चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट भी वही कैटेगरी में आएगा। मतलब आपका ओरिजिनल एस्टिमेट ऑर्डिनरी एक्टिविटी में बिलोंग करता है, तो चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट भी आपका ऑर्डिनरी एक्टिविटी में ही बिलोंग करता है। अगर आपका ओरिजिनल एस्टिमेट एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम में बिलोंग करता है, एक्टिविटी में बिलोंग करता है, तो आपका चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम में ही और एक्टिविटी में ही बिलोंग करेगा। चलो एग्जाम्पल, सर हमने ना डेटर के लिए एक प्रोविजन क्रिएट किया था 5% डेटर के लिए प्रोविजन क्रिएट करना, दैट इज नथिंग बट योर ओरिजिनल एस्टिमेट विच इज नथिंग बट योर ऑर्डिनरी एक्टिविटी ओनली, बराबर है? अब
बेस्ड ऑन द लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सर हमें पता चला कि डेटर तो इंसॉल्वेंट हो गया है, ऐसे एग्जांपल उसकी हालत और खराब हो गई, तो हमने सोचा कि और प्रोविजन क्रिएट करते हैं। तो सर हमारा प्रोविजन का अमाउंट चेंज हुआ, पहले लेट अस एग्जांपल 10% किया था, अब हम 25% करना चाहते हैं। तो सर हमारे एस्टिमेट चेंज हुआ, तो दिस इज नोन एज चेंजेस इन अकाउंटिंग एस्टिमेट, दिस इज नोन एज चेंजेस इन अकाउंटिंग एस्टिमेट। अब हमारे एस्टिमेट चेंज हुआ है, सो इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन मैं बोलता हूँ ये चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट है, इसको भी मैं ऑर्डिनरी एक्टिविटी ही में ही कैटेगराइज करूंगा, बिकॉज मेरा ओरिजिनल एस्टिमेट भी क्या था सर ऑर्डिनरी एक्टिविटी, तो सर चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट भी क्या रहेगा ऑर्डिनरी एक्टिविटी ओनली। ठीक है ना, दूसरा एग्जाम्पल लेट अस से हमारे फैक्ट्री में आग लग गई, आग लगने की वजह से हमारे गुड्स डिस्ट्रॉय हो गए, एंड सर अभी मुझे उसका एनआरवी एस्टिमेट करना पड़ेगा। मैं बोलता हूँ सर जिसका कॉस्ट 10,000 था, अब मैं बोलता हूँ सर इसका एनआरवी 4,000 रुपया आएगा। नाउ एनआरवी अगेन इट इज नथिंग बट दी एस्टिमेटेड फिगर ओनली, एस्टिमेटेड अमाउंट ओनली, तो बोलता हूँ सर 4,000 आएगा। सो हमने इन्वेंट्री वैल्यूएशन किया लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी, तो ये जो आग लगने की वजह से जो नुकसान हुआ दैट विल बी कैटेगराइज एज एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्टिविटी, बराबर है ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी। Now, ये गुड्स नेक्स्ट ईयर तक भी हमारे पास ही पड़े, ये बीके ही नहीं है, जिसका मैंने एनआरवी अज्यूम किया था 4,000 रुपीज, एस्टिमेट किया था 4,000 रुपीज, सर अभी भी वो हमारे पास ही पड़े हैं। ठीक है, तो अगेन 31 मार्च को मैं जब एनआरवी एस्टिमेट कर रहा हूँ, तो नाउ आई एम सेइंग सर 4,000 भी मुश्किल है, लेट अस से 3,000 मिलेगा। अब 4,000 से सर 3,000 पे मैं आ गया, मेरे अकाउंटिंग एस्टिमेट चेंज हुआ, बिकॉज जो मेरा एस्टिमेट ओरिजिनल एस्टिमेट था वो मेरा क्या हो गया चेंज हो गया, 4,000 से 3,000 पे आ गया। सो दिस विल बी नोन एज चेंजेस इन अकाउंटिंग एस्टिमेट। सो चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट विल हैपन बेस्ड ऑन न्यू इन्फॉर्मेशन, लेटेस्ट डेवलपमेंट इन द केस एक्सेट्रा। तो सर अभी जो चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट हुआ है और 1,000 रुपए का जो लॉस है, दैट विल ऑल्सो बी कंसिडर एज एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्टिविटी, और आई कैन से इट विल बी कैटेगराइज अंडर एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्टिविटी ओनली, बिकॉज मेरा ओरिजिनल एस्टिमेट एक्स्ट्राऑर्डिनरी था, तो सर ये जो रिवाइज एस्टिमेट है वो भी क्या रहेगा मेरा एक्स्ट्राऑर्डिनरी ही रहेगा। ठीक, नेक्स्ट कंसेप्ट इज नथिंग बट चेंजेस इन अकाउंटिंग पॉलिसीज, ये सेम हमने AS1 में देखा था, दैट इज नथिंग बट डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी। डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी के अंदर एक पार्ट था चेंजेस इन अकाउंटिंग पॉलिसी, क्या ऑर्गेनाइजेशन हम अपनी अकाउंटिंग पॉलिसी चेंज कर सकते हैं फ्रीक्वेंटली? द आंसर इज नो सर, फ्रीक्वेंटली तो चेंज नहीं कर सकते, बट अगर उनको उनकी अकाउंटिंग पॉलिसी चेंज करनी है दे कैन चेंज इफ इट इज रिक्वायर्ड बाय लॉ, AS और मैनेजमेंट। मैनेजमेंट का जो थर्ड पॉइंट है उसके अंदर मैनेजमेंट को जस्टिफाई करना पड़ेगा दैट दिस चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी विल रिजल्ट इनटू बेटर प्रेजेंटेशन ऑफ प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। नाउ द फॉलोइंग आर नॉट चेंजेस इन अकाउंटिंग पॉलिसी, सेकेंड वाला थोड़ा ईजी है, द अडॉप्शन ऑफ न्यू अकाउंटिंग पॉलिसी फॉर इवेंट्स और ट्रांजेक्शन विच डिड नॉट अकर प्रीवियसली। मतलब मैं बोलता हूँ कि हमने कोई अकाउंटिंग पॉलिसी अडॉप्ट की है, वो ट्रांजैक्शन के लिए की है जो ट्रांजैक्शन पहले हुए ही नहीं थे, सो ऑब्वियसली दिस विल नॉट बी कंसीडर्ड एज चेंजेस इन अकाउंटिंग पॉलिसी, सर ये तो हमने नई अकाउंटिंग पॉलिसी अडॉप्ट की है। ठीक है, नाउ दिस वन, द अडॉप्शन ऑफ न्यू अकाउंटिंग पॉलिसी फॉर इवेंट्स और ट्रांजैक्शन दैट डिफर इन सब्सटेंस फ्रॉम प्रीवियसली अकरिंग इवेंट्स और ट्रांजैक्शन। मैं बोलता हूँ सर ट्रांजैक्शन भले सेम है बट सर अभी सब्सटेंस चेंज हो गया। लेट अस एग्जांपल, पहले हम एडॉक बेसिस पे हमारे एम्प्लॉयज को रिटायरमेंट में पे करते थे, या से एग्जांपल जॉब छोड़ के जाते थे तो एडॉक बेसिस पे करते थे। नाउ अभी सर ग्रेच्युटी एक्ट हमारे ऑर्गेनाइजेशन को एप्लीकेबल हो गया है, तो अगर कोई भी एम्प्लॉय या कोई भी आदमी हमारा ऑर्गेनाइजेशन छोड़ के जाता है या रिटायर होता है, तो सर हमें ग्रेच्युटी एक्ट के हिसाब से उसको पेमेंट करना पड़ेगा, तो उसके लिए हमें प्रोविजन क्रिएट करने पड़ेंगे, तो सर उसके लिए मुझे अकाउंटिंग पॉलिसी अडॉप्ट करनी पड़ेगी। सो पहले जो ट्रांजेक्शन था अभी जो ट्रांजेक्शन है ट्रांजेक्शन सेम है बट सब्सटेंस चेंज हुआ है, सो इन दैट पर्टिकुलर केस सर हमें नई अकाउंटिंग पॉलिसी अडॉप्ट करनी पड़ेगी। आई कैनॉट से इट इज नथिंग बट चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी, नो इट विल बी कंप्लीटली कंसिडर एज न्यू अकाउंटिंग पॉलिसी ओनली। प्रायर पीरियड आइटम्स ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, दैट इज नथिंग बट थर्ड स्टेज रेक्टिफिकेशन, इट इज नथिंग बट थर्ड स्टेज रेक्टिफिकेशन। यू कैन सी देयर इज वन क्वेश्चन, ऑलरेडी मैंने वो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स के रिलेटेड आपको एक्सप्लेन किया, वही है, दैट इज नथिंग बट बेस्ड ऑन चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट। A limited company created a provision for bad debts at 2.5% on debtors in preparing the financial statement for the year 10-11. Subsequently, on a review of the credit period allowed and the financial capacity of the customer, the company decided to increase the provision to 8% on debtors as on 31st March. The accounts were not approved by the board of directors till the date of decision. Okay.
While applying the relevant accounting standard, can this revision be considered as an extraordinary item or a prior period item? एक second. पहले जो मेरा accounting estimate था, वो मेरा क्या था? Ordinary activity था, बराबर है? अब मेरा accounting estimate change हो गया. Boss, 2.5% से now it should be 8%. तो sir, ये मेरा accounting estimate change हुआ, which is known as changes in accounting estimate. So, original estimate मेरा ordinary activity में belong करता, तो ये भी मेरा ordinary activity में ही जाएगा. That is nothing but this change in accounting estimate will also come under ordinary activity only. Now, they are asking whether this change in accounting estimate is to be considered as extraordinary item or prior period item. The answer is no. मतलब accounting estimate change होता है, तो क्या ये extraordinary item है? पहले ही बोला, ordinary मतलब sir it is related to business. Business है तो ये सब होगा ही. Extraordinary मतलब sir it is totally distinct from your ordinary activity. तो बोलता हूँ sir this is very much normal in the business sir. Customer का हालत खराब हो गया तो sir हमने और provision create किया. That is very much normal. ठीक है. तो sir ये extraordinary item नहीं है. दूसरा ये prior period भी नहीं है. क्या हमारा पहले जो 2.5% का हमने provision create किया था वो time पे हमसे mistake हो गई थी? हमने गलती की थी कि भाई 2.5% का प्रोविजन हमने क्रिएट किया था? आंसर इज नो सर. डेफिनेटली सर यहाँ पे 8% जो हमने प्रोविजन क्रिएट किया दैट इज बेस्ड ऑन मोर इन्फॉर्मेशन. अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लिखा ही है सब्सिक्वेंटली ऑन अ रिव्यू ऑफ द क्रेडिट पीरियड अलाउड एंड फाइनेंशियल कैपेसिटी ऑफ द कस्टमर एंड सो. सो डेफिनेटली ये जो हमारा अकाउंटिंग एस्टिमेट चेंज हुआ दैट इज नॉट अ प्रायर पीरियड आइटम. ओके, सो विद दिस दैट ASFI इज ऑल्सो ओवर. Let us move to the next accounting standard, AS7 construction contract. Now, in this particular standard, what is very much important? Or I can say on what concept or which concept more frequently questions are coming. That is nothing but based on provision for loss. In the very first year only, if in the construction contract you are coming across a situation where you are coming to know that boss ye particular contract mein mere ko kya hone wala hai loss hi hone wala hai to pura ka pura loss hame wahi current year mein first year mein hi book kar lena hai with the help of provision for loss. Kaise karna hai, kya karna hai, we will see. Before that just discuss this types of construction contract. So first is nothing but the fixed price construction contract, second is nothing but the cost plus construction contract. Fixed price construction contract. Now, what do you mean by fixed price? So, sir, let us say example, main contractor hoon, aap contractee ho. Now, in this particular example, you are giving us the contract to construct the building. Aapne mujhe building construct karne ka contract diya. 10 maale ka, 10 floor ka building mujhe construct karke dena hai. Now, pehle hi hamara negotiation ho chuka, pehle hi hamari deal ho chuki ki bhai, ye particular contract ka price hoga 15 crore rupees. How much? 15 crore. That you are going to give me how much? 15 crore rupees for this particular contract. So, sir, that is nothing but the fixed price construction contract. Based on your requirement, aapko requirement kya kya hai, uske basis ke upar, humne sir negotiation bhi kiya, humne ek price fix kar diya. That is nothing but the fixed price construction contract. But ye jo fixed price construction contract hota, uske andar ek escalation clause hota hai. Abhi escalation clause matlab kya? So, let us say, ye jo building construct karne ka mujhe contract aapne diya hai, 10 माले का बिल्डिंग बनाना, बराबर है? आई सेड आई विल टेक 3 इयर्स, 3 साल का टाइम चाहिए, 3 साल के अंदर मैं आपको पूरा का पूरा बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करके दे दूंगा, ठीक? नाउ इन दिस पर्टिकुलर एग्जांपल व्हाट विल हैपन? अब जब 15 करोड़ का जो कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू कॉन्ट्रैक्ट प्राइस डिसाइड हुआ था दैट विल बी डेफिनेटली कंसिडरिंग द बेसिक इन्फ्लेशन. अभी बेसिक इन्फ्लेशन मतलब ऑब्वियसली ईयर वन, वी आर इन ईयर वन, स्टार्टिंग ऑफ द ईयर वन. ईयर टू में थोड़ा रॉ मटेरियल प्राइस बढ़ेगा, ईयर थ्री में थोड़ा रॉ मटेरियल प्राइस बढ़ेगा. इट मीन्स बेसिक इन्फ्लेशन तो ऑलरेडी कंसिडर किया ही है वाइल कैलकुलेटिंग और डिसाइडिंग द कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू और अगेंस्ट कॉन्ट्रैक्ट प्राइस. नाउ इफ इन्फ्लेशन गोज बियॉन्ड द बेसिक वन, मतलब मार्केट में एक्स्ट्रॉर्डिनरली बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन आ जाता है, तो सर रॉ मटेरियल के प्राइसेस वगैरह बहुत शूट अप हो जाएंगे, वर्कर्स के चार्जेस वगैरह भी बहुत शूट अप हो जाएंगे, तो सर इन दैट पर्टिकुलर केस मुझे लॉस हो सकता है. मुझे मतलब कॉन्ट्रैक्टर को, किसको? कॉन्ट्रैक्टर को. तो टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर, ये जो अग्रीमेंट साइन होगा बिटवीन कॉन्ट्रैक्टर एंड कॉन्ट्रैक्टी उसके अंदर एस्केलेशन क्लॉज मेंशन किया जाएगा. ये एस्केलेशन क्लॉज इज बेसिकली टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर कि अगर मार्केट में एक्स्ट्राऑर्डिनरली कुछ बहुत ही ज्यादा इन्फ्लेशन आ जाता है सो कॉन्ट्रैक्टर को लॉस सफर नहीं करना पड़ेगा, ठीक है? नाउ ऑब्वियसली कॉन्ट्रैक्टर अपने विल के हिसाब से कुछ भी प्राइस कोट नहीं कर सकता अंडर एस्केलेशन क्लॉज. कॉन्ट्रैक्टर बोलेगा अरे प्राइस बढ़ गया है, चलो मैं अभी 15 करोड़ नहीं 17 करोड़ लूंगा 18 करोड़ लूंगा, ऐसा नहीं होता. ऑब्वियसली वहां पे म्यूचुअल कंसेंट होता है कॉन्ट्रैक्टर एंड कॉन्ट्रैक्टी का. जब तक कॉन्ट्रैक्टी का अप्रूवल नहीं आता विथ रिस्पेक्ट टू दैट इंक्रीज इन कॉन्ट्रैक्ट प्राइस तब तक कॉन्ट्रैक्टर उसको रेवेन्यू कंसिडर नहीं कर सकता.
ठीक है. सेकेंड इज नथिंग बट द कॉस्ट प्लस कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट. कॉस्ट प्लस मतलब क्या, तो मैं कॉन्ट्रैक्टर, आप कॉन्ट्रैक्टी, सेम एग्जांपल, आप मुझे बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं, आप बोले कि मेरे को 10 मले का बिल्डिंग बना के चाहिए. नाउ राइट नाउ यू आर नॉट गिविंग मी योर एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट कि भाई बिल्डिंग के अंदर आपको 2 एलिवेटर्स चाहिए, 3 मतलब लिफ्ट कितने चाहिए आपको, पार्किंग एरिया कितना चाहिए आपको, गार्डन बना के चाहिए नहीं चाहिए, बाद में जितने भी फ्लैट्स होंगे उसके अंदर मुझे फ्लोरिंग कौन सा बैठाना है, किचन में आपको फुल टाइल्स चाहिए नहीं चाहिए, मार्बल कौन सा यूज करना है. सो वॉट वी विल डू, वी विल गो फॉर कॉस्ट प्लस कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट. मतलब लेटर ऑन जैसे जैसे आपके रिक्वायरमेंट्स आएगी, डिमांड आएगी, तो डेफिनेटली वी विल से कि भाई हमारा जो भी खर्चा होगा उसके ऊपर 10% मार्जिन मेरा होगा, दैट आई विल चार्ज फ्रॉम यू. सो मतलब लेट अस एग्जांपल, खर्चा हुआ 10 करोड़, तो उसके ऊपर 10% मतलब लेट अस एग्जांपल 11 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस और एक इनसे बिल बनेगा. 15 करोड़ का खर्चा हुआ तो उसके ऊपर 10% मतलब टोटल हो जाएगा 16.5 करोड़. नाउ व्हाट विल हैपन इन दिस, इसके अंदर मी एज अ कॉन्ट्रैक्टर आई कैन टेक सम अनड्यू एडवांटेज. मैं कुछ भी खर्चा बताएगा, 15 करोड़ हुआ, 20 करोड़ हुआ, 22 करोड़ हुआ, 25 करोड़ हुआ, सो ऑन. सो इन दिस पर्टिकुलर केस देर इज समथिंग विच इज कॉल्ड एज सीलिंग लिमिट. मैक्सिमम सीलिंग एक फिक्स किया जाएगा. मतलब मैं बोलता हूँ सर, ये मैक्सिमम सीलिंग फिक्स करने के लिए कौन अप्रोच करेगा? डेफिनेटली आप, दैट इज अंडर कॉन्ट्रैक्ट ही. बिकॉज एल्स कॉन्ट्रैक्टर तो कुछ भी कोट करेगा, बोलेगा ये खर्चा हुआ, वो खर्चा हुआ, तो डेफिनेटली एक मैक्सिमम सीलिंग फिक्स किया जाएगा. लेट अस एग्जांपल, मैक्सिमम सीलिंग फिक्स किया 20 करोड़. चलो अब कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ, खर्चा हुआ 15 करोड़, वेल एंड गुड, तो 15 प्लस 10% 16.5 करोड़. ऐसे एग्जाम्पल खर्चा हुआ 18 करोड़, तो सर 18 प्लस 10% करेंगे तो सर स्टिल इट इज अंडर 20 करोड़. बट लेट अस एग्जाम्पल 19 करोड़ का खर्चा हुआ प्लस 10%, इट इज गोइंग बियॉन्ड 20 करोड़. सर डेफिनेटली द मैक्सिमम सीलिंग लिमिट इज 20 करोड़, उससे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट पे नहीं करेगा. सो दिस इज हाउ दिस फिक्स्ड प्राइस कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट एंड कॉस्ट प्लस कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट वर्क्स. नाउ फॉर द पर्पस ऑफ कंप्यूटेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट प्रॉफिट, लेट अस एग्जांपल 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट है, 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट है तो एवरी ईयर कॉस्ट इनकर्ड होगा, एवरी ईयर रेवेन्यू भी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, बिकॉज रेवेन्यू इज रिकॉग्नाइज बेस्ड ऑन द अक्रूअल बेसिस. कि भाई जित मतलब मैं बोलता हूँ हमारे बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट है उसके अंदर बिल्डिंग का कॉन्ट्रैक्ट प्राइस कितना है, 15 करोड़. तब ये जो 15 करोड़ है उसके अंदर जैसे जैसे काम खत्म होते जाएगा वैसे वैसे रेवेन्यू को रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा ऑन अक्रूअल बेसिस. आई कैन नॉट से चलो रेवेन्यू में रिकॉग्नाइज करूंगा थर्ड ईयर में जब पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्ट खत्म होगा तब, या फिर एग्जाम्पल डे वन पे ही पूरा रेवेन्यू रिकॉग्नाइज कर सकता हूँ. द आंसर इज नो सर, दैट विल बी रॉन्ग. सो सर यहाँ पे हमें अक्रूअल बेसिस के ऊपर रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करना है, तो एवरी ईयर का खर्चा होगा उसके सामने अक्रूअल बेसिस पे रेवेन्यू रिकॉग्नाइज होगा, एवरी ईयर का खर्चा होगा उसके सामने अक्रूअल बेसिस पे रेवेन्यू रिकॉग्नाइज होगा, सो एवरी ईयर का प्रॉफिट और लॉस मिलेगा. अब वो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करने के लिए देयर इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड एज परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड. देयर इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड एज परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड. सो यू कैन सी परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड, मेजॉरिटी ऑल द क्वेश्चंस आर बेस्ड ऑन दिस परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड ओनली, व्हिच सेज कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट डिवाइड बाय टोटल एस्टिमेटेड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट. टोटल एस्टिमेटेड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट, देखो यहाँ पे लिखा है कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट प्लस कॉस्ट लाइकली टू बी इनकर्ड फॉर कंप्लीशन, मतलब वही हो गया टोटल एस्टिमेटेड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट. सो सर हमें एवरी ईयर है ना परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मिलेगा. दिस इज ऑल्सो नोन एज कॉस्ट टू कॉस्ट मेथड. क्या बोलेंगे इसको हम? कॉस्ट टू कॉस्ट मेथड. तो सर कॉस्ट टू कॉस्ट मेथड के बेसिस के ऊपर हम देखेंगे कि भाई कॉन्ट्रैक्ट का इतना टोटल कॉस्ट है उसमें से इतना कॉस्ट इनकर्ड हो चुका है, इट मींस इतना परसेंटेज काम खत्म हो गया, तो उतना परसेंटेज हमें रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा. सो रेवेन्यू विल बी रिकॉग्नाइज ऑन अक्रूअल बेसिस वेयर वी आर गोइंग टू फॉलो कॉस्ट टू कॉस्ट मेथड. दैट इज नथिंग बट परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन विल बी कैलकुलेटेड बेस्ड ऑन द कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट डिवाइड बाय टोटल एस्टिमेटेड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इनटू 100. This will help us to calculate the amount of profit or loss for every particular year under the contract. मतलब contract अगर 3 साल चलने वाला है तो first year में कितना profit loss आएगा, second year में कितना and third year में कितना. Now, quickly we will see question number 1. Everyone please pay attention. Measures Highway Construction undertook the construction of a highway on 1st of April 2013. The contract was to be completed in 2 years. 2 साल का contract है. The contract price was estimated at 150 crore. So, sir, this is nothing but the contract revenue. Ye kya hai? Contract revenue 150 crores. Okay.
अप टू 31 मार्च 2014, मतलब फर्स्ट ईयर के एंड पे दिया सेइंग द कंपनी इनकर्ड रुपीज 120 करोड़ ऑन द कंस्ट्रक्शन। ठीक है, सो अभी एज ऑन 31 मार्च 2014, सर कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू तो मेरा वही है 150 करोड़। आगे कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट या फिर कॉस्ट इनकर्ड इन ईयर वन लिख देता हूं, कितना? तो सर दैट इज नथिंग बट 120 करोड़, बराबर है। आगे द इंजीनियर्स इन्वॉल्व्ड इन द प्रोजेक्ट एस्टिमेटेड एट द फर्दर 45 करोड़ वुड बी इनकर्ड फॉर कंप्लीटिंग द वर्क। ठीक है, एस्टिमेटेड फर्दर कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन, एस्टिमेटेड फर्दर कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन इज हाउ मच सर? इट इज नथिंग बट 45 करोड़। तो चलो टोटल कितना हो जाएगा, 165 करोड़ इज नथिंग बट द टोटल कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट। डेफिनेटली दिस टोटल कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इज स्टिल एस्टिमेटेड, दिस इज नॉट द एक्चुअल, पूरा का पूरा एक्चुअल नहीं है तो मैं इसको एस्टिमेटेड बोलूंगा। ठीक है, अब क्विकली एक काम करते हैं, परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन कैलकुलेट करते हैं, परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन। चलो परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो सर कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट, चलो मैं तो ईयर वन में हूं, दैट इज नथिंग बट एज ऑन 31 मार्च 2014, तो सर ईयर वन में कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट इज नथिंग बट 120 करोड़ डिवाइड बाय टोटल एस्टिमेटेड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इज 165 इनटू 100। सो सर ओके, सो 120 डिवाइड बाय 165 इनटू 100, तो सर इट इज कमिंग एज 72.73%। ये मेरा परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन है, बराबर है। नाउ आई जस्ट वांटेड टू नो कि भाई करंट ईयर में फर्स्ट ईयर में कितना रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करना चाहिए, बिकॉज यू कैन सी द कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू इज नथिंग बट टोटल 150 करोड़। ठीक है, सो कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू टू बी रिकॉग्नाइज्ड इन ईयर वन, टू बी रिकॉग्नाइज इन ईयर वन कैसे, तो सर टोटल 150 है इनटू 72.73%, काम खत्म हो चुका, तो सर उतना रेवेन्यू रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए, माइनस रेवेन्यू एनी रिकॉग्नाइज अर्लियर, तो सर अर्लियर तो और कुछ रेवेन्यू रिकॉग्नाइज हुआ ही नहीं है, तो सर दिस इज ईयर वन ओनली। ठीक है, तो चलो 150 इनटू 72.73%, सो इट इज कमिंग एज 109 करोड़, मैं इसको फिलहाल राउंड ऑफ कर रहा हूँ 109 करोड़। ठीक है सर, ये समझ में आ गया, 109 करोड़ मिल गया। ओके, नाउ अगर मैं एक छोटा सा पीएनएल यहाँ पे बनाता हूँ, पीएनएल यहाँ पे आएगा कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट, यहाँ पे आएगा कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू। चलो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट कितना, तो सर दिस इज ऑफ ईयर वन, मतलब फॉर द ईयर एंडेड 31 मार्च 2014। कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट कितना आएगा, तो सर कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इज नथिंग बट 120 करोड़, दैट इज नथिंग बट द कॉस्ट विच इज इनकर्ड इन ईयर वन, बिकॉज मैं पीएनएल ईयर वन का बना रहा हूँ। कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू मुझे ईयर वन में कितना रिकॉग्नाइज करना है सर, 109 करोड़, बस इतना तक तो सर समझ में आ गया। बट नाउ हियर वी हैव टू ऑब्जर्व समथिंग, सर कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू मेरा कितना है, तो सर 150 करोड़, टोटल कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट इज 165 करोड़। भाई मेरे को ईयर वन में ही पता चल गया कि भाई ये कॉन्ट्रैक्ट में क्या होने वाला है, लॉस होने वाला है। अगर ईयर वन में ही मुझे पता चल गया कि ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लॉस होने वाला, तो ये पूरे के पूरे लॉस को मुझे ईयर वन में ही रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, बेसिकली बात करूं तो कंजर्वेटिज्म, बराबर है। ठीक है सर, मुझे टोटल कितना लॉस रिकॉग्नाइज करना, तो सर मुझे टोटल लॉस यहाँ पे अगर मैं देखूँ ना, तो सर आई हैव टू रिकॉग्नाइज 15 करोड़ का टोटल लॉस मुझे रिकॉग्नाइज करना है। सो सर दैट इज नथिंग बट दिस कंसेप्ट ऑफ प्रोविजन फॉर एक्सपेक्टेड लॉस। टोटल लॉस मुझे यहाँ पे 15 करोड़ रिकॉग्नाइज करना है, प्रोविजन कितना क्रिएट करना है दैट वी विल सी। सो यहाँ पे मैं लिखूंगा, हियर आई विल राइट 15 करोड़ का टोटल लॉस, बराबर है, ये लॉस मुझे रिकॉग्नाइज करना है। इसके ऊपर मतलब ये जो कंसेप्ट है दैट इज नथिंग बट विद रिस्पेक्ट टू कितना प्रोविजन फॉर लॉस मुझे क्रिएट करना चाहिए, सेम और एक क्वेश्चन दिया है आरटीपी में, तो आरटीपी का वीडियो भी आप चेक कर सकते हो। ठीक है, सो यहाँ पे अगर मैं क्लोज करूँ, तो सर यहाँ पे मुझे मिलेगा प्रोविजन फॉर लॉस, मतलब मुझे कितना प्रोविजन क्रिएट करना चाहिए, बिकॉज करंट ईयर का लॉस देखेंगे ना, तो देखो सो करंट ईयर लॉस कितना है, तो देखो करंट ईयर का कॉस्ट इज नथिंग बट 120, करंट ईयर का रेवेन्यू इज 109,
तो सर 120 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट है करंट ईयर का एंड 109 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू है करंट ईयर का, मतलब ईयर वन का बात कर रहे हैं, वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट ईयर वन। सो अगर मुझे करंट ईयर का लॉस कैलकुलेट करना है, करंट ईयर लॉस, सो सर दैट इज नथिंग बट 109 माइनस 120, तो सर दैट विल गिव मी 11 करोड़ का मेरा लॉस। बट सर मुझे ये पता चल गया कि ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर टोटल लॉस कितना है, सर टोटल लॉस इज नथिंग बट 15 करोड़, तो सर मुझे 15 करोड़ का टोटल लॉस रिकॉग्नाइज करना ही है, करंट ईयर का लॉस इज नथिंग बट 11 करोड़ ओनली, सर 4 करोड़ का मैं क्या क्रिएट करेगा, प्रोविजन फॉर लॉस क्रिएट करेगा, आई विल क्रिएट 4 करोड़ वर्थ ऑफ प्रोविजन फॉर लॉस। जैसे ही मैंने 4 करोड़ और मेरे पीएनएल में करंट ईयर में डेबिट कर दिया, मेरा टोटल लॉस यहाँ पे आ जाएगा दैट इज नथिंग बट 15 करोड़। सो ये प्रोविजन फॉर लॉस दैट आई हैव क्रिएटेड इन द करंट ईयर फॉर नेक्स्ट ईयर लॉस, बिकॉज बेसिकली ये जो टोटल लॉस है ना 15 करोड़ का, इसमें से 11 करोड़ का लॉस करंट ईयर का है एंड 4 करोड़ का लॉस इज नथिंग बट ऑफ नेक्स्ट ईयर। सो नेक्स्ट ईयर में भी लॉस होने वाला है वो हमें पता चल गया है, इट मींस ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर टोटल लॉस होने वाला है। द मोमेंट वी कम टू नो, कंजर्वेटिज्म फॉलो करो, पूरा का पूरा लॉस करंट ईयर में ही बुक करो विद द हेल्प ऑफ प्रोविजन फॉर लॉस। सो यू कैन सी हियर व्हाट अमाउंट शुड बी चार्ज टू रेवेन्यू फॉर द ईयर 13-14 एज पर द प्रोविजन ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 7, शो द एक्सट्रैक्ट ऑफ द पीएनएल इन द बुक्स ऑफ मेजर्स हाईवे कंस्ट्रक्शन। तो ये रहा आपका पीएनएल का एक्सट्रैक्ट। सो विद दिस दिस कंसेप्ट इज ओवर। सो बेसिकली नथिंग न्यू इन दिस पर्टिकुलर स्टैंडर्ड, आई कैन से वेरी मच इंपॉर्टेंट, या दिस पॉइंट यू कैन सी दैट इज नथिंग बट रिकॉग्निशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट एंड रेवेन्यू। इन दैट पर्टिकुलर केस देयर इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड एज कंबाइनिंग ऑफ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट एंड सेगमेंटेशन। सो दीज आर द टू डिफरेंट अप्रोचेस, कंबाइनिंग ऑफ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट एंड सेगमेंटेशन। सो यू कैन सी हियर दे हैव मेंशन इन द फिफ्थ पॉइंट दैट when a group of contracts have been negotiated as a single package, abhi ek second, group of contracts negotiated as a single package, to ye combining hoga, segmentation hoga, to sir obviously this is nothing but combining of construction contract, matlab bhale wo multiple contracts hai wahan pe 2 3 4 5 honge but usko hum ek hi contract treat karenge in our books of accounts. So when a group of contracts have been negotiated as a single package with an overall profit margin, then all such contracts put together would be treated as a single contract only, so that is combining of construction contracts. So with this, this particular standard is also over. Let us move to the next accounting standard, that is nothing but AS 9 revenue recognition. A very short and sweet standard. Yahan pe, sir, we are going to talk about revenue recognition. Basically, the timing of recognition, that when to recognize revenue. Hame revenue kab recognize karna chahiye. So, in very first line, you can see here we are going to talk about timing of revenue recognition. Now, what do you mean by revenue? So, revenue means a gross inflow. Inflow of cash, receivable, other consideration. It means something should come in. Kuch aana chahiye, milna chahiye. It means a relinquishment of liabilities not to be considered as revenue. I'm repeating once again. Relinquishment of liability. Matlab, let us example, creditor ko hume 1 lakh rupees pay karna tha. Usne 10,000 maaf kar diya ya 50,000 maaf kar diya, whatever may be. To sir, savings in cash outflow cannot be considered as revenue. So here basically revenue means the gross inflow of cash, receivable or other consideration arising in the course of ordinary activity of an enterprise. Again, now they are saying here ordinary activity. Abhi ordinary activity matlab extraordinary activities agar kuch inflow aata to that will not be considered as revenue. Matlab chalo hamare factory mein aag lag gayi, aag lagne ke baad insurance company ke paas se humne claim manga aur hame insurance company se claim receive hua. अगर हमें इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम रिसीव होता है, सो सर वो भी इनफ्लो ऑफ कैश है, तो क्या वो रेवेन्यू होगा? द आंसर इज नो. स्पेसिफिकली सेकेंड लाइन में बोला है इट शुड बी आउट ऑफ ऑर्डिनरी एक्टिविटी ऑफ एन एंटरप्राइज. अब ऑर्डिनरी एक्टिविटी में भी होता है नॉर्मल एंड एक्सेप्शनल. मतलब सर मैंने मेरा मशीनरी बेचा, मशीनरी बेच के पैसा आया, दैट इज नथिंग बट द इनफ्लो ऑफ कैश, तो क्या वो मेरे लिए रेवेन्यू है? Answer is no. अब ordinary activity के अंदर भी और define किया है. पहले first line में क्या बोला? Inflow of cash, receivable or other consideration. Second line में बोला it should be from ordinary activity. अब ordinary activity में भी normal भी है, exceptional में है. तो ordinary activity में तीन area को clear cut specify कर दिया कि ये area से जो पैसा आएगा, ये area से जो हमें पैसा आने वाला, उसको ही हम revenue बोलेंगे. तो चलो first क्या दिया है वो देखते हैं. So first from sale of goods. Second, from the rendering of services, and third, from the use by others the resources of the enterprise, yielding interest, royalty and dividend.
So, first from sale of goods, second from rendering of services, and third is from used by others, resources of the enterprise yielding interest, royalty and dividend. See, here we are not talking about rental income. कहीं पे भी लिखा है क्या यहाँ पे रेंटल इनकम इंटरेस्ट रॉयल्टी एंड डिविडेंड नहीं दिया, दैट्स इट. रेंटल इनकम के बारे में बात नहीं कर रहा है. रेंटल इनकम को कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे, तो उसके लिए देयर इज अ स्पेसिफिक स्टैंडर्ड व्हिच इज नथिंग बट AS 19 अकाउंटिंग फॉर लीजेस. सो रेंटल इनकम का रिकॉग्निशन हम वहां पे देखेंगे. सो फर्स्ट इज फ्रॉम सेल ऑफ गुड्स, सेकंड फ्रॉम रेंडरिंग ऑफ सर्विसेज, एंड थर्ड इज नथिंग बट यूज्ड बाय अदर्स रिसोर्सेज ऑफ द एंटरप्राइज यील्डिंग इंटरेस्ट रॉयल्टी एंड डिविडेंड. सबसे इजी तो ये थर्ड वाला है. ये रहा तुम्हारा फर्स्ट, that is nothing but sale of goods, second from rendering of services, and third is this nothing but interest, royalty and dividend. So interest, royalty and dividend ka agar main baat karu, to chalo interest accrual basis pe recognize karna, that is nothing but based on time proportion basis. Royalty again on accrual basis. Ha, dividend ke case mein, dividend ke case mein sir, if it is a final dividend, if it is a final dividend, then it should be recognized when right to receive the dividend is established. एक सेकेंड, यहाँ पे हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं सर? रेवेन्यू रिकॉग्निशन स्टैंडर्ड सीख रहे हैं. तो डिविडेंड किसके लिए रेवेन्यू होगा? तो सर दैट इज फॉर शेयर होल्डर्स. शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है कि वेन राइट टू रिसीव द डिविडेंड इज एस्टैब्लिश, दैट टाइम शेयर होल्डर विल रिकॉग्नाइज दिस एज अ रेवेन्यू. अब राइट टू रिसीव द डिविडेंड इज एस्टैब्लिश मतलब क्या? तो सर सिंपली अगर मैं बात करूं, वेन द कंपनी डिक्लेयर्स द डिविडेंड. कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करता, प्रपोज का बात नहीं कर रहा हूं. डिक्लेयर, जब कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करेगा, दैट टाइम शेयरहोल्डर कैन रिकॉग्नाइज द रेवेन्यू. ठीक है, इंटरिम डिविडेंड, ये तो फाइनल डिविडेंड था. इंटरिम डिविडेंड का कैसे? तो सर इंटरिम डिविडेंड विल बी रिकॉग्नाइज बाय द शेयरहोल्डर्स ओनली एंड ओनली व्हेन इट इज रिसीव्ड. मतलब कैश बेसिस के ऊपर हम इंटरिम डिविडेंड का रिकॉग्निशन करेंगे. तो ये हो गया आपका थर्ड पार्ट. नाउ लेट अस सी द फर्स्ट पार्ट, दैट इज नथिंग बट द सेल ऑफ गुड्स. यू कैन सी हियर, यहां पे ये रहा सेल ऑफ गुड्स. सेल ऑफ गुड्स के अंदर we have to check PO. हमें क्या चेक करना है? PO चेक करना. What is PO? That is nothing but the performance obligation. Seller का performance obligation खत्म हो गया तो seller revenue recognize कर सकता है. Seller का performance obligation खत्म नहीं हुआ तो seller revenue recognize नहीं कर सकता है. So, sir, what do you mean by performance obligation? It means risk and rewards attached to the ownership have been transferred, or I can say property in the goods, मतलब ownership of the goods is transferred. दोनों का मतलब same है. You can see here they have mentioned or. So risk and rewards attached to the ownership, or I can say risk and rewards attached to the property and the ownership of the goods is transferred. Then in that case हम ये बोल सकते हैं कि sir sale of goods हो चुका है, performance obligation is over, we should recognize the revenue. हमें revenue recognize करना चाहिए. Now there is something which is called as and. एंड दिया है मतलब क्या? तो सर ये जो सी वाला कंडीशन है ना, सी वाला कंडीशन मतलब ये कंपलसरी है, इसको हम बोलते हैं देयर इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड एज मास्टर कंडीशन. क्या बोलूंगा मैं यहाँ पे? मास्टर कंडीशन. अब ये मास्टर कंडीशन क्या बोलता है? मास्टर कंडीशन बोलता है कि भाई रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करते टाइम देयर हैज टू बी सर्टेनिटी विद रिस्पेक्ट टू अल्टीमेट कलेक्शन. देयर हैज टू बी सर्टेनिटी विद रिस्पेक्ट टू अल्टीमेट कलेक्शन कि भाई हम रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करने जा रहे हैं तो भाई पैसा मिलेगा. आई एम नॉट सेइंग कि आज का आज ही मिलना चाहिए तो ही रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करेंगे, वो तो कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग हो जाएगा. सर क्रेडिट बेसिस पे भी हम जब गुड्स बेचते हैं तो सर हम उसको रेवेन्यू बोल के रिकॉग्नाइज तो करते हैं ना. क्रेडिट सेल की एंट्री पास करते हैं डेटर अकाउंट डेबिट टू सेल्स. तो सर हम क्रेडिट सेल्स की एंट्री भी तभी पास कर सकते हैं व्हेन देयर इज अ सर्टेनिटी विद रिस्पेक्ट टू अल्टीमेट कलेक्शन कि भाई पैसा मिलेगा, कस्टमर से पैसा आएगा, भले एक महीने के बाद, दो महीने के बाद, तीन के बाद, बट जो भी एक पीरियड देके रखा है क्रेडिट पीरियड, सो देयर इज अ सर्टेनिटी विद रिस्पेक्ट टू अल्टीमेट कलेक्शन, तो ही हम रेवेन्यू को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं. सेम चीज हम लोग ने AS 7 में देखा, दैट इज नथिंग बट द कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट. इफ यू रिमेंबर देयर वाज समथिंग कॉल्ड एज अ फिक्स्ड प्राइस कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट, उसके अंदर था एस्केलेशन क्लॉज. बराबर है? अब एस्केलेशन क्लॉज के अंदर कॉन्ट्रैक्टर बोलता है यार बहुत इन्फ्लेशन आ गया है तभी मैं कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू बढ़ा रहा हूँ. बट एक सेकेंड, सामने कॉन्ट्रैक्टी का भी कंसर्न होना चाहिए. कॉन्ट्रैक्टी अप्रूव करेगा कि हाँ भाई मैं आपको इतना कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू एडिशनली दूंगा, तो ही कॉन्ट्रैक्टर उसको एज अ कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू बोल सकता है और उसको रिकॉग्नाइज कर सकता है. इट मीन्स देयर हैज टू बी सर्टेनिटी विद रिस्पेक्ट टू अल्टीमेट कलेक्शन कि भाई कॉन्ट्रैक्टी से पैसा आएगा, वरना कॉन्ट्रैक्टर तो कुछ भी एस्केलेशन क्लॉज डाल के कुछ भी भाव देगा कि भाई प्राइस बढ़ गया है, ये रॉ मटेरियल के प्राइस बढ़ गया है, ये इसका प्राइस बढ़ गया, सो दैट विल नॉट वर्क आउट. कॉन्ट्रैक्टी का कंसेंट होना चाहिए. सो देयर हैज टू बी सर्टेनिटी विद रिस्पेक्ट टू अल्टीमेट कलेक्शन दैट वी विल गेट द मनी. ठीक है, सेकंड वन इज नथिंग बट द रेंडरिंग ऑफ सर्विसेज. अब रेंडरिंग ऑफ सर्विसेज के अंदर देयर आर टू एरियाज. फर्स्ट इज नथिंग बट कंप्लीटेड सर्विस कॉन्ट्रैक्ट मेथड, सेकंड इज नथिंग बट द प्रोपोर्शनेट कंप्लीशन मेथड.
मतलब कहने से ये जो कंप्लीटेड सर्विस कॉन्ट्रैक्ट मेथड है एंड प्रोपोर्शनेट कंप्लीशन मेथड है, बेसिकली दीज आर नथिंग बट इंडिविजिबल सर्विसेज एंड डिविजिबल सर्विसेज. इंडिविजिबल सर्विसेज एंड डिविजिबल सर्विसेज. प्रोपोर्शनेट कंप्लीशन मेथड इज नथिंग बट डिविजिबल सर्विसेज एंड कंप्लीटेड सर्विस कॉन्ट्रैक्ट मेथड इज बेसिकली आई कैन से इट इज नथिंग बट द इंडिविजिबल सर्विसेज. मतलब मैं बोलता हूँ सर वो सर्विसेज के अंदर बहुत सारे स्टेजेस होंगे बट ऑल स्टेजेस आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. अनलेस अंटिल आपका फाइनल स्टेज कंप्लीट नहीं होता तब तक हम ये कंसिडर नहीं कर सकते कि भाई वो सर्विस कंप्लीट हो चुका है. एंड सेकेंड इज नथिंग बट द प्रोपोर्शनेट कंप्लीशन मेथड. प्रोपोर्शनेट कंप्लीशन मेथड मीन ईच एंड एवरी स्टेज इज इंडिविजुअल एक्ट, इट इज नॉट डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. तो सारे के सारे एक्ट क्या है, इंडिपेंडेंट. तो जैसे एक एक्ट खत्म होगा तो सर उतना प्रोपोर्शनेट रेवेन्यू हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं विद रिस्पेक्ट टू दैट पर्टिकुलर एक्ट ऑफ सर्विसेज. सो दैट इज नथिंग बट कंप्लीशन सर्विस कॉन्ट्रैक्ट मेथड एंड सेकेंड इज नथिंग बट द प्रोपोर्शनेट कंप्लीशन मेथड. अदर इनकम वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, इंटरेस्ट, रॉयल्टी एंड डिविडेंड. रेंटल इनकम के बारे में हम कहां पे डिस्कस करेंगे, दैट वी विल डिस्कस इन AS 19. सो दैट्स ऑल फॉर दिस AS 9. लेट अस मूव टू द नेक्स्ट स्टैंडर्ड, दैट इज समथिंग बट AS 17, सेगमेंट रिपोर्टिंग. एनीवेज दिस स्टैंडर्ड इज वेरी स्मॉल एंड नॉट सो इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. इसके अंदर जस्ट हमें रिपोर्टिंग क्राइटेरिया देखना है. हाँ, देर आर टू टाइप्स ऑफ सेगमेंट, दैट इज नथिंग बट द बिजनेस सेगमेंट एंड ज्योग्राफिकल सेगमेंट. बिजनेस सेगमेंट इज बेस्ड ऑन प्रोडक्ट और सर्विसेज विद अ सिग्निफिकेंट रिस्क एंड रिवॉर्ड्स इज डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. ज्योग्राफिकल सेगमेंट इज बेस्ड ऑन ज्योग्राफिकल ऑपरेशंस विद अ सिग्निफिकेंट रिस्क एंड रिवॉर्ड्स इज डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. सो दैट तो यू एनीवेज नो. यहाँ पे हमें रिपोर्टिंग क्राइटेरिया देखना है बेसिकली, दैट इज नथिंग बट द कौन कौन से सेगमेंट रिपोर्टेबल सेगमेंट होंगे. बिकॉज नॉट नेसेसरी ऑल सेगमेंट्स विल बी रिपोर्टेबल. जितने ज्यादा सेगमेंट रिपोर्टेबल होंगे उतने ज्यादा सेगमेंट रिपोर्टिंग करना पड़ेगा, रिपोर्ट्स बनाने पड़ेंगे. सो स्टैंडर्ड ने रिपोर्टेबल सेगमेंट के कुछ क्राइटेरिया दिया है, दैट इज नथिंग बट पैरा 27 ABC. मतलब पैरा 27 हो गया, देन पैरा 28 एंड पैरा 29. पैरा 27A क्या बोलता है, पैरा 27A इज नथिंग बट द रेवेन्यू टेस्ट. पैरा 27A इज नथिंग बट रेवेन्यू टेस्ट विच सेज सेगमेंट रेवेन्यू इफ इट इज मोर देन और इक्वल टू 10% ऑफ द टोटल सेगमेंट रेवेन्यू देन दैट पर्टिकुलर सेगमेंट विल बी रिपोर्टेबल सेगमेंट. हमें उसका इंफॉर्मेशन रिपोर्ट करना है. अभी ऑब्वियसली सेगमेंट का इंफॉर्मेशन रिपोर्ट करना है मतलब वो सेगमेंट के एसेट्स कितने हैं, लाइबिलिटीज कितने हैं, सेगमेंट का रेवेन्यू क्या है, सेगमेंट का प्रॉफिटेबिलिटी क्या है एंड सो ऑन. ठीक है, तो सर पैरा 27A टॉक्स अबाउट रेवेन्यू टेस्ट. रेवेन्यू टेस्ट में यहाँ पे हमें इंटरनल रेवेन्यू प्लस एक्सटर्नल रेवेन्यू दोनों लेना है बिकॉज देर इज समथिंग विच इज कॉल्ड एज इंटर सेगमेंट सेल ऑल्सो. तो एक सेगमेंट अगर दूसरे सेगमेंट को सेल करता है तो वो भी हम रेवेन्यू टेस्ट में कंसिडर करेंगे. मतलब वो मेरा इंटरनल सेल्स हो गया. एक्सटर्नल सेल्स मतलब सेगमेंट जो बाहर कस्टमर को बेचता है. सो इन पैरा 27A दैट इज नथिंग बट द रेवेन्यू टेस्ट. क्या नाम है इसका, रेवेन्यू टेस्ट. ये रेवेन्यू टेस्ट के अंदर मुझे इंटरनल सेल्स एज वेल एज एक्सटर्नल सेल्स दोनों कंसिडर करना है. ठीक है, पैरा 27B, पैरा 27B इज नथिंग बट द रिजल्ट टेस्ट. ये क्या है, रिजल्ट टेस्ट विच सेज सेगमेंट रिजल्ट शुड बी मोर देन और इक्वल टू 10% ऑफ द हायर ऑफ ऑल दी सेगमेंट्स इन प्रॉफिट और ऑल दी सेगमेंट्स इन लॉसेस. मतलब देखो यहाँ पे 10% और मोर ऑफ कंबाइन प्रॉफिट और कंबाइन लॉस ऑफ ऑल दी सेगमेंट्स इन एब्सोल्यूट टर्म्स. मतलब मैं बोलता हूँ सर लेट अस एग्जांपल 6 सेगमेंट है, कोई सेगमेंट में प्रॉफिट है कोई सेगमेंट में लॉस है. तो जो सेगमेंट्स में प्रॉफिट है उसका सबका टोटल लो, जो सेगमेंट्स में लॉसेस है वो सबका टोटल लो. दोनों में से जो हायर वाला फिगर है वो कंसिडर करना है, उसका 10%, उसका 10%. And that 10% we will compare with all the segments result in absolute terms. सारे के सारे segment के जो result होंगे last में उसको हम modulus लगाएंगे. Modulus लगाएंगे मतलब सारे के सारे जो negative figure हैं वो positive हो जाएंगे. And then we will see that whether the segment result is more than or equal to 10% of the total of all the segments in profit or total of all the segments in losses, whichever is higher. So this is how we have to check for para 27B, that is nothing but the result test. Para 27C. That is nothing but the asset test. Asset, very easy बोलता है कि segment asset should be more than or equal to 10% of the total segment asset. अगर ऐसा है तो that particular segment will be reportable segment. और ये सारे के सारे और हैं, मतलब para 27A
अप्लाई नहीं हो रहा है, मतलब से एग्जांपल इफ एनी सेगमेंट इज नॉट रिपोर्टेबल अंडर पैरा 27A, तो वी विल चेक अंडर पैरा 27B और पैरा 27C और पैरा 28 और पैरा 29. सो इट इज नॉट लाइक दैट कि सारे के सारे कंडीशन, पैरा 27A, पैरा 27B, पैरा 27C, सारे के सारे कंडीशन, सारे के सारे टेस्ट फुलफिल होने ही चाहिए तो ही वो सेगमेंट रिपोर्टेबल होगा. द आंसर इज नो, इट इज नॉट लाइक दैट. डेफिनेटली हियर इट इज और. It means any condition, any test is fulfilled, that segment will become a reportable segment. Para 28 pe jaane ke pehle para 29 dekhte hain. Ab para 29 kya bolta hai? Para 29 says external sales from the reportable segments. अभी एक सेकेंड, एक्सटर्नल सेल्स फ्रॉम द रिपोर्टेबल सेगमेंट्स मतलब क्या? तो मैं बोलता हूँ सर, पहला मैं पैरा 27 एबीसी चेक करूंगा, बराबर है? मैंने पैरा 27 एबीसी चेक कर लिया एंड मुझे पता चला कि कुछ सेगमेंट्स रिपोर्टेबल है, ठीक है. अब मैं बोलता हूं पैरा 29 के हिसाब से एक्सटर्नल सेल्स ऑफ द रिपोर्टेबल सेगमेंट, यहां पे है ना, यहां पे एक्सटर्नल सेल्स ही हमें कंसिडर करना है. सो एक्सटर्नल सेल्स ऑफ द रिपोर्टेबल सेगमेंट शुड बी मोर देन और इक्वल टू 75% ऑफ द टोटल सेगमेंट सेल्स. वापस, एक्सटर्नल सेल्स फ्रॉम द रिपोर्टेबल सेगमेंट शुड बी मोर देन और इक्वल टू 75% ऑफ द टोटल सेगमेंट सेल्स. इफ इट इज नॉट द केस, कीप ऑन एडिंग मोर सेगमेंट एज रिपोर्टेबल सेगमेंट एज पर पैरा 29. कीप ऑन एडिंग मोर सेगमेंट्स एज रिपोर्टेबल सेगमेंट एज पर पैरा 29 टिल द टाइम वी रीच अप टू द लिमिट ऑफ 75% ऑफ द टोटल सेगमेंट सेल्स. मतलब पैरा 27 के हिसाब से जो जो सेगमेंट रिपोर्टेबल है उसका एक्सटर्नल सेल्स चेक करो, दैट शुड बी मोर देन और इक्वल टू 75% ऑफ द टोटल सेगमेंट सेल्स. अगर ऐसा नहीं है तो और सेगमेंट को रिपोर्टेबल सेगमेंट बनाते जाओ टिल द टाइम वी रीच अप टू द लिमिट ऑफ 75% ऑफ द टोटल सेगमेंट सेल्स. सो दिस इज नथिंग बट पैरा 29. लास्ट इज पैरा 28. पैरा 28 इज नथिंग बट द वाइल्ड कार्ड एंट्री. कोई भी सेगमेंट अगर रिपोर्टेबल नहीं है as per para 27 abc or para 29, then in that case para 28 ke andar aapke paas power hai ki wo particular segment ko agar aapko reportable segment banana hai to aap usko bana sakte hai. So para 28 is nothing but the wildcard entry. If even though any segment is not reportable as per para 27 or para 29, then para 28 ke andar agar aapko usko reportable banana hai to aap bana sakte hai. So this was for ASS-17, a small standard. उसके अंदर सिर्फ reportable segment की test ही important है. Let us move to the next standard, that is nothing but AS-18, related party disclosure. अब ये related party disclosure में हमें दो चीज का disclosure देना है. एक तो related party relationship and दूसरा related party transaction. Related party transaction कुछ भी हो सकता है, sale of land and building, sale of goods, purchase of investment, or I can say sale of investment to the related party, loan taken, loan given, guarantee given, lease agreement between the related party. तो सर कुछ भी transaction हो सकता है, that is a related party transaction. Now related party relationship कैसे define करना है? AS 18 ने कुछ list दे रखी है, वो ही सिर्फ related party relationship में covered होगा as per AS 18. So as per AS 18, related party relationship will be established based on either control or significant influence. अभी control क्या होता है and significant influence क्या होता है वो देखते हैं. कंट्रोल के अंदर कंट्रोल कैसे मिलेगा, वो ऑर्गेनाइजेशन और एक से वो पार्टी के साथ और रिलेटेड पार्टी के साथ कंट्रोल कैसे एस्टेब्लिश होता है? तो सर कंट्रोल बाय ओनरशिप. अभी ओनरशिप मतलब क्या? तो सर मोर देन 50% ऑफ द वोटिंग पावर. मोर देन मतलब कहने से होल्डिंग सब्सिडरी का रिलेशनशिप का बात कर रहे हैं. कंट्रोल ओवर द कंपोजिशन ऑफ द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ऑफ द गवर्निंग बॉडी, मतलब सामने वाले ऑर्गेनाइजेशन में, सामने वाले कंपनी में, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में कौन कौन बैठेगा सब मैं डिसाइड करेगा. इट मीन्स मेरे पास ही अल्टीमेटली कंट्रोल आ गया, बिकॉज मैं वो जो डायरेक्टर्स को बोलूंगा वही वो लोग डिसीजन लेने वाले हैं. थर्ड, कंट्रोल ऑफ सब्सटेंशियल इंटरेस्ट इन द वोटिंग पावर एंड पावर टू डायरेक्ट द फाइनेंशियल एंड ऑपरेटिंग पॉलिसी. सब्सटेंशियल इंटरेस्ट इन द वोटिंग पावर, एजीएम में सर मेरे पास ही सब्सटेंशियल वोटिंग पावर है तो अल्टीमेटली मेरे पास कंट्रोल आ गया. एंड देयर इज वन मोर पॉइंट, दैट इज नथिंग बट द कंट्रोल बाय लॉ और अगेन दिस इज अ स्टैट्यूट. कंट्रोल बाय स्टैट्यूट, एग्जांपल LIC, Life Insurance Corporation, LIC Act है, LIC Act. LIC Act के अंदर लिखा है, this organization is controlled by the government. तो automatically उसके ऊपर government का control आ गया. So that is nothing but the control by statute. Next is a significant influence.
सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। अभी सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस कैसे आएगा, तो सर दैट इज नथिंग बट बाय ओनरशिप, बट यहाँ पे जनरली 20% और मोर इंटरेस्ट इन द वोटिंग पावर, दैट इज नथिंग बट इफ यू रिमेंबर एसोसिएट एंड इन्वेस्टिंग पार्टी वाला रिलेशनशिप। यहाँ पे होल्डिंग सब्सिडरी था, यहाँ पे एसोसिएट एंड इन्वेस्टिंग पार्टी वाला, दैट इज 20% और मोर इंटरेस्ट इन द वोटिंग पावर। सेकेंड बाय स्टैच्यू एंड थर्ड बाय एग्रीमेंट सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस आ सकता है। नाउ बेसिकली कंट्रोल एंड सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस में डिफरेंस क्या है, सो बेसिकली इफ यू कैन सी हियर, हियर दे हैव मेंशन पावर टू डायरेक्ट द फाइनेंशियल एंड ऑपरेटिंग पॉलिसी, हियर पावर टू पार्टिसिपेट इन द फाइनेंशियल एंड ऑपरेटिंग पॉलिसी। मेरे पास कंट्रोल है तो मैं ही बोलूंगा कि भाई क्या करना है, बट आई एम जस्ट हैविंग सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, आई कैन पार्टिसिपेट इन द डिसीजन मेकिंग, आई कैन पुट माई व्यूज, बट आई कैन नॉट कंप्लीटली हैव अ कंट्रोल और अगेंस्ट, आई कैन नॉट डायरेक्ट द फाइनेंशियल एंड ऑपरेटिंग पॉलिसी। सो दिस इज बेसिक डिफरेंस। नाउ रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप्स यहां पे डिफाइन किए हैं, देर आर 5 रिलेशनशिप्स ओनली, 1, 2, 3, 4 एंड 5, यही 5 रिलेशनशिप यहां पे कवर्ड है। सो अपार्ट फ्रॉम दैट अगर कुछ आता है तो इट विल नॉट बी कवर्ड एज पर AS 18 एंड दैट विल नॉट बी कंसिडर्ड एज रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन। सो फर्स्ट वाले पॉइंट में दे आर टॉकिंग अबाउट होल्डिंग सब्सिडरी रिलेशनशिप एंड दे आर टॉकिंग अबाउट एंटिटीज और एंटिटी प्लस कंट्रोल, दैट इज नथिंग बट होल्डिंग सब्सिडरी एंड फेलो सब्सिडरी, होल्डिंग सब्सिडरी एंड फेलो सब्सिडरी। सो इट इज नथिंग बट एंटरप्राइज दैट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली थ्रू वन और मोर इंटरमीडियरीज कंट्रोल और आर कंट्रोल्ड बाय और आर अंडर कॉमन कंट्रोल विद द रिपोर्टिंग enterprise, common control में आता तो वहाँ पे fellow subsidiary आ जाता है। Second is nothing but associate and joint venture of the reporting enterprise. So यहाँ पे भी sir entity covered है, मतलब अभी तक individual का बात नहीं कर रहे, entity plus sir associate and joint venture मतलब sir there is something which is called as a significant influence, significant influence। Now in the third category they are talking about individual and जहाँ पे individual आएंगे उसके relatives भी वहाँ पे cover होंगे। So individuals owning directly or indirectly an interest in the voting power of the reporting enterprise that gives them control or significant influence। मतलब अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे individual and relatives, whereas we are talking about control or significant influence। अब यहाँ पे जो रिलेटिव है, रिलेटिव को डिफाइन किया है, रिलेटिव मतलब क्या, तो अगर से एग्जांपल इफ आई एम इंडिविजुअल तो मी माय वाइफ, मेरी वाइफ मेरे रिलेटिव में होएगी, मेरा बच्चा, मेरी बेटी, देन ब्रदर, सिस्टर, फादर, मदर। सो इफ आई एम इंडिविजुअल सो माय वाइफ, माय सन, डॉटर, ब्रदर, सिस्टर, फादर, मदर, ये मेरे रिलेटिव में आ जाएंगे। ये हो गया आपका पॉइंट नंबर 3 जहाँ पे इंडिविजुअल्स एंड रिलेटिव्स को कवर कर रहे हैं, वेयर दे आर हैविंग कंट्रोल और सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस ओवर दी एंटरप्राइज, मतलब रिपोर्टिंग एंटिटी के ऊपर। नेक्स्ट इज KMP के बारे में बात कर रहे हैं, KMP एंड उसका रिलेटिव। सो सर KMP के पास क्या होता, तो सर KMP एंड रिलेटिव्स, KMP एंड रिलेटिव्स। अब जब मैं KMP का बात करता हूँ, बेसिकली KMP इज हैविंग व्हाट सर, KMP इज हैविंग सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। KMP के पास क्या होता है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। व्हाट डू मीन बाय KMP, जिसके पास PDC राइट्स होते हैं। KMP मतलब क्या, जिसके पास PDC राइट्स होते हैं। व्हाट इज PDC राइट्स सर, प्लानिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। व्हाट डू मीन बाय PDC राइट्स, प्लानिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। नाउ एंटरप्राइजेस ओवर व्हिच इंडिविजुअल और KMP डिफाइन अबाउ, मतलब ये जो पॉइंट नंबर 5 है दैट इज नथिंग बट द कॉम्बिनेशन ऑफ पॉइंट 3 प्लस पॉइंट 4 इज एबल टू एक्सरसाइज सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। सो पॉइंट 3 एंड पॉइंट 4 वेयर वी आर टॉकिंग अबाउट सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, ठीक है। दिस इंक्लूड्स एंटरप्राइजेस ओन्ड बाय द डायरेक्टर्स और मेजर शेयर होल्डर्स ऑफ द रिपोर्टिंग एंटरप्राइज। सो यहाँ पे ये 5 रिलेशनशिप्स ही कवर्ड है, दीज आर दी 5 रिलेशनशिप्स विच आर कवर्ड अंडर AS 18। सो वो ही यहाँ पे कवर्ड है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर और कोई रिलेशनशिप आती है तो दैट विल नॉट बी कंसिडर एज रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप, जिसका हमें कोई डिस्क्लोजर नहीं देना एज पर AS 18, ठीक है। This exemption is little important exemption which says if the disclosure would conflict with the reporting enterprise statutory duties of confidentiality. मतलब let us example if I'm talking about ICICI Bank, अभी ICICI Bank का KMP right now Mr. Sandeep Bakshi CEO, बराबर है। तो मैं बोलता हूँ कि सर अभी ICICI Bank उनको जो पेमेंट करती है
लेट अस एग्जांपल आईसीआईसीआई बैंक इज पेइंग 3.5 करोड़ टू मिस्टर संदीप बख्शी, तो सर ये ट्रांजैक्शन तो डिस्क्लोज होगा, बट ये जो 3.5 करोड़ है वो मिस्टर संदीप बख्शी के अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। अब वो 3.5 करोड़ का मिस्टर संदीप बख्शी क्या करेगा, दैट इज हिज पर्सनल ट्रांजैक्शन। ऑब्वियसली वो आईसीआईसीआई बैंक में क्रेडिट हुआ तो सारे के सारे रिकॉर्ड्स आईसीआईसीआई बैंक के पास तो होंगे। चलो मिस्टर संदीप बख्शी ने लेट अस एग्जांपल 2 करोड़ रुपीस प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट किया, लेट अस एग्जांपल 50 लाख रुपीस शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया, रिमेनिंग 20-30 लाख उसने फॉरेन ट्रिप्स के ऊपर स्पेंड किया, वट एवर इट इज, ये सारे उसके पर्सनल ट्रांजेक्शन है जो बैंक को तो पता होंगे बिकॉज अल्टीमेटली वो सारे ट्रांजेक्शन बैंक से ही हो रहे हैं, मतलब आईसीआईसीआई बैंक में ही उनका अकाउंट होगा, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, वट एवर इट इज दे माइट बी यूजिंग, सो सारे के सारे ट्रांजेक्शन आईसीआईसीआई बैंक को तो पता होंगे, बट क्या आईसीआईसीआई बैंक को ये सारे ट्रांजेक्शन भी डिस्क्लोज करने हैं? द आंसर इज नो, दैट इज नथिंग बट अगेंस्ट द statutory duties of the confidentiality of the bank. हाँ, but ICICI bank and Sandeep Bakshi के बीच में जो transaction होगा, that is nothing but the payment of salary for the services which he is rendering to the bank as a KMB. So वो जो 3.5 करोड़ या 4 करोड़ का जो भी payment होगा, उसका disclosure देना पड़ेगा. So that is nothing but the exemption. रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन ऑलरेडी मैंने पहले बता दिया, डिस्क्लोजर पार्ट इज लिटल इंपॉर्टेंट। अभी डिस्क्लोजर पार्ट में क्या है, तो बोलता है इफ रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप इज बेस्ड ऑन कंट्रोल, अगर कंट्रोल के बेसिस के ऊपर रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप डिफाइन हो रहा है, सो डिस्क्लोजर अबाउट रिलेशनशिप बी गिवन इवन इफ देर इज नो ट्रांजेक्शन। मतलब मैं बोलता हूँ मैं होल्डिंग एंड सामने वाले सब्सिडरी कंपनी है, तो सर ये रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप में कवर होता है, हमारे बीच में कोई ट्रांजेक्शन नहीं है, स्टिल डिस्क्लोजर देना पड़ेगा विद रिस्पेक्ट टू रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप इवन दो देयर इज नो ट्रांजैक्शन। बट इफ द रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप इज बेस्ड ऑन सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, लेट अस एग्जांपल मैं कोई कंपनी के अंदर 25% स्टेक होल्ड कर रहा हूँ, कितना 25%, तो सर ये तो हो गया सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, तो अगर हमारे बीच में कोई ट्रांजैक्शन है तो ही रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप एंड ट्रांजैक्शन डिस्क्लोज करना है, एल्स डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं है। सो डिस्क्लोजर नीड टू बी गिवन ओनली इफ ट्रांजैक्शंस आर देयर विद द रिलेटेड पार्टी, सो दिस वाज बेसिकली डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट। नाउ लेट अस मूव टू द बिग एंड द इम्पॉर्टेंट स्टैंडर्ड, दैट इज नथिंग बट AS-19 लीजेस। Now to understand this standard, I have directly taken the question. Question number 1, where first of all we need to identify whether this particular lease is operating lease or a finance lease. बराबर है, तो उसके हम indicators देखेंगे. If you remember, there are 5 indicators to identify that particular lease is finance lease or operating lease. उसके बाद we will be see the accounting treatment in the books of lessee as well as in the books of lesser, तो पूरा का पूरा accounting भी cover हो जाएगा. So with the help of question number 1, I will explain all the treatments of finance lease accounting treatment in the books of lessee as well as lesser. चलो start करते हैं. AD Softex Limited has taken the assets on lease from ACS Impex Limited. पहले तो एक काम करते हैं कि यहाँ पे identify करते हैं कि lesser कौन है, lessee कौन है. So sir, AD Softex has taken the asset, तो सर ये हो जाएगा हमारा lessee, and asset on the lease from ACS Impex, तो सर ये हो गया lesser. चलो identify कर लिया. The information is given below. Lease term दिया है 4 साल का. Fair value at the inception of the lease. Asset का fair value दिया है 16 लाख. Lease rent is nothing but 5 लाख per annum at the end of the year. Guaranteed residual value, जिसको हम प्यार से बोलेंगे GRV, that is nothing but 1 lakh. Expected residual value, this is a total expected residual value is 3 lakh. अभी आपको पता होगा there is something which is called as guaranteed residual value and unguaranteed residual value. So total expected residual value is 3 lakhs. Sir उसके अंदर guaranteed residual value is 1 lakh. तो सर unguaranteed residual value कितना? UGRV बोलेंगे जिसको. क्या बोलेंगे? UGRV. Sir that is nothing but 2 lakhs. तो सर GRV is nothing but 1 lakh. UGRV is nothing but 2 lakh. Total residual value is nothing but 3 lakh. Implicit interest rate is 14.97. That is nothing but basically IRR. Do the accounting in the books of lessee and lesser. पहले काम करते हैं books of lessee लेते हैं. क्या लेते हैं? Books of lessee. चलो lessee कौन है? तो सर that is nothing but the AD Softex Limited. Now you all be ready with the calculator also. We have to do some calculation. पहले तो हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि बॉस ये ऑपरेटिंग लीज है या फाइनेंस लीज है. चलो फाइनेंस लीज आइडेंटिफाई करने के लिए देयर वर 5 इंडिकेटर्स. पहला इंडिकेटर क्या था? तो सर एट द एंड ऑफ द लीज टर्म
ओनरशिप ऑफ द एसेट विल बी ट्रांसफर टू द लेसी. क्या क्वेश्चन में कुछ मेंशन किया है कि ओनरशिप ऑफ द एसेट विल बी ट्रांसफर टू लेसी एट द एंड ऑफ द लीज टर्म? द आंसर इज नो सर, कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है. ठीक है, सेकंड सेकंड इंडिकेटर, एट द एंड ऑफ द लीज टर्म लेसी हैज एन ऑप्शन टू परचेज द एसेट एट अ प्राइस लोअर देन इट्स फेयर वैल्यू. ऐसा कोई ऑप्शन दिया है क्या लेसी के पास ऑप्शन होगा एट द एंड ऑफ द लीज टर्म टू परचेज द एसेट एट अ प्राइस लोअर देन इट्स फेयर वैल्यू? नो सर, ऐसा कुछ नहीं दिया. ठीक है, थर्ड वन चेक करते हैं. थर्ड इंडिकेटर क्या था? तो सर दैट इज नथिंग बट द लीज टर्म कवर्स मेजॉरिटी ऑफ द इकोनॉमिक लाइफ ऑफ द एसेट. मेजॉरिटी मतलब सर 75% वहां पे उन लोगों ने बताया. तो मैं बोलता हूँ सर लीज टर्म कवर्स मेजॉरिटी ऑफ द इकोनॉमिक लाइफ ऑफ द एसेट. क्या यहाँ पे लीज टर्म दिया? हाँ सर. क्या यहाँ पे इकोनॉमिक लाइफ ऑफ द एसेट दिया? द आंसर इज नो सर, अगेन नो इन्फॉर्मेशन. आगे बढ़ता है फोर्थ इंडिकेटर, PV of MLP substantially covers the fair value of the asset. What is PV of MLP? Sir, that is nothing but the present value of minimum lease payment or minimum lease rental. आपको जो बोलना है बोल सकते हो. PV of MLP, present value of minimum lease payment, substantially covers the fair value of asset. Fair value of asset. Now, what do you mean by substantially? That is nothing but 90% or above. तो मैं बोलता हूँ sir, यहाँ पे PV of MLP covers substantially fair value of the asset, then in that case it will be considered as finance lease. ठीक है, तो सर fair value of the asset तो हमें पता है, that is nothing but how much, 16 lakhs. Now PV of MLP चाहिए. Now MLP मतलब क्या? तो सर minimum lease payment, that is full form. But सर MLP में क्या आएगा? तो सर MLP is nothing but lease rental plus GRV by lessee. Lease rental plus GRV by lessee. What is GRV? Guaranteed residual value. मतलब under this lease arrangement, under this lease agreement, what lessee is going to give? तो sir, lessee lease rental देगा plus sir वो guaranteed residual value दे रहा है. और again से lesser के point of view से सोचेगा तो sir क्या मिलेगा? तो sir first is nothing but lease rental मिलेगा plus GRV by lessee मिलेगा. तो let us calculate present value of MLP. पहले वो calculate कर लेते हैं. ठीक है, चलो अगर मुझे present value of MLP calculate करना है, so पहले तो आई विल राइट योर योर कैश फ्लो डिस्काउंटिंग फैक्टर एट द रेट 14.97% एंड हियर आई विल मेंशन प्रेजेंट वैल्यू. चलो कितना साल है? तो सर योर 1, 2, 3, 4, 4. सर ऐसा 4, 4 दो बार क्यों लिखा? तो सर दिस इज नथिंग बट लीज रेंटल, लीज रेंटल, लीज रेंटल, लीज रेंटल एंड दिस इज नथिंग बट GRV. चलो कैश फ्लो के बारे में बात करते हैं. कैश फ्लो में क्या क्या आएगा? तो सर लीज रेंटल इज नथिंग बट 5 lakh पर एनम एंड GRV मिलेगा 1 lakh. सो हियर इट इज 5 lakh एंड GRV इज नथिंग बट 1 lakh गारंटेड रेसिडुअल वैल्यू. ठीक है, चलो डिस्काउंटिंग फैक्टर कैलकुलेट करना है. 1 divided by 1.1497, सो इट इज 0.8698. 0.7565, फोर्थ डिजिट को मैं राउंड ऑफ कर रहा हूँ, इफ द फिफ्थ वन इज 5 और मोर देन 5. 0.6580, 0.5724, 0.5724. ठीक है, चलो कैलकुलेट करते हैं. 1 lakh into 0.5724, it is coming as 57 to 40. Right. This is coming as 286,200. Next, 0.6580 into 5 lakhs. This is coming as 329,0.7565 into 5 lakh. This is coming 378,250,0.8698 into 5 lakh. This is coming 434,900. Let me take the total. 434,900, 378,250, 329, 286,200, 57,240. So it is coming 1485,590. Chalo, 1485,590 is nothing but
पीवी ऑफ एमएलपी। चलो नाउ चेक करते हैं पीवी ऑफ एमएलपी डिवाइड बाय फेयर वैल्यू ऑफ एसेट इनटू 100। चलो पीवी ऑफ एमएलपी 1485590, फेयर वैल्यू ऑफ द एसेट इज 16 लाख इनटू 100, इट इज कमिंग 92.85%। सो डेफिनेटली मोर देन एंड इक्वल टू 90%, सब्सटैंशियली कवरिंग फेयर वैल्यू ऑफ द एसेट। तो सर इन दैट केस दिस विल बी कंसिडर एज अ फाइनेंस लीज। सो द गिवन लीज इज इक्वल टू फाइनेंस लीज। चलो फाइनेंस लीज है। अब इन द बुक्स ऑफ लेसी मुझे अकाउंटिंग करनी है। सो इन द बुक्स ऑफ लेसी if it is a finance lease, then fixed asset and lease liability will be recorded at lower of PV of MLP and fair value of the asset. Chalo, main yahan pe likhta hoon fixed asset and lease liability will be recorded. At lower of PV of MLP or fair value of asset. Chalo, PV of MLP is 1485590, whereas fair value of the asset is nothing but 16 lakhs. To sir, kitne pe record hoga? So record hoga 1485590 pe. So sir, this is nothing but the value of fixed asset and lease liability in the books of lessee. So now, before we go for the accounting, first of all, we have to calculate the finance charges which we are supposed to record in the books of lessee. Chalo, calculation of finance charges. Calculation of finance charges. Finance charges calculate karte hai. Now, yahan pe likhunga your opening balance of lease liability, because hope you can understand in the books of lessee it will be lease liability plus finance charges at the rate 14.97%. here they have given the IRR 14.97%, that will be the finance charges for the lessee, minus payment. Lessee will make the payment of lease rental every year, is equal to closing balance of lease liability. चलो start करते हैं year one. Opening balance of lease liability कितना है? तो sir 1485590. चलो finance charges we have to calculate 1485590 into 14.97%. So it is 222393 minus payment will be how much? Sir lease rental कितना pay करने वाले? Lease rental they are going to pay, that is nothing but 5 lakh. So we have to calculate the closing one. So it is 12,07,983. So ye second year ke beginning mein aayega 12,07,983. Now we have to calculate finance charges on this. 12,07,983 into 14.97%. So it is coming as 1,80,835 minus 5 lakh. So it is 8,88,818. Third year beginning, opening balance of lease liabilities 8,88,818 plus finance charges at the rate 14.97%. So it is coming as 1,33,056 minus 5 lakhs of payment. Please make sure, don't calculate finance charges here directly. First of all, mention nil here.
how much you are supposed to write here as a payment. So definitely it will be nothing but 6 lakh because lessee will give lease rental as well as a GRV of 1 lakh. So here there will be a balancing figure. How much balancing figure is coming? Let's calculate. 78,126 is nothing but your finance charges for the fourth year. So if you calculate 14.97% on this 521,874 approx, that only it will come. Yeah, there will be definitely rounding of errors at many places. That is the reason it will not exactly match, but it will be more or less safe only. So let me calculate 521,874 into 14.97%. So it is coming as 78,124.5. Aage badhte hai. Now quickly see the accounting entry, journal entry in the books of lessee. Lessee ke book mein journal entry dekhta hai. First, or I can say year one ke beginning mein. Year one beginning. Fixed asset account debit to lease liability. To lease liability. It will be recorded at lower of PV of MLP or fair value of the asset. Kitna aayega? So that is nothing but 1485,590. Chalo, ye ho gaya. Now, year one end. Year one end pe kya entry hai? To sir, pehle to finance charges ke entry hai. For lessee, it is nothing but the expense. Finance charges account debit to lease liability will increase. ठीक है, finance charges account debit to lease liability. चलो, year one में कितना है? तो sir, it is nothing but 220,293. Okay, now, और एक entry आएगी sir, lease liability payoff होगा. That is nothing but lease rental basically. So, lease liability account debit to bank account. Lease liability account debit to bank account. Year one can pay. How much less is going to pay? That is nothing but 5 lakh. 5 lakh. अब, ideally, a fixed asset ke upar depreciation aana chahiye, but if in the given question you can see there is no information with respect to depreciation, so hum depreciation charge nahi kar rahe, warna depreciation ki aur ek entry aayegi, that is nothing but depreciation account debit to fixed asset. Depreciation account debit to fixed asset, no information is given, so you can ignore this entry because we don't know the amount. How much amount of depreciation we are supposed to charge, we don't know. ठीक है, उसके बाद सर ये जो finance charges है और ये जो depreciation है, that we have to transfer to P&L. So और एक entry आएगी P&L account debit to finance charges to depreciation. Finance charges to depreciation. Finance charges, that is 222,393 and we don't own the amount of depreciation. So both will go to your P&L. So ideally कितनी entries हो गई? तो sir 1, 2, 3, 4 and 5. अब year 2 में कौन सी repeat होगी? तो sir, that is nothing but from entry number 225. Year 3 में कौन सी repeat होगी? From entry number 225. Year 4 में कौन सी repeat होगी? Entry number 225. So that's all for accounting in the books of lessee for finance lease. Finance lease के case में, lessee के book में accounting क्या होगी? वो हमने सीख ली. Let us quickly move towards in the books of lesser. लेसर के बुक में क्या होगा वो समझते हैं. चलो ध्यान दो. नाउ बुक्स ऑफ लेसर. नाउ लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं. नाउ लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सर एट आईआरआर आपका एफएम हो चुका तो आपको पता है एट आईआरआर पीवी ऑफ सीआई is equal to PV of CO. PV of CI is equal to PV of CO. Sir, present value of cash inflow is equal to present value of cash outflow. Sir, present value of cash outflow, that is nothing but the fair value of the asset. Sir, aaj lesser ke point of view se outflow kya ho raha tha? Sir, that is nothing but the fair value of the asset. That is nothing but fair value of the asset. Sir, fair value of the asset kitna hai? Sir, that is nothing but 16 lakhs. That is nothing but 16 lakhs. Theek hai? Now, present value of cash inflow. चलो, cash inflow में क्या क्या आएगा? तो sir, present value of cash inflow. तो sir, क्या क्या आने वाला है? तो sir, lease rental plus GRV. And from the point of view of lesser, we have to consider UGRV also. मतलब, basically, अगर मैं बात करूँ, basically, if I am talking about lesser, तो मुझे lesser के point of view से
टोटल रेसिडुअल वैल्यू कंसिडर करना है, बिकॉज एट द एंड ऑफ द लीज टर्म इफ लेसर इज गेटिंग हायर रेसिडुअल वैल्यू एज कम्पेयर टू द गारंटी विच इज गिवन बाय द लेसी, देन डेफिनेटली लेसर विल गो फॉर द थर्ड पार्टी, और आई कैन से लेसर विल गो आउटसाइड एंड ही विल सेल ऑफ दैट पर्टिकुलर एसेट, और आई कैन से ही विल स्क्रैप, और आई कैन से ही विल गेट द टोटल रेसिडुअल वैल्यू. सो अगर मैं लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, तो लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखो वी हैव टू कंसिडर टोटल रेसिडुअल वैल्यू. लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है, तो सर इट इज जस्ट जीआरवी बाय लेसी, बट लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेसर के बुक में अगर मैं बात करूंगा तो लेसर टोटल रेसिडुअल वैल्यू कंसिडर करेगा. सो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ लीज रेंटल प्लस जीआरवी प्लस यूजीआरवी, मतलब लेसर को लीज रेंटल मिलेगा एंड टोटल रेसिडुअल वैल्यू मिलेगा. ठीक है, तो सर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ लीज रेंटल प्लस जीआरवी प्लस यूजीआरवी शुड बी हाउ मच सर, 16 लाख्स, शुड बी हाउ मच 16 लाख्स, बिकॉज एट आईआरआर, एट आईआरआर PV of CI is equal to PV of CO. At IRR, PV of CI is equal to PV of CO. तो सर PV of CO that is nothing but the fair value of the asset. Fair value of the asset कितना है? तो सर fair value of the asset is nothing but 16 lakhs. So ये जो lease rental है plus GRV plus UGRV, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं PV of gross investment. क्या बोलते हैं? PV of gross investment. And PV of gross investment is nothing but that is net इन्वेस्टमेंट, नेट इन्वेस्टमेंट. एंड एक सेकेंड बॉस, नेट इन्वेस्टमेंट इन दिस लीज अरेंजमेंट इज हाउ मच, 16 लाख्स, दैट इज नथिंग बट द फेयर वैल्यू ऑफ द एसेट. आज मैंने कितना पैसा डाला ये लीज अग्रीमेंट में और लीज अरेंजमेंट में, तो सर आई हैव टेकन द एसेट एंड गिवन इट ऑन लीज बेसिस. मैंने मार्केट से एक एसेट खरीदा 16 लाख्स में और मैंने लेसी को लीज पे दे दिया है, तो सर दैट इज नथिंग बट माई नेट इन्वेस्टमेंट इज 16 लाख्स. सो एट IRR मुझे 16 लाख्स ही रिकवर करना है, तो सर 16 लाख्स में रिकवर करूंगा थ्रू लीज रेंटल एंड टोटल रेसिडुअल वैल्यू एट माय आईआरआर. ठीक है, तो सर अभी क्या करना है यहाँ पे. सो पहले तो ये जो हमने टेबल बनाया ना इन द बुक्स ऑफ लेसी, दिस टेबल जहां पे हमने प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट किए, जहां पे हमने क्या कैलकुलेट किया है, प्रेजेंट वैल्यू, तो ये सेम टू सेम टेबल पूरा वापस बनाना है इफ सिर्फ लेसर के बुक में अगर हमें कैलकुलेशन पूछा है तो. बट सिंस ये टेबल हमारे पास रेडी है तो मैं डायरेक्टली ये फिगर पहले ले रहा हूं. ध्यान दो, योर कैश फ्लो डिस्काउंटिंग फैक्टर एट द रेट 14.97% प्रेजेंट वैल्यू, वन योर वन टू थ्री फोर फोर फोर. अभी इतना सारा क्यों लिखा मैंने, तो सर ये लीज रेंटल, लीज रेंटल, लीज रेंटल, लीज रेंटल, जी आर वी, यू जी आर वी. ठीक है, अब मैं बोलता हूँ यहाँ पे मैं 5 लाख लिखूंगा, 5 लाख, 5 लाख, 5 लाख, 1 लाख एंड 2 लाख. डिस्काउंटिंग फैक्टर्स आएंगे एंड ये टोटल मेरे पास अवेलेबल है फिलहाल, तो मैं भी डायरेक्टली लिख रहा हूँ. बट एग्जाम में अगर से एग्जाम्पल लेसर के बुक में ही से पूछ रहे कैलकुलेशन, तो आपको सारा कैलकुलेशन दिखाना पड़ेगा. ठीक है, मेरे पास अमाउंट रेडी है 1485590, 1485590. अब सिर्फ यूजीआरवी का कैलकुलेशन कर लेते हैं. यूजीआरवी के लिए पहले तो मैं डिस्काउंटिंग फैक्टर ले लेता हूँ फोर्थ ईयर का, 0.5724 into 2 lakh. So it is coming 1,14,480. ठीक है, इसका टोटल लेते हैं 1485590. So it is coming as 16,70 rupees. I will write here approx 16 lakhs. अगर ये सारा का सारा कैलकुलेशन मैं एक्सेल शीट में करता था, सारे के सारे डेसिमल लेता था, ये जो डिस्काउंटिंग फैक्टर में 4 डिजिट नहीं, सारे के सारे डिजिट लेता, तो एग्जैक्टली ये 16 lakhs ही आता था. बिकॉज वी एवरीवन नो एट IRR पीवी ऑफ CI इज इक्वल टू पीवी ऑफ CO. चलो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लो क्या क्या आने वाला है, तो सर पीवी ऑफ लीज रेंटल प्लस जीआरवी प्लस यूजीआरवी, लीज रेंटल प्लस जीआरवी प्लस यूजीआरवी, इट शुड बी इक्वल टू फेयर वैल्यू ऑफ एसेट. बराबर है, चलो ठीक है. तो सर ये लीज रेंटल जीआरवी प्लस यूजीआरवी जिसका प्रेजेंट वैल्यू, उसको हम क्या बोलते हैं, नेट इन्वेस्टमेंट. क्या बोलते हैं, नेट इन्वेस्टमेंट, दैट इज नथिंग बट फेयर वैल्यू ऑफ द एसेट, दैट इज नथिंग बट 16 लाख्स ओनली. हाँ, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट किसको बोलते हैं, इसको, ये मेरा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट है.
ये मेरा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, मतलब ये मेरा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट है। चलो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट का टोटल लेते हैं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट का टोटल कितना होगा दोस्तों, दैट इज नथिंग बट 23 लाख। नेट इन्वेस्टमेंट, ये मेरा GI है और ये मेरा NI है, नेट इन्वेस्टमेंट। होप यू कैन अंडरस्टैंड, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इज नथिंग बट द फ्यूचर वैल्यूज, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे तो हमें नेट इन्वेस्टमेंट मिलेगा, दैट इज नथिंग बट 16 लाख। तो सर अप्रॉक्स हमें 16 लाख लिख देना है, आगे आने वाले कैलकुलेशन में मुझे 16 लाख ही कंसिडर करना है। सो अभी ये जो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट एंड नेट इन्वेस्टमेंट है उसका जो डिफरेंस होगा, ये जो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट एंड नेट इन्वेस्टमेंट है जो उसका डिफरेंस होगा उसको बोलते हैं अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम। क्या बोलते हैं? अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम, अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम, दैट इज नथिंग बट फ्यूचर वैल्यू माइनस प्रेजेंट वैल्यू, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट माइनस नेट इन्वेस्टमेंट, दैट इज 23 लाख माइनस 16 लाख। तो सर दैट इज नथिंग बट 7 लाख इज नथिंग बट अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम। अब यहाँ पे कैलकुलेशन ऑफ फाइनेंस इनकम करना पड़ेगा, जैसे लेसी की बुक में फाइनेंस चार्जेस देखा था, अब यहाँ पे हमें क्या देखना है, फाइनेंस इनकम। तो टेबल बनाएंगे, हेडिंग देंगे कैलकुलेशन ऑफ फाइनेंस इनकम, सो ये आएगा यहाँ पे योर ओपनिंग बैलेंस ऑफ लीज रिसीवेबल या लीज एसेट, आपको जो लिखना लिख सकते हो। इन द बुक्स ऑफ लेसी इट वॉज लीज लाइबिलिटी, इन द बुक्स ऑफ लेसी इट वॉज लीज लाइबिलिटी, यहाँ पे आएगा लीज रिसीवेबल या तो लीज एसेट, वॉट एवर यू वॉन्ट टू राइट यू कैन राइट, प्लस फाइनेंस इनकम, फाइनेंस इनकम एट द रेट 14.97%। लेसी की बुक में पेमेंट था, यहाँ पे आएगा रिसीट, क्या आएगा यहाँ पे रिसीट, कितना पैसा मिलेगा, इक्वल टू क्लोजिंग बैलेंस ऑफ, क्लोजिंग बैलेंस ऑफ लीज रिसीवेबल और आई कैन से द लीज एसेट। चलो ईयर वन कितना आएगा, तो सर यहाँ पे 16 लाख, 16 लाख, बिकॉज लीज रिसीवेबल इज नथिंग बट 16 लाख। चलो बिफोर वी स्टार्ट विद दिस फाइनेंस इनकम वाला टेबल, मैं आपको बता देता हूँ, लेसी के बुक में जब हम अकाउंटिंग एंट्री कर रहे थे, ये जर्नल एंट्रीज, तब मैंने आपको बताया था ये जो फिक्स एसेट एंड लीज लाइबिलिटी है दैट विल बी रिकॉर्डेड एट लोअर ऑफ पीवी ऑफ एमएलपी और फेयर वैल्यू ऑफ द एसेट, बराबर है। नाउ इन द बुक्स ऑफ लेसर, इन द बुक्स ऑफ लेसर, लेसर के बुक में तो एसेट रिकॉग्नाइज नहीं होगा, बिकॉज एसेट किधर गया, एसेट गया लेसी के बुक में, बराबर है। सब्सटेंस ओवर फॉर्म देखते हैं यहाँ पे, क्या देखते हैं हम लोग, सब्सटेंस ओवर फॉर्म, ठीक है। तो सर इन दिस केस एसेट तो लेसर के बुक में नहीं देखेगा, तो लेसर के बुक में क्या देखेगा, लेसर के बुक में आएगा लीज रिसीवेबल, क्या आएगा लीज रिसीवेबल। ये लीज रिसीवेबल को क्या वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है, तो इट शुड बी रिकॉर्डेड एट नेट इन्वेस्टमेंट। नेट इन्वेस्टमेंट मतलब क्या, तो सर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। व्हाट डू मीन बाय ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इज नथिंग बट लीज रेंटल प्लस टोटल रेसिडुअल वैल्यू, टोटल एक्सपेक्टेड रेसिडुअल वैल्यू। तो सर मैं बोलता हूं सर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इज नथिंग बट द नेट इन्वेस्टमेंट, नेट इन्वेस्टमेंट इज नथिंग बट द फेयर वैल्यू ऑफ द एसेट ओनली, बिकॉज एट IRR पीवी ऑफ CI इज इक्वल टू पीवी ऑफ CO। तो सर मेरा लीज रिसीवेबल 16 लाख पे रिकॉर्ड होगा, ठीक है। चलो फाइनेंस इनकम कैलकुलेट करते हैं, एवरीवन लेट्स कैलकुलेट फाइनेंस इनकम। 16 लाख के ऊपर 14.97%, सो इट कम्स टू 239,520 माइनस रिसीट कितना आएगा सर 5 लाख, ओके इज इक्वल टू क्लोजिंग कैलकुलेट करते हैं, क्लोजिंग कम्स टू 1339,520 योर टू 13,39,520। चलो इसके ऊपर कैलकुलेट करते हैं 14.97%, सो 2,05,26 माइनस 5 लाख, टेन लाख फोर्टी थाउजेंड फोर्टी सिक्स। थर्ड वन 10,40,046, इसके ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, 10,40,046 इंटू 14.97%, 155,695 माइनस 5 लाख, 695,741। फोर्थ ईयर एंड द लास्ट ईयर
695741। मिस्टेक मत करना, यहाँ पे पहले निल लिखना है, दिस इज फोर्थ ईयर, यहाँ पे कितना आएगा 8 लाख रुपए का, 8 लाख, दैट इज नथिंग बट लीज रेंटल प्लस जी आर वी प्लस यू जी आर वी। ओके ठीक है, बैलेंसिंग फिगर कैलकुलेट करेंगे, 695741 माइनस 8 लाख, सो इट कम्स टू 1,04,259। ये मेरा बैलेंसिंग फिगर है। अब एक काम करते हैं, ये सबका टोटल लेते हैं। चलो आपको पता है क्या आंसर आना चाहिए, इट शुड बी 7 लाख्स, दैट इज नथिंग बट माय अर्न्ड फाइनेंस इनकम। तो सर अनर्न्ड फाइनेंस इनकम मैं उसको स्टार्टिंग में बोलूंगा, उसमें से धीरे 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 वो फाइनेंस इनकम अक्रू होते जाएगा। ईयर वन में कितना रिकॉग्नाइज करना है, 239,520, ईयर टू में 2,05,26, ईयर थ्री में 155,695, बैलेंस इन ईयर फोर। ठीक है, जर्नल एंट्री देख लेते हैं क्विकली, लेट अस सी द जर्नल एंट्री इन द बुक्स ऑफ लेसर। चलो बिगनिंग ऑफ ईयर वन, ईयर वन बिगनिंग में क्या एंट्री है, तो पहले तो लीज रिसीवेबल आएगा, क्या आएगा बुक्स में, लीज रिसीवेबल। चलो लीज रिसीवेबल आएगा यहाँ पे, अब लीज रिसीवेबल कितना, तो सर लीज रिसीवेबल तो 16 लाख पे दिखाना है, बराबर है, हमारा ऑलरेडी डिस्कशन हो गया कि भाई लेसर बोलता है कि भाई मैंने आज 16 लाख डाला है, मेरा नेट इन्वेस्टमेंट 16 लाख है, IRR उतना ही मेरे को मिलना चाहिए, रिटर्न मिलना चाहिए। लीज रिसीवेबल टू बैंक अकाउंट, लेट अस एग्जाम्पल एसेट खरीद के दिया, तो एसेट खरीदा रहेगा तो हमारे पास पैसा गया रहेगा, बीइंग अ लेसर वी हैव पेड 16 लाख फॉर परचेस ऑफ एसेट और सीधा एसेट उसको दे दिया। दो एंट्री माने तो दो एंट्री मार सकते हो, पहली एंट्री आएगी आप एसेट खरीदोगे, बराबर है, तो एसेट अकाउंट डेबिट टू बैंक, दैट इज नथिंग बट द फर्स्ट एंट्री, 16 लाख। सेकेंड एंट्री आएगी आपकी लीज रिसीवेबल और एसेट चला गया, 16 लाख। सो दीज आर नथिंग बट द टू एंट्रीज, आपको दो एंट्री पास करना, दो एंट्री भी पास कर सकते हो, और यू कैन डायरेक्टली गो फॉर द नेट एंट्री। नेट एंट्री क्या आएगी, तो सर नेट एंट्री इज नथिंग बट लीज रिसीवेबल अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, ये हो गया। चलो एंड ऑफ ईयर वन, फर्स्ट ईयर के एंड पे क्या होगा, तो पहले तो फाइनेंस इनकम आएगा, लीज रिसीवेबल बढ़ेगा, लीज रिसीवेबल टू फाइनेंस इनकम, लीज रिसीवेबल टू फाइनेंस इनकम। चलो लीज रिसीवेबल टू फाइनेंस इनकम कितना है, फाइनेंस इनकम फर्स्ट ईयर में 239,520। चलो ये भी हो गया, उसके बाद पैसा आएगा बैंक अकाउंट डेबिट टू लीज रिसीवेबल, लीज रिसीवेबल कम हो जाएगा, पैसा आएगा कितना आएगा, 5 लाख 5 लाख, कितना आएगा 5 लाख 5 लाख। ठीक है, उसके बाद डेप्रिसिएशन आने वाला है, द आंसर इज नो सर, यहाँ पे तो एसेट ही नहीं है, सीधा ये जो फाइनेंस इनकम है दैट विल बी ट्रांसफर टू PNL। तो मेरी एंट्री आएगी फाइनेंस इनकम अकाउंट डेबिट टू PNL, फाइनेंस इनकम अकाउंट डेबिट टू PNL, दैट इज नथिंग बट द इनकम 239,520। सो आइडियली कितनी एंट्रीज हो गई, सो एंट्री नंबर वन, एंट्री नंबर टू, एंट्री नंबर थ्री एंड एंट्री नंबर फोर। अब ईयर टू थ्री एंड फोर में कौन सी एंट्रीज होगी, तो सर ईयर टू थ्री एंड फोर में ये एंट्री नंबर टू थ्री एंड फोर रिपीट होगी, एक्सेप्ट एंट्री नंबर वन, सारी की सारी एंट्री ईयर टू थ्री एंड फोर में होगी। So this was nothing but the accounting for finance lease in the books of lesser. So ये भी हमने complete किया। अब operating lease मतलब क्या, तो sir जहाँ पे वो 5 indicators में से कोई भी indicator fulfill नहीं हो रहा, जो 5 indicator था ना, it was or मतलब any of the indicator अगर fulfill होगा तो वो finance lease होगा। 5th indicator मैं बता देता हूँ, 5th indicator is nothing but asset is of some specific नेचर विच कैन बी यूज बाई दी लेसी ओनली विथ सम मॉडिफिकेशन, मतलब वो लेसी के लिए बनाया गया है, तो सर वो कंसिडर करेंगे कि वो फिनेंस लीज है। सो ये हो गया आपका फिनेंस लीज वाला पार्ट। अगर कोई भी इंडिकेटर फुलफिल नहीं करता है तो अब हम बोलेंगे कि वो लीज ऑपरेटिंग लीज है। ऑपरेटिंग लीज के अंदर एसेट किसके बुक्स में दिखेगा, तो सर एसेट दिखेगा इन द बुक्स ऑफ लेसर ओनली, लेसर के बुक में ही दिखने वाला है। डेप्रीसिएशन एसेट के ऊपर कौन चार्ज करेगा, लेसर ही चार्ज करेगा। यहाँ पे रेंटल की एंट्रीज आएगी, लेसी बोलेगा उसके लिए रेंट एक्सपेंस है, मैं बोलूंगा मेरे लिए रेंट इनकम है। तो नॉर्मल जो एंट्रीज हम करते थे बचपन से बुक्स ऑफ अकाउंट्स में वैसे ही होगी। ठीक है, सो ये हो गया फाइनेंस लीज एंड ऑपरेटिंग लीज, द मेजर क्रक्स ऑफ दिस एंटायर स्टैंडर्ड। नाउ लेट अस मूव टू द इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जिसके ऊपर फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस आए भी है पास्ट में, दैट इज नथिंग बट सेल एंड लीज बैक। अब सेल एंड लीज बैक क्या होता है, जैसे कि से एग्जांपल पहले मेरे पास एक एसेट था, मैं ही वो एसेट का ओनर था, मेरे पास ही रिस्क एंड रिवॉर्ड्स है,
अब मैंने वो एसेट आपको भेज दिया, मैंने आपको एसेट भेज दिया, मतलब सेल ऑफ एसेट हुआ एक ट्रांजैक्शन, डन। उसके बाद वो सेम एसेट मैं आपके पास से लीज पे ले लेता हूं, वो सेम एसेट मैं आपके पास से लीज में ले लेता हूं, और वो अभी कौन सा लीज है, तो लेट अस से एग्जांपल इट इज फाइनेंस लीज। अब ध्यान से सुनना, पहले मैं ही वो एसेट का ओनर था, मेरे पास ही रिस्क एंड रिवॉर्ड्स है, मैंने एसेट आपको बेच दिया, सेल ऑफ एसेट हुआ, ये एक ट्रांजैक्शन हुआ। नेक्स्ट, वो सेम एसेट मैंने आपके पास इमीडिएटली लीज पे ले लिया, लीज बैक, बराबर है। कौन सा लीज? तो सर फाइनेंस लीज। एक सेकेंड, जैसे ही मैं आपके पास से फाइनेंस लीज पे लेता हूं, नाउ यू आर लेसर एंड आई एम लेसी, यू आर लेसर एंड आई एम लेसी। जैसे ही मैंने आपके पास से फाइनेंस लीज पे एसेट वापस से ले लिया, तो कहने से रिस्क एंड रिवॉर्ड्स वापस से मेरे पास आ गए, बिकॉज अंडर फाइनेंस लीज रिस्क एंड रिवॉर्ड्स विल बी ट्रांसफर टू द लेसी ओनली, लेसी के पास ही रिस्क एंड रिवॉर्ड्स आ जाते हैं, एसेट लेसी अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉग्नाइज करता है, डेप्रिसिएशन भी लेसी ही चार्ज करता है। नाउ द पार्टी इज ऑपोजिट, नाउ यू आर लेसर एंड आई एम लेसी। पहले मेरे पास एसेट था, मैं ओनर था, मैंने एसेट आपको बेचा, सेल ऑफ एसेट एक ट्रांजेक्शन, देन सेम एसेट मैंने आपके पास से लीज पे वापस से ले लिया, दैट इज नथिंग बट द अनदर ट्रांजेक्शन, दैट इज नथिंग बट ऑन फाइनेंस लीज, ठीक है। अब जो सेकेंड वाला ट्रांजेक्शन है, दैट इज नथिंग बट फाइनेंस लीज, उसको कैसे डील करना है ऑलरेडी हमने सीख लिया, बराबर है। नाउ यू आर लेसर आई एम लेसी, तो लेसर के बुक में इन केस ऑफ फाइनेंस लीज क्या अकाउंटिंग करनी है अभी सीखा, एंड लेसी के बुक में इन केस ऑफ फाइनेंस लीज क्या अकाउंटिंग करनी है वो सीखा। बट ये जो सेल ऑफ एसेट हुआ था, जो फर्स्ट ट्रांजैक्शन था, फर्स्ट हाफ ऑफ दिस ट्रांजैक्शन, दैट इज नथिंग बट सेल ऑफ दिस एसेट, वो सेल ऑफ एसेट में कुछ प्रॉफिट लॉस हुआ रहेगा, बराबर है। तो ये प्रॉफिट लॉस का क्या करना है, स्टैंडर्ड बोलता है इसको आप इमीडिएटली पीएनएल में रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, दिस यू हैव टू अमोर्टाइज, दिस यू हैव टू डेफर। क्यों? एक सेकेंड, क्या ये जो सेल हुआ था, क्या ये जेन्यून सेल था? द आंसर इज नो, ये जेन्यून सेल नहीं था, दिस वॉज प्योरली टू अरेंज द फिनेंशियल रिक्वायरमेंट, फिनेंशियल रिक्वायरमेंट के लिए ट्रांजेक्शन हो, मतलब मैं बोलता मैंने मेरा एसेट बेचा, वापस से एसेट लीज पे ले लिया, मतलब रिस्क एंड रिवॉर्ड्स वापस मेरे पास ही आ गए, बराबर है। तो सर यहाँ पे हुआ क्या, जब मैं आपको एसेट बेचूंगा तो आप मेरे को एक लमसम अमाउंट देंगे, लेट अस एग्जांपल 10 लाख, बाद में मैंने सेम एसेट आपके पास से लीज पे ले लिया, बराबर है, लीज पे ले लिया, तो अब क्या होगा, मैं आपको लीज रेंटल दूंगा एवरी ईयर, थोड़ा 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 करके, समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? सो दिस इज बेसिकली टू अरेंज द फाइनेंस, फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट के लिए हम करते हैं, मैं एक बार एसेट बेच दूंगा तो मुझे एक लम्स अमाउंट मिलेगा, तो मेरा फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट फुलफिल हो गया। बट बॉस मुझे वो एसेट भी चाहिए, धंधा करना है, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी करनी है, तो मेरे को वो एसेट भी चाहिए प्रोडक्शन पर्पज के लिए, तो एसेट मैं आपके पास से वापस से ले लूंगा, तो मेरा वो भी काम हो जाएगा। एंड अब मुझे आपको एक साथ में पैसा नहीं देना है ऑन लीज बेसिस, मुझे आपको धीरे धीरे लीज रेंटल देना है, तो सर मैं आपको धीरे धीरे पेमेंट करूंगा। सो बेसिकली दिस वॉज डन टू अरेंज द फाइनेंस ओनली, सो ये जेन्युइन सेल नहीं है। तो ये जो मैंने सेल किया, सेल करते टाइम जो भी प्रॉफिट लॉस होगा उसको हम इनिशियली पीएनएल में नहीं डाल सकते, दिस विल बी रिटर्न ऑफ ओवर द पीरियड ऑफ लीज, समझ में आ रहा है? ठीक है सर, ये हो गया सेल एंड लीज बैक रिजल्टिंग इनटू फाइनेंस लीज, सेल एंड लीज बैक रिजल्टिंग इनटू फाइनेंस लीज, दिस इज वेरी इजी। इसमें जो सेल वाला ट्रांजैक्शन था उसका जो प्रॉफिट लॉस था उसको मैं इमीडिएटली पीएनएल में राइट ऑफ नहीं करूंगा, ओवर द पीरियड इसको मैं अमोर्टाइज करूंगा, ये हो गया। नाउ व्हाट इफ सेल एंड लीज बैक रिजल्टिंग इनटू ऑपरेटिंग लीज, अगर आप देखोगे तो क्वेश्चन उसके ऊपर ही है, द लीज बैक इज ऑपरेटिंग लीज, पहले हम मशीनरी बेचेंगे, सेम मशीनरी वापस से लेंगे बट ऑपरेटिंग लीज के लिए लेंगे, मतलब सुनो ध्यान दो, जब मैं आपको मशीनरी बेचूंगा तो मेरे पास पहले रिस्क एंड रिवॉर्ड से मैं ओनर था, तो अब ये रिस्क एंड रिवॉर्ड आपको ट्रांसफर हो गए, बराबर है। चलो ये हमारे बीच में सेल हुआ, तो ये एक ट्रांजेक्शन। नाउ सेम एसेट मैंने आपके पास से लीज पे वापस से लिया, बट क्या ये फाइनेंस लीज है? द आंसर इज नो, दिस इज ऑपरेटिंग लीज। अब जब ये ऑपरेटिंग लीज है ध्यान से सुनना, अब जब ये ऑपरेटिंग लीज है तो सर यहाँ पे रिस्क एंड रिवॉर्ड्स ट्रांसफर नहीं होंगे, एसेट आप ही अपने बुक्स में रिकॉग्नाइज करोगे, बराबर है, डेप्रिसिएशन भी आप ही चार्ज करोगे, आपके पास ही रिस्क एंड रिवॉर्ड्स है। आई एम जस्ट टेकिंग दिस एसेट फॉर सम टाइम्स टू जस्ट वाइंडिंग अप माई वर्क, मुझे मेरा काम थोड़ा सा खत्म करना है, इसके लिए मैं बोल रहा हूँ थोड़े टाइम के लिए मुझे ये एसेट चाहिए, तो लीज पे दे दो, दैट इज ऑपरेटिंग लीज। मतलब पहले मैं ओनर था, मेरे पास ये एसेट था, मेरे पास रिस्क एंड रिवॉर्ड्स है, ये एसेट मैंने आपको बेच दिया, तो रिस्क एंड रिवॉर्ड्स ट्रांसफर टू यू। नाउ मैं बोलता हूँ मेरा थोड़ा सा काम पेंडिंग पड़ा है, तो ये एसेट मेरे को थोड़े टाइम के लिए दे दो, देन यू ओनली टेक इट, बराबर है। तो जैसे ही मैं एसेट आपके पास से वापस लेता हूँ, तो मैं फाइनेंस लीज पे नहीं ले रहा हूँ, मैं ऑपरेटिंग लीज पे ले रहा हूँ। अब ऑपरेटिंग लीज पे रहूंगा तो रिस्क एंड रिवॉर्ड्स मुझे ट्रांसफर नहीं हो गए, ठीक है। सो कैन आई से टू मेनी एक्सटेंट दिस इज नथिंग बट द जेन्युइन सेल ओनली, कि भाई रिस्क एंड रिवॉर्ड्स ट्रांसफर हो गया, वापस से मेरे पास आ रहा है क्या? द आंसर इज नो, रिस्क एंड रिवॉर्ड्स कंप्लीटली ट्रांसफर हो गया आपको, तो सर दिस विल नॉट बी कंसिडर्ड एज
the arrangement done only to arrange the finance. बोलता हूँ सर दिस इज नथिंग बट जेन्युइन सेल. तो अभी ये जेन्युइन सेल में क्या करना चाहिए. नाउ इन दिस पर्टिकुलर केस व्हाट वी आर सपोज टू डू. सर इसके अंदर हमें तीन कॉम्पोनेंट्स देखने हैं. एक है बुक वैल्यू, दूसरा है फेयर वैल्यू एंड तीसरा है सेलिंग प्राइस. बुक वैल्यू, फेयर वैल्यू एंड सेलिंग प्राइस. वी हैव टू कंपेयर फर्स्ट बुक वैल्यू एंड फेयर वैल्यू एंड देन फेयर वैल्यू एंड सेलिंग प्राइस. तो पहले हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे एंड देन हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे. चलो एक एग्जांपल लेता हूँ तो एक्सप्लेन यू कैसे क्या करना है. ध्यान दो. नाउ लेट अस से मैंने जो आपको मशीनरी बेचा उसका बुक वैल्यू था 40. वही व्हाट डू यू मीन बाय बुक वैल्यू. मेरे बुक्स में उसका वैल्यू दिख रहा था 40 पे, बराबर है. मैंने आपको बेचा 45 में. मैंने आपको बेचा 45 में. नाउ व्हाट इज फेयर वैल्यू. सर 45 ओनली. व्हाट डू मीन बाय फेयर वैल्यू. और अगेन से फेयर वैल्यू और सेलिंग प्राइस में डिफरेंस क्या. तो बोलता हूँ सर मैंने आपको बेचा है 45 में और मार्केट में भी बेचने जाऊंगा तो 45 मिलेगा. That is nothing but the fair value. मेरे बुक में कितने में दिख रहा है. सर मेरे बुक में 40 में दिख रहा है. मार्केट में बेचने जा रहा हूं तो 45 दे रहा है कोई भी. आपको भी मैंने 45 में बेचा. समझ में आ रहा है. ठीक है. सो पहले तो हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू कंपेयर बुक वैल्यू वर्सेस फेयर वैल्यू. तो सर बुक वैल्यू एंड फेयर वैल्यू का डिफरेंस कितना. तो सर बुक वैल्यू एंड फेयर वैल्यू का डिफरेंस इज नथिंग बट 5. दैट इज नथिंग बट प्रॉफिट ऑफ 5. कैन आई से ये प्रॉफिट मेरा जेन्युइन प्रॉफिट है. ये प्रॉफिट क्या है मेरा जेन्युइन प्रॉफिट है. तो ये जेन्युइन प्रॉफिट को मैं इमीडिएटली पीएनएल में रिकॉर्ड करूंगा. नाउ लिख रहा हूं मतलब इमीडिएटली पीएनएल में डालो. नाउ लिख रहा हूं मतलब इमीडिएटली पीएनएल में डालो. मैं वापस रिपीट कर रहा हूं. फर्स्ट वी हैव टू कंपेयर बुक वैल्यू एंड फेयर वैल्यू एंड देन वी हैव टू कंपेयर फेयर वैल्यू वर्सेस सेलिंग प्राइस. ठीक है. ओके तो बोलता हूं सर बुक वैल्यू इज 40, फेयर वैल्यू इज 45. सर मेरे बुक में 40 में दिख रहा है, मार्केट में भी बेचने जाएगा तो 45 में बिक रहा है. मतलब 5 रुपए का जो प्रॉफिट है वो जेन्युइन प्रॉफिट है. एंड यहाँ पे सर 45 में बेचा है तो सर देयर इज नो डिफरेंस, नॉट एप्लीकेबल. एनी मतलब मैंने नॉट एप्लीकेबल लिखा. ठीक है. ये हो गया. ये मेरा फर्स्ट एग्जांपल था, बराबर है. लेट मी गिव यू अनदर एग्जांपल. सेकंड सर बुक वैल्यू 40, बुक वैल्यू 40 मार्केट में बेचने जाएंगे तो 38 मिल रहा है. हमने भी बेचा इसको 38 में. मतलब मैंने आपको बेचा 38 में, बराबर है. सर कहने से ये लॉस, लॉस ऑफ 2, जेन्यून लॉस रिकॉर्ड नाउ ओनली, हियर नॉट एप्लीकेबल. थर्ड सर मेरे बुक्स में वैल्यू दिख रहा है 40, मार्केट में बेचने जाएगा तो 45 मिलेगा. मैंने आपको बेचा 48 में. पहले तो मुझे बताओ तुम क्या गधे हो कि तुम मेरे को 48 देंगे. नो, ऑब्वियसली नो सर. हम आपको क्यों 48 दे, जब मार्केट में ही 45 मिल रहा है तो व्हाई यू विल गिव मी 48. यू ऑल आर वेरी स्मार्ट डूइंग सीए. तो सर ये तो पॉसिबल ही नहीं है. तो फिर अभी इसमें क्या करना चाहिए और ये एक्चुअल में हुआ क्या वो समझते हैं. ये देखो 40 and 45, कहने से ये जो प्रॉफिट है, ये जो प्रॉफिट, प्रॉफिट ऑफ 5, कहने से दिस इज नथिंग बट द जेन्युइन प्रॉफिट. मतलब मैं बोलता हूँ जब हम फर्स्ट पार्ट कंपेयर करते हैं, दैट इज नथिंग बट बुक वैल्यू एंड फेयर वैल्यू को कंपेयर करते हैं, तो जो भी प्रॉफिट लॉस रहेगा दैट वी हैव टू रिकॉग्नाइज इमीडिएटली बिकॉज दैट इज जेन्युइन प्रॉफिट और लॉस, बिकॉज मैं बुक वैल्यू एंड फेयर वैल्यू से कंपेयर कर रहा हूँ. ठीक है. ओके. अब हमने कितने में बेचा, मतलब एट वॉट वैल्यू आई हैव सोल्ड दिस पर्टिकुलर मशीनरी और एसेट टू यू. सर 48, मतलब कहने से यहाँ पे भी प्रॉफिट है. कितने का प्रॉफिट है. सर ये जो प्रॉफिट है ना, दैट इज नथिंग बट प्रॉफिट ऑफ 3. अब ये प्रॉफिट का मुझे क्या करना है, ये प्रॉफिट का क्या करना है. पहले तो सुनो बैकग्राउंड क्या हुआ रहेगा, ध्यान से सुनो. मैं बोलता हूँ कि सर मेरे बुक में एसेट का वैल्यू दिख रहा है 40, मार्केट में बेचने जाएगा तो 45 मिल रहा है. मैंने आपको रिक्वेस्ट किया सुनो ना, मेरे को है ना थोड़ा भी एक्स्ट्रा पैसे का रिक्वायरमेंट है. मतलब अभी मेरा यहाँ पे थोड़ा सा फाइनेंशियल नीड आ रहा है, बराबर है, कि एक्स्ट्रा पैसे का रिक्वायरमेंट है. तो आप मेरे को ये एसेट के सामने थोड़ा ज्यादा पैसा दो, कल जाके आप लीज रेंटल थोड़ा मेरे से ज्यादा रिकवर कर लेना. होप यू अंडरस्टूड दिस. Obviously, you will not pay me more than fair value. Less than fair value एक time के लिए हो सकता है, just to capitalize the situation. आपको मेरे situation का फायदा उठाना है. But more than fair value तो आप मेरे को pay करोगे ही नहीं. अब more than fair value आप pay कर रहे हो, it means definitely it is based on my requirement. I'm requesting you, please मेरे को थोड़ा सा ज्यादा पैसा चाहिए, आप मेरे को दे दो. कल जाके same asset में आपके पास operating lease पे लूंगा.
तो मुझे आपको लीज रेंटल तो देना ही है, तो जब मैं आपको लीज रेंटल दूंगा तो आप थोड़ा सा लीज रेंटल ज्यादा चार्ज करना। इट मीन्स टूडे यू आर गिविंग मी मोर, टुमोरो यू विल रिकवर मोर फ्रॉम लीज रेंटल। आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस? मतलब ये जो प्रॉफिट है, ये ₹3 का प्रॉफिट मुझे क्या करना है? अमोर्टाइज करना है। क्या करना है? अमोर्टाइज। बिकॉज सुनो, टुमोरो यू आर गोइंग टू चार्ज मोर लीज रेंटल फ्रॉम मी, तो आप मेरे से ज्यादा लीज रेंटल चार्ज करोगे तो मेरे पीएनएल में लीज रेंटल ज्यादा हिट होएगा, पीएनएल में डेबिट ज्यादा होएगा, तो उसको कॉम्पनसेट करने के लिए ये प्रॉफिट को मैं अमोर्टाइज करूंगा, तो सामने पीएनएल में वो क्रेडिट में दिखेगा। आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? सो सिंपल कंक्लूजन, बुक वैल्यू एंड फेयर वैल्यू को कंपेयर करो, जो भी प्रॉफिट लॉस रहेगा इमीडिएटली रिकॉग्नाइज करो, बिकॉज दैट इज जेन्युइन प्रॉफिट और लॉस। अब मैं बोलता हूँ फेयर वैल्यू इज 45, बट मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज मुझे ये एसेट का 48 दो, आप ₹3 मुझे आज एक्स्ट्रा दो, टुमोरो यू रिकवर दिस 3 मोर फ्रॉम माई लीज रेंटल। आप लीज रेंटल थोड़ा इंक्रीज कर देना, तो कल जाके ये लीज रेंटल मेरे पीएनएल में हिट करने वाला है, तो उसको सामने मैच करने के लिए और अकेंड से पीएनएल को थोड़ा न्यूट्रलाइज करने के लिए मैं क्या करेगा, वही ये जो प्रॉफिट है ₹3 का उसको मैं अमोर्टाइज करेगा, तो वो मेरे पीएनएल में सामने क्रेडिट में दिखेगा। सो दिस इज नथिंग बट द सेकेंड सिचुएशन और अकेंड से द सेकेंड पार्ट वेयर आई एम सपोज टू कंपेयर फेयर वैल्यू एंड सेलिंग प्राइस। सो इफ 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 सेलिंग प्राइस इज मोर देन फेयर वैल्यू, If selling price is more than fair value, so sir वहां पे profit आएगा, definitely profit ही होगा ना, वो profit को मुझे क्या करना है, amortize करना है। So if the selling price is more than fair value, so definitely that is nothing but the profit, वो profit को मुझे क्या करना है, amortize करना है। ठीक है, let us move to the fourth and the last example। मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि sir मेरा book value 40 है, this is nothing but 38 and this is nothing but 35। ठीक है सर, यहाँ पे ₹2 का लॉस हुआ, लॉस ऑफ 2, दैट इज नथिंग बट रिकॉर्ड नाउ ओनली जेन्युइन लॉस, बट सर मुझे कितना मिला, ओनली 35, यहाँ पे भी लॉस है 3 का, अब इसका मुझे क्या करना है? ठीक है, मैं आपके पास आता हूँ, बोलता हूँ देखो मेरे पास एक एसेट है मुझे बेचना है, बोलता ठीक है मेरे बुक्स में वैल्यू दिख रहा है 40 पे, मार्केट में बेचना चाहिए तो 38 मिल रहा है, बराबर है ना, यू आर रेडी टू गिव मी ओनली 35। Now you might be having a question कि if you are ready to give me only 35 and market में जब 38 मिल रहा है तो मैं आपको क्यों बेचूँ, market में बेच देता हूँ, but एक second, market में बेचने के बाद same asset मुझे कोई वापस से lease पे देने के लिए ready नहीं है, वो भी मुझे criteria देखना, because मैं जैसी asset बेचूंगा same asset I'm going to take on lease, मैं वापस asset को lease पे लेने वाला हूँ, I want it on operating lease, market में और कोई देने के लिए ready नहीं है, you are only available right now। सो मार्केट में बेचने जाएंगे तो 38 मिलेगा, बट यू आर रेडी टू गिव मी ओनली 35, तुम बोलता है मैं सिर्फ 35 देगा, बेचना है तो बेचो ना निकलो, इट मीन्स यू रियलाइज दैट आई मीन नीड ऑफ फंड्स, बराबर है, और मुझे मेरा एसेट बेचना है, मुझे मेरा एसेट बेचना है, एंड द सेम एसेट आई वॉन्ट बैक ऑन ऑपरेटिंग लीज, बराबर है, यू वॉन्ट टू कैपिटलाइज दिस सिचुएशन, आपको मेरे सिचुएशन का फायदा उठाना है, एंड देन यू आर लाइक आई गिव 35 ओनली, आपको देना है तो दो ना, खत्म, समझ में आ रहा है? ठीक है, सो ये 3 का लॉस भी मुझे ही बेयर करना पड़ेगा, ये 3 का लॉस को मैं इमीडिएटली रिकॉग्नाइज करूंगा नाउ, इमीडिएटली, बिकॉज देयर इज नो कॉम्पनसेशन, मुझे फ्यूचर में इसका कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है सर, मतलब अल्टीमेटली अगर मैं बात करूँ तो सर ये 40 का मेरा बुक वैल्यू दिख रहा है, बराबर है, और आई एम सेलिंग फॉर 35 बिकॉज द सेम एसेट आई वॉन्ट ऑन लीज ऑल्सो, मुझे वापस से सेम एसेट वो लीज पे लेना है, तो सर मुझे ये 5 का लॉस बेयर करना ही पड़ेगा, आई डोंट हैव एनी ऑप्शन, तो सर पूरा का पूरा 5 का लॉस अभी बुक होगा, बट और अब जब मैं आपके पास आता हूँ मैं बोलता हूँ आई वॉन्ट टू सेल दिस एसेट, मेरे बुक में 40 पे दिख रहा है, मार्केट में बेचने जाएगा तो 38, एंड यू आर ऑल्सो, लेट अस से यू आर ऑल्सो रेडी टू गिव मी 38, यू आर ऑल्सो रेडी टू गिव मी 38, बट आई एम सेइंग बॉस आई डोंट वॉन्ट 38 राइट नाउ, यू जस्ट गिव मी 35, मुझे अभी इतना पैसा नहीं चाहिए, मेरा 35 का रिक्वायरमेंट है, आज आप मेरे को थोड़ा कम दो, यू गिव मी ओनली 35, टुमोरो यू चार्ज लीज रेंटल लिटिल लेस, आप मेरे पास से कल लीज रेंटल थोड़ा कम ले लेना, आप मेरे पास से लीज रेंटल थोड़ा कम ले लेना, इट मीन्स कैन आई से दिस लॉस इज गोइंग टू बी कॉम्पनसेटेड बाय रिडक्शन इन फ्यूचर लीज रेंटल्स, बिकॉज टुडे आई एम टेकिंग लिटिल लेस फ्रॉम यू एंड आई एम आस्किंग दैट यू चार्ज लिटिल लेस टुमोरो फ्रॉम मी इन लीज रेंटल, बिकॉज सेम एसेट आई एम गोइंग टू टेक ऑन लीज रेंटल, तो आप मेरे पास से लीज रेंटल थोड़ा कम चार्ज करना, तो कल मेरे पीएनएल में लीज रेंटल कम हिट होने वाला है, तो ये लॉस को भी मैं क्या करूंगा, अमोर्टाइज करूंगा, क्या करूंगा, अमोर्टाइज करूंगा, इट मीन्स कैन आई से बिकॉज ऑफ दिस लॉस आई एम गोइंग टू गेट बेनिफिट टुमोरो दैट द लेस इज गोइंग टू चार्ज लीज रेंटल लिटिल लेस एज कम्पेयर टू द एक्चुअल लीज रेंटल, तो सर
if this loss is going to be compensated by reduction in the future lease rental, then we have to amortize this loss, else we will record now only. It means lessee is saying, boss, I will just give you 35 only, future lease rental will not be reduced because of this, blah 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 blah. If lessee is going to say like this, then we have to recognize the loss of rupees 3 immediately in PNL in the current year only or now only. But if this loss is going to be compensated by future lease rentals, reduction in future lease rentals, then definitely in that case we will amortize this loss and we will defer it. So this was basically the fourth situation. So here selling price is less than fair value. So something which is called as there is loss. So loss ko ya to immediately recognize karna hai or amortize karna hai. Amortize kab karenge? If this loss is going to be compensated by reduction in future lease rentals. So this was about fourth example. Now quickly see question number 2. So here if you can see WDV, that is nothing but the book value, and they have sold for 50 lakhs. This is nothing but the selling price. Lease back is operating lease. Lease back is operating lease, and there are different situations they have given, A, B, C, D, E, F. So A bolta hai sale price 50 lakhs is equal to fair value, theek hai, book value, fair value, selling price 40 50 50. There is a profit of 10. This we have to record now only, that is nothing but the genuine profit. Here not applicable only. Okay, next, fair value is 60 lakhs. Fair value is 60 lakhs. So this is same, this is 60, this is same. So sir, there is a profit, genuine profit of 20 that we should record now. But if you compare this, sir, here there is a loss. Fair value and selling price ka compare karega to, as compared to fair value you have given me 10 less, that is nothing but loss for me. To sir iska kya karna chahiye? To sir ye loss ko ya to abhi recognize karo ya to isko amortize karo. Amortize kab karenge? If this loss is going to be compensated by future lease rentals or reduction in future lease rentals. See, fair value ho gaya. Fair value is 45 and sale price is 38. 45 and 38, this will remain same only, 40 only. See, sir, yahan pe profit hai. Kitne ka profit? 5. That we have to record now. Yahan pe sir kya scene hai? Loss. Kitne ka loss hai? 7. So sir, this we have to record now or amortize. Next, B, fair value 40 and sale price 50. 40 and 50. So here nothing, not applicable. Sir, yahan pe profit hai, profit. So ye profit to definitely kya hoga? Amortize hoga. Because why you will pay me more? Tomorrow you will charge more in my lease rental. E, fair value 46 and this is 50. 46, 50, this is 40. Compare this, profit of 6, now profit of 4, amortize. Last one, 35 and 39. 35 and 39, loss of 5. Now your profit of 4, amortize. With this, the standard is over. So let us move to the next standard now, that is nothing but AS 20, earnings per share. सबका फेवरेट स्टैंडर्ड है, बिकॉज ईपीएस हमने बहुत बार कैलकुलेट किया है एफएम में भी. नाउ अगेन दिस इज नथिंग बट अ डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड. यहाँ पे ईपीएस कैलकुलेट करके डिस्क्लोज करना है हमें, यहाँ पे कोई अकाउंटिंग एंट्रीज वगैरह या फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपरेशन ऐसा कुछ नहीं है. नाउ ईपीएस का बेसिक फॉर्मूला आपको सबको पता ही है, दैट इज नथिंग बट द एनपाएश डिवाइड बाय वेन्स.
That is net profit available or attributable to equity shareholders divided by weighted average number of equity shares. I'm repeating once again, net profit attributable to equity shareholders divided by weighted average number of equity shares. NPAT calculate करना is very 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 easy. Already हम लोग ने FM में भी सीखा है ये NPAT कैसे calculate किया जाता है. And then in AS 20 also we have seen that is not difficult part or I can say not the very much area of discussion. The major area of discussion is nothing but your VANs, weighted average number of equity shares. यहाँ पे हमें इक्विटी शेयर्स को वेट्स लगाने विद रिस्पेक्ट टू टाइम बिकॉज ऑब्वियसली देयर विल बी मल्टीपल पॉसिबिलिटीज और सिचुएशन जहाँ पे हम ड्यूरिंग द ईयर शेयर्स इशू कर सकते हैं. शेयर्स पार्टली पेड अप हो सकते हैं, बोनस शेयर इशू कर सकते हैं, राइट शेयर इशू कर सकते हैं. सो सर देयर विल बी डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन. अभी हाउ मेनी नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स वी आर सपोज टू टेक इन डिनोमिनेटर, दैट इज नथिंग बट द बिगेस्ट चैलेंज. FM में क्या होता था, FM में EPS कैलकुलेट करने के लिए NPAT तो कैलकुलेट करते थे मेहनत करके, बट VANs मतलब वेटेड एवरेज नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स, मतलब डिनोमिनेटर में कितने नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स लेने हैं वो डायरेक्टली हमें क्वेश्चन में दे दिया जाता है या तो बैलेंस शीट में कैपिटल दे दिया जाता था, हम नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स वहाँ पे कैलकुलेट कर लेते थे. बट वहाँ पे ये सारी पॉसिबिलिटीज कवर नहीं थी. लेट अस एग्जांपल, ड्यूरिंग द ईयर बोनस शेयर इशू है तो क्या करना है, पार्टली पेड अप शेयर्स है तो क्या करना है, फ्रेश इशू किया तो क्या करना है, राइट शेयर इशू क्या रहेगा तो क्या करना है, ESOPs ये रहेंगे तो क्या करना है, एंड सो ऑन. So, यहाँ पे मेजर हमारा डिस्कशन होगा फॉर द पर्पस ऑफ कैलकुलेशन ऑफ VANs. लेट अस स्टार्ट दिस स्टैंडर्ड. आई विल बी टेकिंग थ्री क्वेश्चंस. विद द हेल्प ऑफ थ्री क्वेश्चंस आई विल एक्सप्लेन एवरीथिंग. क्वेश्चन नंबर वन, नेट प्रॉफिट फॉर द ईयर 31 मार्च 2016 एंड नेट प्रॉफिट फॉर द ईयर 31 मार्च 2017. मतलब सिंपली अगर मैं बात करूँ, दिस इज प्रीवियस ईयर एंड दिस इज करंट ईयर. नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स आउटस्टैंडिंग अंटिल 31 मार्च 2016, 20 लाख्स. तो एक काम करता हूँ, पहले प्रीवियस ईयर का मैं बेसिक ईपीएस कैलकुलेट करता हूँ. बेसिक ईपीएस जिसको मैं प्यार से बोलूंगा बेब्स. एनपैश कितना है, तो सर एनपैश इज नथिंग बट 18 लाख रुपीज डिवाइड बाय VANs इज नथिंग बट 20 लाख शेयर्स. प्रीवियस ईयर का बात कर रहा हूँ, दैट इज नथिंग बट 15-16. आई एम टॉकिंग अबाउट 15-16, ठीक है. सो 18 डिवाइड बाय 20 करेंगे तो सर हमें मिलेगा 0.9 रुपीज पर शेयर. ये मेरा बेसिक ईपीएस ऑफ प्रीवियस ईयर, ठीक है. अब हम आ जाते हैं करंट ईयर में. करंट ईयर इज नथिंग बट 16-17. अब करंट ईयर में क्या करना है ध्यान दो. बोनस इशू 1st October 2016 मतलब करंट ईयर में बोनस शेयर इशू किया है, वाज 2 इक्विटी शेयर फॉर ईच इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग. मतलब दो बोनस शेयर मिलेंगे अगर आपके पास एक एग्जिस्टिंग शेयर है, ठीक है. तो यहां पे लिख रहा हूं बोनस, यहां पे लिख रहा हूं हेल्ड. यू विल गेट 2 इफ यू हैव 1. एग्जिस्टिंग शेयर्स कितने हैं, तो एग्जिस्टिंग शेयर्स सर 20 लाख्स है, बराबर है. तो बोनस शेयर्स कितने आएंगे, तो सर बोनस शेयर्स विल बी 40 लाख्स. अब बोनस शेयर इशू कब हो रहा है, तो सर 1st October 2016 को हो रहा है. तो क्या यहां पे हमें टाइम फैक्टर 1st October 2016 से कंसिडर करना है? एज यू ऑल आर अवेयर द आंसर इज नो. बोनस शेयर्स को जब मैं वेट्स लगाता हूं तो मुझे पूरे के पूरे 12 मंथ्स के लिए उसको कंसीडर करना है, बिकॉज बोनस शेयर्स आर इशूड आउट ऑफ अक्यूमुलेटेड रिजर्व्स एंड अक्यूमुलेटेड रिजर्व्स आर देयर इन द बिजनेस फ्रॉम डे वन ओनली. मतलब वो डे वन से ही बिजनेस में इन्वेस्टेड है, मतलब वो भले पहले शेयर्स के फॉर्म में नहीं थे, पहले अक्यूमुलेटेड रिजर्व के फॉर्म में था, बट वो बिजनेस में इन्वेस्टेड था. इट वॉज आउटस्टैंडिंग फ्रॉम डे वन ओनली इन द बिजनेस. नाउ 1st October से अक्यूमुलेटेड रिजर्व्स जस्ट इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो गया है, बट कहने से उसका करस्पॉन्डिंग जो फंडिंग है वो तो डे वन से ही बिजनेस में इन्वेस्टेड है. सो बोनस शेयर जब हम कंसिडर करेंगे, सो वी हैव टू कंसिडर द वेट्स फॉर द एंटायर 12 मंथ्स. ओके, नाउ दे आर सेइंग कैलकुलेट बेसिक अर्निंग्स पर शेयर, दैट इज नथिंग बट बेब्स, ठीक है. प्रीवियस ईयर का मैंने बेब्स कैलकुलेट कर लिया, करंट ईयर का मुझे बेब्स कैलकुलेट करना है. चलो करंट ईयर का मैं बेब्स कैलकुलेट करता हूँ. सर करंट ईयर में मेरा एनपैश कितना है, सो दैट इज नथिंग बट 60 लाख्स, ठीक है. ये तो मेरा एनपैश हो गया, नेट प्रॉफिट अवेलेबल फॉर इक्विटी शेयर होल्डर्स डिवाइड बाय. अब मुझे वेन सही, सर पहले कितने शेयर्स है, सर 20 लाख शेयर्स है, वो तो पूरा 12 मंथ्स के लिए आउटस्टैंडिंग थे, बराबर है, ठीक है. प्लस सर हमने और कितने शेयर्स इशू किए, सर हमने और 40 लाख शेयर इशू किए, बोनस शेयर इशू किए, तो सर इसको मुझे वेट्स लगाना है, वो भी 12 मंथ्स ही आउटस्टैंडिंग कंसीडर करूंगा, बिकॉज बोनस शेयर्स आर इशूड आउट ऑफ अक्यूमुलेटेड रिजर्व्स एंड अक्यूमुलेटेड रिजर्व इज देयर इन द बिजनेस फ्रॉम डे वन ओनली, ठीक है. तो सर इट इज नथिंग बट रुपीज 60 लाख्स डिवाइड बाय 60 लाख शेयर्स, तो सर दैट कम्स टू रुपीज 1 पर शेयर. प्रीवियस ईयर का मैंने बेसिक ईपीएस कैलकुलेट कर लिया, करंट ईयर का भी मैंने बेसिक ईपीएस कैलकुलेट कर लिया. नाउ इट्स टाइम टू कैलकुलेट रीस्टेटेड ईपीएस.
दैट इज ऑल्सो नोन एज एडजस्टेड ईपीएस, एडजस्टेड ईपीएस और रीस्टेटेड ईपीएस. अब ये रीस्टेटेड ईपीएस वी कैलकुलेट इन फॉलोइंग फोर सिचुएशंस. पहला, या तो बोनस शेयर इशू आ रहेगा, या तो सेकेंड इज नथिंग बट देर इज समथिंग विच इज कॉल्ड एज स्प्लिटिंग ऑफ शेयर, एंड सेकेंड इज नथिंग बट रिवर्स स्प्लिटिंग. फोर्थ वन इज नथिंग बट द राइट इशू. सो आई एम रिपीटिंग वंस अगेन, रीस्टेटेड ईपीएस और आई कैन से एडजस्टेड ईपीएस विल बी कैलकुलेटेड इन फॉलोइंग फोर सिचुएशन: बोनस शेयर्स, सेकेंड इज स्प्लिटिंग ऑफ शेयर्स, थर्ड इज रिवर्स स्प्लिटिंग, एंड द लास्ट इज नथिंग बट द राइट इशू ऑफ शेयर्स. नाउ ये रीस्टेटेड ईपीएस होता क्या है, एडजस्टेड ईपीएस होता क्या है? तो रीस्टेटेड ईपीएस मतलब हमें प्रीवियस ईयर के ईपीएस को रीस्टेट करना है, हमें प्रीवियस ईयर के ईपीएस को रीस्टेट करना है. सर कितने प्रीवियस ईयर के ईपीएस को रीस्टेट करना है? रीस्टेट करना है मतलब एडजस्ट करना है, बराबर है? तो सर कितने प्रीवियस ईयर के ईपीएस को एडजस्ट करना है? मतलब लेट अस एग्जांपल, हमारी कंपनी चालू हुई सर 15 साल से चालू हुई है, मतलब 15 ईयर्स बिफोर हमने कंपनी स्टार्ट की थी. तो प्रीवियस ईयर मतलब प्रीवियस 15 के 15 साल का मुझे ईपीएस को रीस्टेट करना है. द आंसर इज नो सर, वही फाइनेंशियल ईयर के ईपीएस को हम रीस्टेट करेंगे जितना मेरे कंपैरेटिव फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिख रहा है. मतलब कंपैरेटिव फाइनेंशियल स्टेटमेंट इफ यू रिमेंबर, मतलब अगर मैं करंट ईयर का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाऊं तो उसके साथ मुझे प्रीवियस ईयर के भी फिगर्स डिस्क्लोज करने पड़ते हैं, उसके प्रीवियस ईयर के भी फिगर्स डिस्क्लोज करने पड़ते हैं. तो मैं बोलता हूँ सर करंट ईयर के साथ मैं प्रीवियस दो साल के फिगर्स डिस्क्लोज कर रहा हूँ, तो वो जो दो साल के फिगर्स डिस्क्लोज कर रहा हूँ उसको मुझे रीस्टेट करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा. सर करंट फाइनेंशियल ईयर के साथ साथ मैं प्रीवियस तीन साल के नंबर्स डिस्क्लोज कर रहा हूँ, तो सर मुझे वो प्रीवियस तीन साल के ईपीएस को रीस्टेट करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा. रीजन ओनली फॉर द पर्पज ऑफ कंपेरिजन. बिकॉज मैं बोलता हूँ अगर ये चार में से कोई भी चीज होती है, जैसे बोनस शेयर्स हो गया, स्प्लिटिंग हो गया, स्प्लिटिंग मतलब क्या, तो सर दैट इज नथिंग बट सब डिविजन ऑफ शेयर्स, तो हम लोगों ने इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में सीखा होगा. रिवर्स स्प्लिटिंग दैट इज नथिंग बट कंसोलिडेशन, लास्ट इज नथिंग बट द राइट इशू. तो अगर ये चारों में से कोई भी चीज होती है, मतलब बोनस शेयर्स इशू है, या तो स्प्लिटिंग ऑफ शेयर्स हुआ, या रिवर्स स्प्लिटिंग हुआ, या से एग्जाम्पल राइट शेयर इशू है, चारों में से अगर कोई भी चीज होती है, सो इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन हमें प्रीवियस ईयर के ईपीएस को रीस्टेट करना पड़ेगा फॉर द पर्पस ऑफ कंपैरिजन विद द करंट ईयर ईपीएस. मतलब करंट ईयर के ईपीएस प्रीवियस ईयर के ईपीएस से कंपेरेबल नहीं होंगे, डिसीजन मेकिंग में शेयर होल्डर्स और स्टेक होल्डर्स को तकलीफ आएगी. ठीक है, सो हमें कितने प्रीवियस ईयर के ईपीएस को एडजस्ट करना है, रीस्टेट करना है, तो सर वही प्रीवियस ईयर जो मेरे कंपैरेटिव फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिख रहा है. तो करंट ईयर के साथ साथ लेट अस एग्जांपल दो साल के फिगर्स दिख रहे हैं, दो प्रीवियस ईयर के फिगर्स दिख रहे हैं, तो दो प्रीवियस ईयर के ईपीएस को रीस्टेट करेंगे. ठीक है, अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो प्रीवियस ईयर दिया है 15-16, उसका इन्फॉर्मेशन उसको मुझे रीस्टेट करना है. ठीक है, सो यहाँ पे लिखूंगा मैं रीस्टेटेड ईपीएस ऑफ 15-16. चलो 15-16 के ईपीएस को रीस्टेट करना है, 15-16 के EPS को मुझे रीस्टेट करना है. ठीक है, चलो रीस्टेट करते हैं. तो मैं बोलता हूँ सर रीस्टेटेड ईपीएस इज इक्वल टू, चलो प्रीवियस ईयर में सर मेरा NPAT तो 18 लाख ही था, तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. चैलेंज डिनोमिनेटर में सर पहले 20 लाख शेयर थे, बराबर है? अभी बोनस शेयर जो हमने इशू किया ना वो सिर्फ करंट ईयर में किए, बराबर है? बट कहने से ये बोनस शेयर्स मैंने अक्यूमुलेटेड रिजर्व्स में से इशू किए हैं, तो ये अक्यूमुलेटेड रिजर्व्स तो मेरा प्रीवियस ईयर में भी था. इट मींस दिस अक्यूमुलेटेड रिजर्व वाज देयर इन द बिजनेस, और आई कैन से इट वाज इन्वेस्टेड इन द बिजनेस इन द प्रीवियस ईयर ऑल्सो. इट मींस इसका अमाउंट बिजनेस में पूरा साल भर प्रीवियस ईयर में इन्वेस्टेड था. इट मींस इट वाज आउटस्टैंडिंग इन द प्रीवियस ईयर ऑल्सो. आज मैं नंबर ऑफ शेयर्स के बारे में बात कर रहा हूँ, पहले वो अक्यूमुलेटेड रिजर्व्स था, बट था तो बिजनेस में ही आउटस्टैंडिंग. So, I have to consider that these bonus shares were there in the previous year also. तो सर यहाँ पे मैं लिखूंगा 40 lakhs bonus shares as if it was there in the previous year also. तो सर अब मेरा restated EPS कितना हो गया? तो देखेंगे तो सर 18 lakhs divided by 60 lakhs shares. So it comes to rupees 0.3 per share. Now the decision making will be proper. मैं बोलता हूँ देखो, you are not supposed to compare 0.9 with 1 rupee, because अगर ऐसा compare करोगे तो बोलेंगे अरे previous year में तो basic EPS 0.9 था, अभी तो 1 रुपया हो गया, सिर्फ 0.10 से ही बढ़ा है. मतलब ये कंपनी इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही. आइडियली अगर आप देखोगे तो देखो आपका NPAT पहले 18 लाख था और अभी कितना हो गया है 60 लाख. मैं बोलता हूँ सर 18 लाख से 60 लाख हो गया, मतलब मोर देन 3 टाइम्स हो गया. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड आई एम ट्राइंग टू से? सर हमारा एनपीएस तो मोर देन 3 टाइम्स बढ़ा है, मतलब सर हमने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है. तो
इसके बेसिस के ऊपर आप डिसीजन नहीं ले सकते सर यहाँ पे तो 0.9 और यहाँ पे हो गया 0.1, तो सर कहने से जस्ट 0.1 से इंक्रीज हुआ, तो अगर सिर्फ ये ईपीएस को कंपेयर करेंगे देन यू विल नॉट इन्वेस्ट इन दिस कंपनी, यू विल फाइंड दैट और कोई कंपनी में जाके इन्वेस्ट करते हैं, यहाँ पे तो ईपीएस इतना मार्जिनली बढ़ रहा है, ठीक है। बट आइडियली फॉर डिसीजन मेकिंग यू आर नॉट सपोज टू कंपेयर प्रीवियस ईयर ईपीएस विद द करंट ईयर ईपीएस, आपको कंपेयर करना है प्रीवियस ईयर का रीस्टेटेड ईपीएस विद द करंट ईयर ईपीएस। अगर आप देखोगे तो देखो प्रीवियस ईयर का ईपीएस को मैंने रीस्टेट किया तो आया 0.3% बराबर है 0.3% एंड करंट ईयर ईपीएस इज नथिंग बट ₹1/share, कैन आई से मोर देन 3 times है आपका EPS increase हुआ। This is how you are supposed to compare. Because अगर मैं बात करूं तो देखो हमने जो bonus share issue किया उससे कोई business में नया funding आया? Are we getting any new funds? Business में नया investment आया? The answer is no. मतलब previous year में जो business में पैसा invested था same to same पैसा current year में भी invested है, तो previous year में जो business में पैसा invested था उससे हमने 18 lakhs कमाया और वो ही same पैसे से हमने ये साल में 60 lakhs कमाया। It means we are improving more than 3 times. So, ये EPS comparable नहीं होगा, यू हैव टू कंपेयर दिस विद दिस, दैट इज प्रीवियस ईयर के EPS को हम एडजस्ट करेंगे विद द बोनस एलिमेंट एंड देन प्रीवियस ईयर का जो रीस्टेटेड EPS होगा दैट वी विल कंपेयर विद द करंट ईयर EPS फॉर बेटर डिसीजन मेकिंग। सो दिस वाज नथिंग बट द फर्स्ट पार्ट ऑफ नथिंग बट बोनस, ठीक है। लेट अस मूव टू द मेन एरिया दैट इज नथिंग बट द राइट इशू जिसके ऊपर क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है। अब राइट इशू होता है तो प्रीवियस ईयर के ईपीएस को कैसे रीस्टेट करना है, कैसे एडजस्ट करना है वो समझता है, ठीक है। नेट प्रॉफिट फॉर द ईयर 2016 दैट इज 11 लाख एंड नेट प्रॉफिट फॉर द ईयर 2017 15 लाख। तो सर ये आपका प्रीवियस ईयर एंड ये आपका करंट ईयर बराबर है। प्रीवियस ईयर का नेट प्रॉफिट इज और आई कैन से एनपीएस इज 11 लाख एंड करंट ईयर का एनपीएस इज 15 लाख। नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग प्रायर टू राइट इशू इज नथिंग बट 5 lakh शेयर्स, मतलब प्रीवियस ईयर में 5 lakh शेयर्स होंगे। तो अगर मैं 2016 का बात करूँ दैट इज नथिंग बट प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर का अगर मैं बेब्स कैलकुलेट कर लेता हूँ बेब्स, चलो प्रीवियस ईयर का बेब्स कितना आएगा, तो सर 11 lakh इज नथिंग बट एनपायर्स डिवाइड बाय माई वेन्स इज हाउ मच सर, डिवाइड बाई वेन्स इज नथिंग बट 5 lakh शेयर्स, तो कितना आएगा 11 / 5, तो सर दैट इज नथिंग बट ₹2.2 per शेयर, ये प्रीवियस ईयर का ईपीएस मिल गया, ठीक है। अब राइट इशू प्राइस इज 15, हम ₹15 पे राइट शेयर इशू कर रहे हैं। अब बेसिकली इफ यू कैन अंडरस्टैंड राइट इशू मतलब क्या, तो सर इशू ऑफ इक्विटी शेयर्स टू द एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयरहोल्डर्स एट कंसेशनल प्राइस, मतलब कहने से राइट इशू के अंदर थोड़ा पार्ट बोनस का होता है एंड थोड़ा पार्ट कंसिडरेशन का होता है, बराबर है। एक्चुअल में मैं बोनस शेयर इशू नहीं कर रहा हूँ बट उसके अंदर कुछ कंपोनेंट इक्विवेलेंट कंपोनेंट कुछ बोनस का होगा, बिकॉज यहाँ पे मैं पूरा का पूरा शेयर्स फ्री में नहीं दे रहा हूँ। सी देयर आर टू पॉसिबिलिटीज, एक तो इशू ऑफ शेयर्स फॉर फुल कंसिडरेशन, मतलब मैं बोलता हूँ ₹20 में पूरा का पूरा ₹20 में ही मैं इशू कर रहा हूँ। दूसरा होता है इशू ऑफ शेयर्स फॉर नो कंसिडरेशन, मतलब जीरो वैल्यू, दैट इज नथिंग बट बोनस इशू। तीसरा इज नथिंग बट राइट इशू, दैट इज नथिंग बट बिटवीन फुल कंसिडरेशन एंड नो कंसिडरेशन, दैट इज नथिंग बट लेस कंसिडरेशन और एट कंसेशनल वैल्यू। सो इशू ऑफ शेयर्स फॉर फुल कंसिडरेशन, नेक्स्ट इशू ऑफ शेयर्स फॉर नो कंसिडरेशन, उसके बीच में आएगा इशू ऑफ शेयर्स एट कंसेशनल प्राइस और आई कैन से एट लेस कंसिडरेशन। सो राइट इशू के अंदर थोड़ा कॉम्पोनेंट थोड़े फीचर्स बोनस के होते हैं, थोड़ा फीचर होगा कंसिडरेशन वैल्यू का, ठीक है। लास्ट डेट टू एक्सरसाइज राइट्स इज नथिंग बट 1st of March 2017, 1st March 2017 को राइट शेयर एक्सरसाइज हो जाने चाहिए, ठीक है। राइट्स इशू इज 1 new share फॉर ईच 5 outstanding, राइट इशू इज 1 new share फॉर ईच 5 outstanding, एक सेकेंड। तो अगर मैं यहाँ पे कैलकुलेट करता हूँ राइट्स और राइट शेयर और यहाँ पे हेल्ड और आई कैन से एग्जिस्टिंग, बोलता है 1 new share फॉर ईच 5 outstanding, तो अभी एक सेकेंड, एग्जिस्टिंग शेयर्स कितने हैं, 5 lakh shares है, बराबर है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो दिस विल गेट 1 lakh, मतलब 1 lakh राइट शेयर्स, ब्रैकेट में दे भी दिया है, दैट इज नथिंग बट 1 lakh new shares। फेयर वैल्यू ऑफ 1 equity share इमीडिएटली प्रायर टू एक्सरसाइज ऑफ राइट्स ऑन 1st March 2017 वाज 21, मतलब राइट इशू एक्सरसाइज करने के पहले प्राइस कितना था 21, जिसको हम बोलते हैं कम राइट प्राइस, क्या बोलते हैं उसको, कम राइट प्राइस। कंप्यूट बेसिक अर्निंग्स पर शेयर ऑफ 2016 and 17, ऑल्सो कैलकुलेट रीस्टेटेड ईपीएस ऑफ 2016, देखो बोल दिया करंट ईयर एंड प्रीवियस ईयर का, पहले तो आप बेसिक ईपीएस कैलकुलेट करो एंड प्रीवियस ईयर के ईपीएस को रीस्टेट भी करो, ठीक है, नो वरीज।
नाउ पहले तो मैंने प्रीवियस ईयर का बेसिक ईपीएस कैलकुलेट कर लिया है, बराबर है। अब मुझे करंट ईयर का 2017 दैट इज नथिंग बट करंट ईयर का मुझे बेसिक ईपीएस चाहिए, तो उसके लिए मैं कुछ इन्फॉर्मेशन लिख रहा हूँ। चलो एनपैश कितना है, एनपैश करंट ईयर में दैट इज नथिंग बट रुपीज 15 लाख, बराबर है। राइट शेयर्स कितने हैं, राइट शेयर्स सर राइट शेयर्स आर नथिंग बट 1 लाख, बराबर है। एग्जिस्टिंग शेयर्स कितने हैं, एग्जिस्टिंग शेयर्स दैट इज नथिंग बट 5 लाख। राइट इशू प्राइस और आई कैन से एक्सरसाइज प्राइस इज नथिंग बट रुपीज 15। कम राइट प्राइस मतलब जस्ट बिफोर द इश्यू ऑफ राइट शेयर्स, कम राइट प्राइस द प्राइस विच इज इंक्लूडिंग द इफेक्ट ऑफ राइट इशू। मार्केट में जैसे ही पता चलता है कंपनी राइट शेयर्स देने वाली, तो व्हाट पीपल विल ट्राई टू डू, पीपल विल ट्राई टू परचेज द शेयर्स ऑफ दैट कंपनी एंड ट्राई टू बिकम द एग्जिस्टिंग शेयर्स ताकि उनको राइट शेयर्स मिले कंसेशनल रेट पे। तो मार्केट में लोग उसके शेयर्स खरीदना शुरू करेंगे, तो मार्केट में एक डिमांड बढ़ेगा जिसकी वजह से थोड़ा प्राइस भी बढ़ेगा, ठीक है। तो सर दैट इज नथिंग बट रुपीज 21, ठीक है। अब हमें क्या करना है, पहले तो मैं यहां पे कैलकुलेट करूंगा थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस। अब थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस कैसे कैलकुलेट करना है, तो बोलता हूं सर फेयर वैल्यू ऑफ शेयर्स बिफोर राइट्स प्लस प्रोसीड्स ऑफ राइट इशू डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आफ्टर राइट इशू। चलो एक सेकेंड, पहले कितने शेयर्स थे, 5 लाख शेयर्स थे और प्राइस बिफोर राइट इशू प्राइस वॉज 21। अब राइट इशू करके 1 लाख राइट शेयर्स इशू करेंगे, कितना मिलेगा, तो सर 15 के हिसाब से पैसा मिलेगा। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, तो सर 6 लाख, ठीक है। कैलकुलेट करते हैं, सो हमें मिला रुपीज 20 पर शेयर। दिस इज थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस मतलब क्या, तो सर जैसे ही राइट शेयर इशू हो जाएगा उसके बाद प्राइस थोड़ा सा नॉर्मलाइज हो जाएगा। सीधा बात है, अगर मैं यहाँ पे देखो सिंपल लैंग्वेज में अगर कुछ लिखूं यहाँ पे, एवरीवन प्लीज पे अटेंशन। लेट अस एग्जांपल, मैं शेयर होल्डर हूँ, पहले मेरे पास 5 लाख शेयर थे जिसका प्राइस 21 रुपए के हिसाब से था, बराबर है। मैं बोलता हूँ सर 5 लाख × 21 सो दैट कम्स टू 105 लाख, 5 लाख शेयर्स 21 रुपए का भाव था, तो सर 105 लाख का वर्थ। बाद में सर मैंने और 1 लाख शेयर्स लिए, राइट शेयर्स मेरे को मिले, क्या भाव में मिले, तो सर 15 के भाव में मिले, तो ये हो गया 15 लाख, बराबर है। अगर मैं देखूं तो मेरे पास टोटल कितने शेयर्स है, 6 लाख, और उसका टोटल वर्थ कितना है, 120 लाख। तो एक शेयर का वेटेड एवरेज प्राइस दैट इज नथिंग बट 120 लाख डिवाइड बाय 6 लाख, सो डेफिनेटली इट इज नथिंग बट रुपीज 20 पर शेयर। तो ये सिंपल मैंने आपको वर्किंग दिखाई एंड उसको मैंने फॉर्मूला फॉर्मेट में कन्वर्ट किया, दैट इज नथिंग बट थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस। मतलब राइट इशू हो रहा है 15 पे, जस्ट बिफोर द राइट इशू कम राइट प्राइस वॉज 21। मार्केट में प्राइस थोड़ा सा इन्फ्लेट होता है एंड 21 इज नथिंग बट द फेयर वैल्यू बिफोर राइट इशू। कंपनी इज गिविंग राइट शेयर्स एट 15, जैसे ही राइट शेयर इशू जाएंगे प्राइस थोड़ा सा एवरेजिंग होगा, नॉर्मलाइज हो जाएगा, नीचे आएगा थोड़ा सा। तो इन दैट केस द थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस इज नथिंग बट रुपीज 20। चलो इतना होने के बाद हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, वी हैव टू कैलकुलेट राइट फैक्टर। ध्यान देना, राइट फैक्टर इज नथिंग बट कम राइट प्राइस डिवाइड बाय थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस। चलो कम राइट प्राइस इज 21, थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस इज 20, 21 डिवाइड बाय 20 इट इज कमिंग 1.05। अब ये 1.05 को कैसे रीड करना है, लिसन केयरफुली। बिफोर राइट इशू अगर कंपनी को 21 रुपीज चाहिए तो कंपनी एक शेयर इशू करती थी,
बिफोर राइट इशू, अगर कंपनी को 21 रुपीज चाहिए था तो कंपनी एक शेयर इशू करती थी, कंपनी का काम हो जाता था, कंपनी को 21 रुपीज मिल जाता था। अब वही आफ्टर राइट इशू, अगर कंपनी को वापस से 21 रुपीज चाहिए तो क्या कंपनी एक शेयर इशू करेगी तो 21 मिलेगा? द आंसर इज नो, बिकॉज आफ्टर राइट इशू प्राइस कितना हो गया? तो सर प्राइस हो गया 20 आफ्टर राइट इशू, दैट इज थियोरेटिकल एक्स राइट प्राइस, एक्स राइट प्राइस एक्सक्लूडिंग द इफेक्ट ऑफ राइट इशू, आफ्टर राइट इशू प्राइस हैज कम डाउन टू 20। तो अगर कंपनी को अभी भी 21 रुपीज चाहिए तो एक शेयर इशू करके काम होगा? द आंसर इज नो। कितने शेयर इशू करने पड़ेंगे? तो 1.05 शेयर इशू करने पड़ेंगे। चलो कैलकुलेटर पे लो, 1.05 इंटू 20 रुपीज पर शेयर, तो उनको 21 रुपीज मिलेगा। डेफिनेटली कंपनी 0.05 शेयर इशू नहीं करेगी, मल्टीपल में इशू करेगी ताकि वो राउंड ऑफ हो जाए। बट एज कम्पेयर टू, और अगेन से इफ आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन यू बेस्ड ऑन पर शेयर वैल्यू, तो बोलता हूँ सर कंपनी को बिफोर राइट इशू का 21 रुपीज चाहिए तो कंपनी एक शेयर इशू करती थी, अब वही आफ्टर राइट इशू अगर कंपनी को 21 रुपीज वापस चाहिए तो कंपनी को 1.05 शेयर इशू करना पड़ेगा। मतलब कैन आई से कंपनी को 0.05 शेयर एक्स्ट्रा इशू करना पड़ेगा ऑन एवरी 1 शेयर आफ्टर राइट इशू, दैट इज नथिंग बट योर बोनस एलिमेंट। चलो अभी एवरीवन प्लीज पे अटेंशन, अभी कैसे करना है। एग्जिस्टिंग शेयर्स तो सर दैट इज नथिंग बट 5 लाख। इक्विवेलेंट बोनस शेयर्स is equal to 5 lakh into 0.05, 5 lakh into 0.05, that is nothing but 25,000 shares। आप लोगों के सर ये क्या किया, अभी एक सेकेंड, यहां पे हमने क्या सीखा, on every 1 share existing and ये bonus, बराबर है, ऑन एवरी 1 शेयर अब 0.05 शेयर एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। मैं बोलता हूँ सर पहले बिफोर राइट इशू 21 रुपीज के लिए एक ही शेयर इशू करना पड़ता था, अब वही 21 रुपीज के लिए 1.05 शेयर इशू करना पड़ेगा, मतलब एक शेयर के ऊपर 0.05 एक्स्ट्रा। तो ऐसे कंपनी के कितने शेयर्स है? 5 लाख शेयर्स है, बिकॉज बोनस शेयर्स आर गिवन ऑन एग्जिस्टिंग शेयर्स ओनली। तो सर 25,000 बोनस शेयर्स आएंगे, दीज आर इक्वेलेंट बोनस शेयर्स। एक्चुअल में कंपनी बोनस शेयर इशू नहीं करी, दीज आर इक्वेलेंट बोनस शेयर्स। मतलब देखो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ शेयर्स इशूड अंडर राइट्स इज इक्वल टू 1 लाख, इसमें से इक्विवेलेंट नंबर ऑफ बोनस शेयर्स, इक्विवेलेंट नंबर ऑफ बोनस शेयर्स दैट इज नथिंग बट 25,000, बैलेंस इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स इशूड फॉर फुल कंसिडरेशन, मतलब जिसके सामने पैसा आया, दैट इज नथिंग बट 75,000। सो इक्विवेलेंट नंबर ऑफ बोनस शेयर्स 25,000, इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स इशूड फॉर फुल कंसिडरेशन दैट इज 75,000 शेयर्स। मतलब टोटल नंबर ऑफ राइट शेयर्स तो 1 लाख ही है, बट अगर मुझे उसके अंदर से इक्विवेलेंट पोर्शन 2 पार्ट निकालने, तो मतलब एज अ बोनस 25,000 शेयर्स, एज अ फुल कंसिडरेशन 75,000 शेयर्स, ठीक है। तो अगर मुझे इसको क्रॉस वेरीफाई करना है तो चलो सब लोग कैलकुलेटर ले लो। अब मैं बोलता हूँ ये 1 लाख शेयर जो राइट इशू किया मैंने, राइट इशू कितने पे किया? तो सर 15 पे किया 15 15 रुपया, दैट इज नथिंग बट द एक्साइज प्राइस। तो कितना पैसा कलेक्ट हुआ? तो बोलता हूँ सर 1 लाख इंटू 15 15 लाख रुपया कलेक्ट हुआ। मैं बोलता हूँ यही 15 लाख रुपया अगर मुझे फुल कंसिडरेशन पे कलेक्ट करना है, फुल कंसिडरेशन मतलब 20 रुपया, मतलब मार्केट में प्राइस आफ्टर राइट इशू तो नॉर्मल 20 रुपया हो गया। तो अगर मैं बोलता हूँ ये राइट इशू नहीं करना है, चलो मुझे ये 15 लाख रुपया चाहिए, ये 15 लाख रुपया अगर मुझे 20 रुपए के हिसाब से अगर चाहिए तो मुझे कितने नंबर ऑफ शेयर इशू करने पड़ेंगे एट फुल कंसिडरेशन, मुझे कितने नंबर ऑफ शेयर इशू करने पड़ेंगे? तो सर 15 लाख डिवाइड बाय 20 करेंगे तो सर मुझे 75,000 शेयर इशू करने पड़ेंगे। सो दीज आर नथिंग बट द इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर इशूड फॉर फुल कंसिडरेशन, मतलब इनडायरेक्टली देखेंगे तो 25,000 शेयर फ्री में बांटे हैं, ठीक है। अब मुझे करंट ईयर का बेप्स कैलकुलेट करना है, बेप्स ऑफ करंट ईयर, करंट ईयर इज विच योर 2017,
ठीक है 2017 का मुझे बेब्स कैलकुलेट करना है, मेरा एन पैश इज नथिंग बट 15 लाख, ठीक है 2017 करंट ईयर रुपीज 15 लाख, पहले कितने शेयर्स थे सर 5 लाख शेयर्स थे, तो उसका तो कोई दिक्कत नहीं, वो तो पूरा 12 मंथ्स आउटस्टैंडिंग बराबर है। और मैं सर बोनस शेयर्स 25,000 वो भी पूरा 12 मंथ्स आउटस्टैंडिंग कंसिडर करेंगे, होप यू कैन अंडरस्टैंड बिकॉज दीज आर नथिंग बट द बोनस शेयर्स। बोनस शेयर्स के केस में हम क्या करते हैं, तो सर वेट जो लगाते हैं वो पूरा 12 मंथ्स के लिए लगाते हैं, बट अब ये जो 75,000 शेयर्स है सर, ये 75,000 शेयर्स के लिए हमें पैसा कब मिला है, सो सर ये 75,000 शेयर्स के लिए हमें पैसा मिला है 1 मार्च, तो कहना से 1 मार्च को ये 75,000 शेयर्स के सामने पैसा है, दैट इज फॉर फुल कंसिडरेशन, तो वो पैसा तभी से आउटस्टैंडिंग है, वो पैसा तभी से बिजनेस में लगा है। तो सर अगर 1 मार्च से लेके मैं देखूं 31 दिसंबर तक लेना, बिकॉज दे हैव गिवन कैलेंडर ईयर, इट इज 2016 एंड 2017, ऐसा नहीं दिया 2016 17 17 18, नो। सो यहाँ पे ये जो रिमेनिंग 75,000 शेयर्स है दैट वी हैव इशूड फॉर फुल कंसिडरेशन, दैट वॉज आउटस्टैंडिंग फॉर 10 मंथ्स ड्यूरिंग द योर। चलो कैलकुलेट करते हैं 75,000 इंटू 10 डिवाइड बाय 12, सो इट कम्स टू 62,500 प्लस 25,000 प्लस 5 लाख 587,500, सो इट कम्स टू रुपीज 2.55 पर शेयर। ये मेरा बेसिक ईपीएस हो गया 2017 करंट ईयर। नाउ restated EPS of 2016, चलो वो टाइम पे NPAT कितना था सर, वो टाइम पे NPAT था 11 लाख, ठीक है सो रुपीस 11 लाख डिवाइड बाय सर ये 5 लाख शेयर्स तो पहले ही थे ही। सर ये जो बोनस इशू क्या ना, इक्वलेंट नंबर ऑफ शेयर्स इशूड एज बोनस, सर उसको तो मुझे प्रीवियस ईयर में भी पूरा साल भर आउटस्टैंडिंग कंसिडर करना पड़ेगा, अब भी हम लोग ने क्वेश्चन नंबर 1 में देखा था, तो सर ये तो पूरा 12 मंथ्स आउटस्टैंडिंग होगा, दैट्स इट। ये 75,000 शेयर्स मैंने करंट ईयर में कंसिडरेशन के लिए इशू किया, तो उसका पैसा तो करंट ईयर में ही आया है, सो बट जो बोनस कॉम्पोनेंट था, जो बोनस नंबर ऑफ शेयर्स इक्वलेंट, उसको मुझे प्रीवियस ईयर में भी आउटस्टैंडिंग कंसिडर करना पड़ेगा। सो लेट मी कैलकुलेट दिस वे, 11 लाख divide by 5,25,000, so it is giving me rupees 2.095 per share or 2.10 per share, so now these two are comparable, dekho mera EPS increase hua hai, okay, let us move to the next concept, with this, this concept is also over, so based on these rights, question is expected, अच्छे से revise करना है आपको, इसके ऊपर question आ सकता है। सो लेट अस मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 3, वेयर वी आर सपोज टू कैलकुलेट डेप्स, दैट इज नथिंग बट डाइल्यूटेड अर्निंग्स पर शेयर। अब पहले तो मैं आपको बता दूं ये डेप्स क्या है, क्या ये डेप्स फ्यूचर ईपीएस, द आंसर इज नो, हम फ्यूचर ईपीएस कैलकुलेट नहीं कर सकते, बिकॉज फ्यूचर ईपीएस कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास फ्यूचर का एनपैश होना चाहिए, कि भाई लेट अस एग्जांपल 5 साल के बाद अगर मुझे ईपीएस कैलकुलेट करना, तो 5 साल के बाद का मेरे पास एनपैश आज थोड़ी होगा, नो। अरे बॉस वी आर इन टू फाइनेंशियल अकाउंटिंग, इट इज नथिंग बट द हिस्ट्री सब्जेक्ट, हम फ्यूचर का ईपीएस कैलकुलेट नहीं कर सकते। फ्यूचर में वेंस क्या होगा तुमको पता है, 5 साल में और नए इक्विटी शेयर इशू हो सकता है, बोनस शेयर इशू हो सकता है, राइट शेयर इशू हो सकता है, मेनी थिंग्स कैन बी देयर इन नेक्स्ट कमिंग 5 ईयर्स। सो पहले तो ये जो डायलूटेड ईपीएस है ये फ्यूचर ईपीएस नहीं है, ठीक है। तो वॉट इज दिस डायलूटेड ईपीएस, डायलूटेड ईपीएस इज बेसिकली द इफेक्ट ऑफ डायल्यूजन ऑन द करंट ईयर ईपीएस, करंट ईयर के ईपीएस के ऊपर ही हम डायल्यूजन का इफेक्ट बता रहे हैं। अब डायलूटेड ईपीएस हम कब कैलकुलेट करते हैं, डायलूटेड ईपीएस विल बी कैलकुलेटेड इन केस ऑफ पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स, पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स के केस में हम डायलूटेड ईपीएस कैलकुलेट करते हैं। व्हाट डू मीन बाय पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स, दोज आर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स व्हिच विल गेट कन्वर्टेड इनटू इक्विटी शेयर्स इन नियर फ्यूचर विदाउट कंसिडरेशन, मतलब कल जाके हमारे पास ऐसे कोई फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स है जो कल जाके इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट होने वाले हैं विदाउट एनी कंसिडरेशन, मतलब वो टाइम पे कोई पैसा नहीं आएगा, एडिशनल फंडिंग कुछ नहीं आने वाली है, बट सर हम इक्विटी शेयर्स इशू करेंगे, सामने कोई कंसिडरेशन नहीं आएगा, तो सिंपली आपको पता ही है दैट इज नथिंग बट कन्वर्टेबल डिबेंचर्स, कन्वर्टेबल प्रेफरेंस है, तो ये जो कन्वर्टेबल डिबेंचर्स कन्वर्टेबल प्रेफरेंस होता है जो
एट द टाइम ऑफ रिडम्पशन इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट होता है। जब वो इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट होगा तो बिजनेस में वो टाइम पे कोई नया पैसा आने वाला है, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट आने वाला है, बिजनेस ग्रो करेगा? द आंसर इज नो सर। तो सर मेरा जो एंपायर है ना न्यूमरेटर, उसके ऊपर एज सच इतना कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, बट सर डिनोमिनेटर में मेरे इक्विटी शेयर्स आ जाएंगे। मतलब जो आउटसाइडर्स थे अब वो इनसाइडर्स ओनर्स बन गए, ओनर्स बन गए तो डोंट यू थिंक सो मेरा डिनोमिनेटर विल इंक्रीज, डिनोमिनेटर मेरा इंक्रीज हो जाएगा तो मेरा ईपीएस डाइल्यूट होगा। ठीक है सर, डाइल्यूटेड ईपीएस विल बी कैलकुलेटेड इन केस ऑफ पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स, इट मींस दोज फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स विच विल गेट कन्वर्टेड इन टू इक्विटी शेयर्स इन फ्यूचर विदाउट एनी कंसिडरेशन। ये तो सर समझ में आ गया। Now this DEPS is not future EPS, it is just a effect of the dilution on the current year EPS. Current year ke EPS ke upar hum just dilution ka effect bata rahe hain. Theek hai, chalo dekhte hain kaise karna hai. Net profit for the current year is nothing but 1 crore divided by number of equity shares outstanding. To sir current year ka mera BEPS basic EPS is nothing but rupees 2 per share. Okay. Number of 12% convertible debenture of rupees 100 each. Mere paas 1 lakh convertible debentures hai. Each debenture is convertible into 10 equity shares. तो सर potential equity shares कितने हो गए? तो सर potential equity shares that is nothing but 1 lakh into 10, 10 lakh shares. मतलब future में 10 lakh shares issue करूंगा मैं, बराबर है? ठीक है। आगे interest expense for the current year is nothing but 12 lakhs, बराबर ना? देखो ना, ये 1 lakh convertible debenture से एक debenture 100 rupees का तो हो गया, it is 100 lakhs, 100 lakhs के ऊपर 12% interest पूरा 12 lakh, tax relating to interest expenses nothing but 30%। ठीक है चलो, अब diluted EPS calculate करते हैं DEPS। तो देखो पहले तो diluted EPS में मेरा starting point क्या है, मैं तो यहाँ पे लिख रहा हूँ मेरा NPAT कितना है, NPAT में बोलता हूँ सर 1 crore divide by veins में मैंने 50 lakh लिखा। मतलब कहने से ये जो मैंने अभी लिखा है यहाँ पे, ये जो मैंने लिखा है दैट इज नथिंग बट द पार्ट ऑफ बेसिक ईपीएस ओनली बेप्स, बेप्स का ही पार्ट है। तो मेरा डाइल्यूटेड ईपीएस इज नथिंग बट द इफेक्ट ऑफ डाइल्यूशन ऑन द करंट ईयर ईपीएस, करंट ईयर के ईपीएस के ऊपर ही मैं इफेक्ट बता रहा हूँ। ठीक है चलो, तो ये पार्ट हो गया। अब नीचे मेरे डिनोमिनेटर में नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे, कितने हैं? तो सर 10 lakh शेयर्स आ जाएंगे, मतलब ये कन्वर्टेबल डिबेंचर्स इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो सर पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स जो फ्यूचर में इशू करूंगा विदाउट एनी कंसिडरेशन दैट इज नथिंग बट 10 lakh शेयर्स, तो मेरा ईपीएस डाइल्यूट होगा। मैं मेरे स्टेक होल्डर्स को आज ही बता रहा हूँ कि भाई देखो मेरे कैपिटल स्ट्रक्चर में मेरे पास पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स है, मेरे पास कन्वर्टेबल डिबेंचर्स है जो कल जाके इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट होंगे, तो बॉस मेरा ईपीएस डाइल्यूट होने वाला है। टू व्हाट एक्सटेंड ईपीएस डाइल्यूट होगा, तो मैं उनको उसका इफेक्ट मेरे बेसिक ईपीएस के साथ ही बता दे रहा हूं। बेसिक ईपीएस मैंने कैलकुलेट कर लिया 2 rupees, बराबर है 2 rupees। अब बेसिक ईपीएस को ही बेस लेके उसके ऊपर ही डाइल्यूशन का इफेक्ट उनको मैं बता रहा हूं। ठीक है, अब सर मेरा न्यूमरेटर में क्या इंपैक्ट आएगा? तो सुनो, जैसे ही मेरे कन्वर्टेबल डिबेंचर्स इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे तो मेरा डिबेंचर इंटरेस्ट एक्सपेंस बच जाएगा, अब मुझे वो इंटरेस्ट नहीं पे करना पड़ेगा। तो मेरा न्यूमरेटर में इंटरेस्ट एक्सपेंस में सेविंग होगा। ठीक है, कितना सेविंग्स होगा? तो सेविंग्स इन डिबेंचर इंटरेस्ट दैट इज नथिंग बट 12 lakhs। ओके, अब एफएमसी का तुम लोग ने, जैसे ही मेरा इंटरेस्ट एक्सपेंस सेव होगा, मतलब मेरा एक्सपेंस बच गया, एक्सपेंस बच गया मतलब सर मेरा प्रॉफिट बढ़ जाएगा, प्रॉफिट बढ़ जाएगा मतलब सर प्रॉफिट बढ़ जाएगा मतलब अभी टैक्स ज्यादा पे करना पड़ेगा। तो सर जैसे ही मेरा डिबेंचर इंटरेस्ट सेव होगा मेरा टैक्स एक्सपेंस बढ़ जाएगा, तो टैक्स एक्सपेंस बढ़ जाएगा उसके वजह से प्रॉफिट कम होगा। कितना टैक्स एक्सपेंस बढ़ जाएगा? 3 lakh 60, मतलब कहने से भी मुझे टैक्स ज्यादा पे करना पड़ेगा। मेरा डिबेंचर इंटरेस्ट एक्सपेंस हट गया, मेरा डिबेंचर इंटरेस्ट एक्सपेंस हट गया तो सर अभी मुझे सामने 3 lakh 60,000 का टैक्स ज्यादा देना पड़ेगा बिकॉज मेरा प्रॉफिट बढ़ जाएगा। तो सर मेरा एनपैश टैक्स एक्सपेंस की वजह से कम हो जाएगा। सो कहने से दिस इज नथिंग बट Savings in debenture interest net of tax, बराबर है? ठीक है, तो देखो वन करोड़ 8 lakh 40,000 डिवाइड बाय 60 lakh shares, so it comes to 1.807 per share.
देखो मतलब मैं मेरे स्टेक होल्डर्स को बताऊंगा, देखो बेसिक ईपीएस कितना है, ₹2 पर शेयर। ईपीएस मेरा टू व्हाट एक्सटेंट डाइल्यूट हो सकता है बिकॉज ऑफ दिस पोटेंशियल इक्विटी शेयर, सर 1.807। मतलब मैंने मेरे करंट ईयर के बेप्स के ऊपर ही, करंट ईयर के बेसिक ईपीएस के ऊपर ही डाइल्यूशन का इफेक्ट बताया। कल जाके स्टेक होल्डर शुड नॉट कमेंट से, अरे यार ऐसे ईपीएस कैसे डाइल्यूट हो गया, आपने हमको पहले ही बताया नहीं। तो मैं बोलूंगा भाई हमने पहले ही आपको डाइल्यूटेड ईपीएस कैलकुलेट करके बताया था कि भाई हमारे पास पोटेंशियल इक्विटी शेयर है तो हमारा ईपीएस डाइल्यूट होगा, टू व्हाट एक्सटेंट वो भी हमने आपको एक आइडिया दे दिया था। सो दिस इज विद रिस्पेक्ट टू डायलूटेड ईपीएस। इसके अंदर कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स भी आ सकता है, इसके अंदर ऑप्शंस के केस में भी डायल्यूशन हो सकता है। बट इतना याद रखना ऑप्शन के केस में, मतलब जैसे कि एग्जाम्पल ईसॉप्स वगैरह बात कर रहा हूँ, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान, तो उसके अंदर हम एम्प्लॉय के पास से कुछ कंसिडरेशन लेते हैं, हम एम्प्लॉय को फ्री में शेयर्स नहीं देते, कंसेशन रेट पे देते हैं। तो जो पैसा मिल रहा है एक्चुअल में, जो पैसा मिलेगा जहां पे फंडिंग आ रहा है उसकी वजह से ईपीएस डाइल्यूट नहीं हो सकता, बिकॉज वो पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट हो रहा है। बिजनेस में इन्वेस्ट हो रहा है तो ऑब्वियसली बिजनेस ग्रो करेगा, बिजनेस उसे प्रॉफिट जनरेट करेगा, तो एनपैश भी बढ़ेगा, मतलब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों बढ़ेगा। बट जो पार्ट है जहां पे कंसिडरेशन नहीं आ रहा है, कंसेशन वाला पार्ट है, दैट इज नथिंग बट हम लेट अस एग्जाम्पल ₹20 का शेयर 15 में दे रहे, तो ₹5 हम चार्ज नहीं कर रहे, तो वो जो पार्ट है ना वहां पे मैं बोलता हूँ कि सर मुझे इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स इशू करने हैं विदाउट एनी कंसिडरेशन, एंड उसकी वजह से मेरा ईपीएस डायल्यूट होगा। जैसे कि हम लोग ने राइट चेस में किया था, सिमिलर टाइप हमें यहाँ पे भी करना पड़ेगा इन केस ऑफ ऑप्शंस फॉर डायल्यूटेड ईपीएस। ठीक है, विद दिस दिस स्टैंडर्ड इज ओवर। नाउ लेट अस मूव टू द अनदर बिग स्टैंडर्ड, दैट इज नथिंग बट AS 22, अकाउंटिंग फॉर टैक्सेस ऑन इनकम। नाउ डेफिनेटली ये स्टैंडर्ड आप रिवाइज करोगे उसके पहले डेफिनेटली आपका DT का पेपर हो गया होगा, तो डेफिनेटली आपने PGBP भी पढ़ लिया होगा, दैट इज प्रॉफिट्स एंड गेन फ्रॉम बिजनेस एंड प्रोफेशन। नाउ यहाँ पे हम बेसिकली क्या सीखते हैं, हियर वी सी द कंसेप्ट ऑफ डेफर टैक्स एसेट्स एंड डेफर टैक्स लाइबिलिटी। नाउ टू एक्सप्लेन ऑल दी कंसेप्ट, एक क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन के बेसिस के ऊपर सारा का सारा कंसेप्ट आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेट अस सी दिस क्वेश्चन। डायलेमा लिमिटेड हैज ऑपरेटिंग प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस एंड डेप्रीसिएशन, दैट इज कैन आई से प्रॉफिट बिफोर डेप्रीसिएशन एंड टैक्स PBDT कितना, ₹500 लाख इन ईच ऑफ दी 3 ईयर्स। The company purchased a micro computer for 240 lakhs. So, like asset liya 240 lakhs mein in the beginning of the year one. The expenditure was fully allowed as deduction under section 35 of the Income Tax Act. अच्छा, Income Tax Act के अंदर तो उसका पूरा का पूरा year one में ही 240 lakhs का depreciation charge हो जाएगा, deduction मिल जाएगा। However, the company has decided to amortize the expense over its useful life for 3 years in its books. Books of accounts में हम 3 साल में उसको straight line method से amortize करेंगे, तो sir 240 lakhs divided by 3 करेंगे, तो 80 lakhs करके depreciation charge करेंगे। Tax rate in the 3 years, year one, year two, year three. Obviously, जब मैं ईयर वन में होगा तो मेरे पास ईयर वन का टैक्स रेट पता होगा एंड ईयर टू का टैक्स रेट पता होगा। नेक्स्ट ईयर का टैक्स रेट मुझे एडवांस में पता चल जाता है, बिकॉज 31 मार्च हो उसके पहले ही नेक्स्ट ईयर का फाइनेंस बिल आ जाता है बाय फेब्रुआरी। बराबर है, तो बोलता हूँ सर नेक्स्ट ईयर का मेरे पास टैक्स रेट करंट ईयर में ही आ जाता है। ईयर वन में मेरे पास ईयर वन एंड ईयर टू का टैक्स रेट पता होगा, ईयर थ्री का नहीं। देन जब मैं ईयर टू में जाऊंगा तो मेरे पास ईयर टू का पता होगा एंड ईयर थ्री का भी पता चल जाएगा। ठीक है, कैलकुलेट डेफर्ड टैक्सेस इफ इट इज अज्यूम दैट द फ्यूचर टैक्स रेट्स आर नोन ओनली 1 ईयर अहेड, दैट वी ऑल्सो नो पास जनरेटरीज फॉर ऑल दी 3 ईयर्स, जनरेटरी भी पास करने के लिए बोलिए। ठीक है, नाउ आई एम गोइंग टू शो यू सम स्टेप्स, 4 स्टेप्स के अंदर हम सोल्यूशन करेंगे। ये 4 स्टेप्स अगर आप फॉलो करते हो, कितना भी डिफिकल्ट, कितना भी टेक्निकल क्रिटिकल क्वेश्चन आएगा, आपका आंसर कभी भी रॉन्ग नहीं जाएगा। ठीक है, सो लेट मी स्टार्ट विद फर्स्ट। फर्स्ट इज नथिंग बट कैलक्यूलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस, कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस, दैट इज नथिंग बट एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स। या फिर अगर आपको ऐसे नहीं लिखना है तो यू कैन ऑल्सो राइट स्टेटमेंट ऑफ PNL। क्या लिखेंगे हम, स्टेटमेंट ऑफ PNL, वन सेकेंड। You can write this way also, statement of P&L. Statement of P&L लिखा मतलब obviously books of accounts ही आ गया। ठीक है, चलो अब यहाँ पे देखेंगे तो they have given 3 years, 3 साल दिया है। Year का ये मतलब 2006, 2007 ऐसा कुछ नहीं दिया, year 1, 2, 3 दिया, तो हम भी लिखेंगे year 1, year 2
and year 3. Now they have given profit before depreciation and tax. Profit before depreciation and tax is how much? So sir, that is nothing but 500 lakhs in each of the 3 years. ठीक है, यहाँ पे ऊपर लिख देता हूँ रुपीज इन लैक्स, 500 500 एंड 500. अब माइनस क्या करना है सर? डेप्रीसिएशन. अब ये तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स का बात चल रहा है, तो सर यहाँ पे हम डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे 80 80 80. ठीक है, ये हो गया. तो हमें मिलेगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स, दैट इज नथिंग बट 420 420 420. माइनस क्या आएगा? टैक्स एक्सपेंसेस. टैक्स एक्सपेंसेस, टैक्स एक्सपेंसेस में एक आएगा करंट टैक्स, करंट टैक्स, एंड दूसरा आएगा डेफर्ड टैक्स, दूसरा आएगा डेफर्ड टैक्स. ठीक है. नाउ ये जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, दैट इज नोन एज अकाउंटिंग इनकम, दैट इज नोन एज अकाउंटिंग इनकम. अभी रिसेंट आरटीपी देखेंगे तो आरटीपी के अंदर दे हैव आस्क्ड द क्वेश्चन डिफाइन फॉलोइंग. उसमें अकाउंटिंग इनकम को डिफाइन करना है, टैक्सेबल इनकम को डिफाइन करना है, एंड करंट टैक्स को डिफाइन करना है. ठीक है. सो अकाउंटिंग इनकम मतलब क्या? अकाउंटिंग इनकम मीन्स द प्रॉफिट विच इज कैलकुलेटेड एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स एज पर गैप, दैट इज जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, बेसिकली बेस्ड ऑन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स. सो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को यूज करके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जो हम प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं बिफोर टैक्स, दैट इज नोन एज अकाउंटिंग इनकम. ठीक है. अभी टैक्स एक्सपेंसिस में करंट टैक्स भी है एंड डेफर टैक्सेस भी है, एंड देन वी विल गेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स. नाउ ये आपका फर्स्ट स्टेटमेंट है. ठीक है. अब करंट टैक्स कैलकुलेट करने के लिए सर मुझे पहले तो टैक्सेबल इनकम कैलकुलेट करना पड़ेगा. तो टैक्सेबल इनकम मतलब क्या? सर टैक्सेबल इनकम इज नथिंग बट द प्रॉफिट विच इज कैलकुलेटेड एज पर इनकम टैक्स लॉ एंड द अमाउंट इन विच द टैक्स इज लेविड, दैट इज नथिंग बट द टैक्सेबल इनकम. ठीक है. तो पहले तो हमें सर अभी काम करना पड़ेगा, टैक्सेबल इनकम एंड करंट टैक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा. सो लेट अस मूव टू द सेकेंड स्टेप. सेकेंड स्टेप देखते हैं, दैट इज नथिंग बट कैलकुलेशन ऑफ taxable income and current tax. चलो taxable income and current tax, same year 1, 2 and 3. अब यहाँ पे हम चालू करेंगे अकाउंटिंग इनकम से. डेफिनेटली याद करो टैक्सेशन अकाउंटिंग इनकम से चालू करते थे, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जो प्रॉफिट होता था वहां से चालू करते थे, देन प्लस माइनस करते थे, फिर रिमेंबर एडजस्टमेंट करते थे. अकाउंटिंग इनकम में मेरा 420 420 420. अब डेप्रीसिएशन जो मैंने ऑलरेडी डिडक्ट किया उसको मैं एडबैक करूंगा, ये बोल के डेप्रीसिएशन डिस अलाउड. Depreciation disallowed and as per income tax जो allowed होगा minus करूंगा. Depreciation allowed, चलो जो पहले मैंने minus किया था तो उसको मैं add back कर देता हूँ 80 80 80. And as per income tax तो सर मुझे year 1 में ही पूरा का पूरा 240 का मुझे deduction लेना है. ठीक है. तो सर taxable income calculate करते हैं. taxable income तो सर यहाँ पे मैं देखू तो सर इट इज नथिंग बट 260, यहाँ पे 500 एंड यहाँ पे 500. तो बोलता हूँ सर अकाउंटिंग इनकम मेरा 420 था. इफ यू कैन सी फर्स्ट स्टेटमेंट आपको मिल जाएगा, ये रहा आपका अकाउंटिंग इनकम. बराबर है अकाउंटिंग इनकम. अभी अकाउंटिंग इनकम में जो मैंने डिप्रिसिएशन ऑलरेडी डिडक्ट कर दिया तो उसको मैं एड बैक कर दूंगा. बराबर है, बिकॉज दैट इज डिसअलाउड, तो एड बैक कर दिया. एंड एज पर इनकम टैक्स अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बोला है कि ईयर वन में ही पूरा का पूरा डिडक्शन मिल जाएगा. That is nothing but as per section 35 of Income Tax Act. तो सर यहाँ से straight away मुझे 240 का year one में deduction मिल गया. तो सर मेरा taxable income आ गया. अब इसके ऊपर मुझे current tax calculate करना, तो मैं बोलता हूँ चलो tax rate क्या है. चलो tax rate. अब यहाँ पे देखेंगे तो तीनों साल में tax rate अलग अलग है. चलो year one में 40, then 38 and 35. ठीक है. 40%, 38% and 35%. So अब मैं calculate करूँगा current tax. चलो करंट टैक्स विल बी कैलकुलेटेड बेस्ड ऑन करंट ईयर टैक्स रेट ओनली. करंट टैक्स विल बी कैलकुलेटेड बेस्ड ऑन करंट ईयर टैक्स रेट ओनली. तो 260 इनटू 40% दैट इज 104. 500 इनटू 38% दैट इज 190 एंड 500 इनटू 35% दैट इज 175. 104, 190, 175. तो सर ये मेरा करंट टैक्स, ये मेरा क्या है करंट टैक्स. चलो करंट टैक्स का भी काम हो गया. नाउ वी हैव टू वर्क ऑन डेफर टैक्स. अब ये डेफर टैक्स कब आता? तो सर जब जब टाइमिंग डिफरेंस होता.
तो सर देयर आर टू टाइप्स ऑफ डिफरेंसेस, एक होता है टाइमिंग डिफरेंस, दूसरा होता है परमानेंट डिफरेंस। परमानेंट डिफरेंस के केस में डेफर्ड टैक्स नहीं आता। परमानेंट डिफरेंस मतलब क्या? तो सर डिफरेंस अराइज इन ईयर वन एंड इट विल नेवर गेट रिवर्स्ड इन फ्यूचर। टाइमिंग डिफरेंस मतलब सर टाइम के साथ वो डिफरेंस क्या हो जाता है, रिवर्स हो जाता है। कैसे, तो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान दो। यहाँ पे लिखूंगा कैलकुलेशन, कैलकुलेशन ऑफ टाइमिंग डिफरेंस एंड इट्स रिवर्सल। कैलकुलेशन ऑफ टाइमिंग डिफरेंस एंड इट्स रिवर्सल, सेम ईयर वन, ईयर टू एंड ईयर थ्री। अब कैसे करना है, ध्यान दो। पहले तो यहाँ पे लिखूंगा अकाउंटिंग इनकम एंड टैक्सेबल इनकम। चलो अकाउंटिंग इनकम कितना था, तो सर 420। टैक्सेबल इनकम कितना था, तो सर 260, 500 एंड 500। बराबर है। अब अकाउंटिंग इनकम एंड टैक्सेबल इनकम में डिफरेंस का रीजन क्या, तो सर दैट इज नथिंग बट अ डेप्रिसिएशन। अब ईयर वन में अकाउंटिंग इनकम इज मोर, ठीक है, ईयर टू में टैक्सेबल इनकम इज मोर, ईयर थ्री में टैक्सेबल इनकम इज मोर। मतलब कहना है से मेरा जो टाइमिंग डिफरेंस है वो रिवर्स हो रहा है। ईयर वन में अकाउंटिंग इनकम मोर था, उसके बाद ईयर टू में टैक्सेबल इनकम हो रहा है, ईयर थ्री में टैक्सेबल इनकम हो रहा है। मतलब जितने से अकाउंटिंग इनकम ज्यादा था उतने से अभी टैक्सेबल इनकम भी ज्यादा हो रहा है। मतलब मेरे डिफरेंसेस रिवर्स हो रहा है। अभी डिफरेंस किसकी वजह से था, तो सर डेप्रिसिएशन। तो यहाँ पे लिख रहा हूँ डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स एंड डेप्रिसिएशन एज पर टैक्स लॉ। बराबर है। डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स कितना था, सर 80। डेप्रिसिएशन एज पर टैक्सेशन हियर इट इज 240 डैश एंड डैश। अगर आप ध्यान से देखोगे तो डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट इज लोअर इन ईयर वन एज कम्पेयर टू डेप्रिसिएशन एज पर टैक्स। ईयर वन में बुक्स ऑफ अकाउंट में डेप्रिसिएशन कम है, तो डेफिनेटली अकाउंटिंग इनकम विल बी मोर, बिकॉज एक्सपेंस कम है तो प्रॉफिट विल बी मोर। ईयर टू में देखो, ईयर टू में टैक्स में डेप्रिसिएशन ही नहीं है, तो सर टैक्स में प्रॉफिट ज्यादा देखेगा। तो देखो टैक्सेबल इनकम इज मोर इन ईयर टू, टैक्सेबल इनकम इज मोर इन ईयर टू। सेम फॉर ईयर थ्री, ईयर थ्री में भी देखो टैक्सेशन में डेप्रिसिएशन ही नहीं है, डेप्रिसिएशन ही नहीं है, तो सर ऑब्वियसली टैक्सेबल इनकम विल बी मोर। ठीक है, ओके। नाउ अब मैं यहां पे बोलता हूं, सर ओपनिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस प्लस टाइमिंग डिफरेंस ओरिजिनेटेड माइनस टाइमिंग डिफरेंस रिवर्स्ड, क्लोजिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस। ठीक है, चलो ओपनिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस तो कुछ नहीं था। अब टाइमिंग डिफरेंस ओरिजिनेट हो रहा है, कितना टाइमिंग डिफरेंस ओरिजिनेट हो रहा है, चलो अकाउंटिंग इनकम एंड टैक्सेबल इनकम का डिफरेंस देखो, या फिर डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स एंड डेप्रिसिएशन एज पर टैक्स का डिफरेंस देखो, बोथ आर सेम। चलो अकाउंटिंग इनकम एंड टैक्सेबल इनकम का डिफरेंस देखो, सो सर दैट इज नथिंग बट 160। या फिर एक काम करो, सिर्फ डेप्रिसिएशन के ऊपर फोकस करो। चलो मैं बोलता हूँ ईयर वन में डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स एंड डेप्रिसिएशन एज पर टैक्सेशन में डिफरेंस कितना, तो सर दैट इज नथिंग बट 160। ठीक है, तो टाइमिंग डिफरेंस ओरिजिनेट हुआ 160। उसके बाद रिवर्स तो यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा है, तो सर क्लोजिंग इज ऑल्सो 160। तो देखो ईयर वन के बाद जैसे मैं ईयर टू में गया तो मेरा टाइमिंग डिफरेंस रिवर्स हो रहा है। कैसे पता चला, तो देखो यहाँ पे सर डेप्रिसिएशन एज पर टैक्सेशन इज मोर, ईयर टू में डेप्रिसिएशन एज पर अकाउंट्स इज मोर, डेप्रिसिएशन एज पर अकाउंट्स इज मोर इन ईयर थ्री ऑल्सो। ठीक है, तो सर मेरा टाइमिंग डिफरेंस रिवर्स हो रहा है। ईयर टू में कितना रिवर्स हो रहा है, सर 80 रिवर्स हो रहा है, तो क्लोजिंग इज 80 स्टिल। यहाँ पे ओपनिंग इज 80। ईयर थ्री में कितना रिवर्स हो रहा है, सर 80 रिवर्स हो रहा है, क्लोजिंग इज निल। तो ये हो गया मेरा टाइमिंग डिफरेंस का टेबल। अब यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ टैक्स रेट। अब आएगा असली मजा, सर टैक्स रेट कितना है, तो सर 40%, 38% एंड 35%। जस्ट अभी लिखा है, क्या करना है, कैसे करना है, स्टेटमेंट नंबर 4 में देखते हैं। स्टेटमेंट नंबर 4 इज नथिंग बट कैलक्यूलेशन ऑफ डेफर टैक्स, एसेट एंड लाइबिलिटी वो डिसाइड करना है एंड इट्स रिवर्सल। चलो पहले तो यहाँ पे डेफर टैक्स एसेट या डेफर टैक्स लाइबिलिटी वो डिसाइड करते हैं, हाउ टू डिसाइड वेदर इट इज डेफर टैक्स एसेट और डेफर टैक्स लाइबिलिटी। ठीक है, चलो ध्यान दो, एवरीवन प्लीज पे अटेंशन। नाउ इफ यू कैन सी द थर्ड स्टेटमेंट, ईयर वन में इन ईयर वन इफ यू कैन सी डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स इज लेस एज कम्पेयर टू डेप्रिसिएशन एज पर टैक्सेशन। इन ईयर टू इट गॉट रिवर्स, ईयर टू में रिवर्स हो गया, डेप्रिसिएशन एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट्स इज मोर एज कम्पेयर टू डेप्रिसिएशन एज पर टैक्स एंड सेम इन ईयर थ्री। अब डेफर टैक्स एसेट या लाइबिलिटी डिसाइड करने के लिए जस्ट फोकस ऑन टैक्स रिकॉर्ड्स, मतलब इसके बारे में बात कर रहा हूं, इसके बारे में टैक्स रिकॉर्ड्स के बारे में जस्ट बात कर रहा हूं, उसके ऊपर फोकस करो। चलो ईयर वन में टैक्सेबल इनकम ज्यादा है कम है,
एज कम्पेयर टू अकाउंटिंग इनकम सर ईयर वन में टैक्सेबल इनकम इज लेस, ईयर वन में टैक्सेबल इनकम इज लेस एंड इन ईयर टू व्हाट इज हैपनिंग सर ईयर टू में टैक्सेबल इनकम इज मोर देन अकाउंटिंग इनकम. तो सर ईयर वन में टैक्सेबल इनकम इज लेस, ईयर टू में टैक्सेबल इनकम इज मोर. इट मीन्स अगर मैं ईयर वन में बात करूं, ईयर वन में टूडे वी विल पे लेस टैक्स, टुमारो वी विल हैव टू पे मोर. सीधा बात है, बिकॉज ईयर वन में टैक्सेबल इनकम कम है, बिकॉज ईयर वन में डेप्रिसिएशन एज पर टैक्स वॉज मोर. ईयर वन में डेप्रिसिएशन एज पर टैक्स वॉज मोर, दैट इज समथिंग 240 का डेप्रिसिएशन चार्ज किया. तो सर डेफिनेटली ईयर वन में टैक्सेबल इनकम इज लेस, टुमारो टैक्सेबल इनकम विल बी मोर. सो टुडे टैक्सेबल इनकम इज लेस, टुडे वी आर पेइंग लेस टैक्स, टुमारो वी विल हैव टू पे मोर. कल जाके ज्यादा पे करना पड़ेगा. इट मीन्स देयर इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड एज डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. ठीक है, सो कैलकुलेशन ऑफ डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी एंड इट्स रिवर्सल, ईयर वन टू थ्री, यहाँ पे लिखूंगा ओपनिंग बैलेंस ऑफ डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी क्रिएटेड, deferred tax liability reversed, and the last is nothing but closing balance of deferred tax liability. अब यहां पे starting point क्या होगा? This will be your starting point. This will be your starting point. Closing balance of deferred tax liability will be your starting point. मतलब कैसे करना है? चलो ध्यान. क्लोजिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस कितना है ईयर वन में? ईयर वन में क्लोजिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस कितना है? 160. ये 160 के ऊपर सर टैक्स रेट कौन सा लेना है? वी हैव टू टेक टैक्स रेट ऑफ नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर, दैट इज 38%. देन ये 80 के ऊपर 35%, दैट इज 80 × 35%. एंड यहाँ पे तो कुछ भी नहीं आएगा, बिकॉज यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है. समझ में आ रहा है? मतलब पहले तो सर डेफर टैक्स का फॉर्मूला क्या है? डेफर टैक्स इज नथिंग बट द टाइमिंग डिफरेंस इनटू टैक्स रेट. डेफर टैक्स इज नथिंग बट द टाइमिंग डिफरेंस इनटू टैक्स रेट. मतलब सर ये जो टाइमिंग डिफरेंस है, मतलब ये क्लोजिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस है, मतलब ईयर वन के एंड पे वो टाइमिंग डिफरेंस दिख रहा है, दैट इज नथिंग बट द क्लोजिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस. इट मींस दैट विल गेट रिवर्स्ड इन द नेक्स्ट ईयर ओनली और अगेन से नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर ओनली. तो सर मुझे नेक्स्ट ईयर का ही टैक्स रेट लेना. आप अभी मन में सोचोगे सर ये जो 160 का टाइमिंग डिफरेंस आप क्लोजिंग बोल रहे हो ईयर वन के एंड पे, वो ईयर टू में थोड़ा रिवर्स हुआ एंड ईयर थ्री में थोड़ा रिवर्स हुआ, तो थोड़ा मुझे ईयर टू का रेट लेना चाहिए, थोड़ा मुझे ईयर थ्री का रेट लेना चाहिए. एक सेकेंड, जब मैं ईयर वन में हूं तो मेरे पास सिर्फ ईयर टू का ही टैक्स रेट पता है, मेरे पास क्या ईयर थ्री का टैक्स रेट पता है? द आंसर इज नो, द आंसर इज नो. सो सिंपली ईयर वन के एंड पे जो मेरा क्लोजिंग बैलेंस ऑफ टाइमिंग डिफरेंस है, सिंपली हैव टू टेक नेक्स्ट ईयर का टैक्स रेट. बिकॉज मैं जब बोल रहा हूं कि क्लोजिंग टाइमिंग डिफरेंस है, इट मीन्स ईयर एंड पे वो टाइमिंग डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है जो नेक्स्ट ईयर रिवर्स होगा. नेक्स्ट ईयर रिवर्स होगा तो सर नेक्स्ट ईयर के टैक्स रेट के हिसाब से उसको क्रिएट करो, नेक्स्ट ईयर के टैक्स रेट के हिसाब से क्रिएट करो. मतलब डेफर टैक्स में नेक्स्ट ईयर के टैक्स रेट से ही क्रिएट करूंगा, बिकॉज करंट टैक्स इज बेस्ड ऑन करंट ईयर टैक्स रेट, डेफर टैक्स इज बेस्ड ऑन नेक्स्ट ईयर टैक्स रेट. एक सेकंड, यहाँ पे मैंने डेफर टैक्स लायबिलिटी के बारे में बात किया, बराबर है? व्हाट डू मीन बाय डेफर टैक्स लायबिलिटी? टुडे वी आर पेइंग लेस टैक्स, टुमारो वी विल हैव टू पे मोर. अरे कल ज्यादा पे करना है तो कल के रेट ऑफ टैक्स के हिसाब से ही डेफर टैक्स लायबिलिटी क्रिएट करके रखो ना. सो सर यहाँ पे हमें नेक्स्ट ईयर का टैक्स रेट लेना है 160 × 38%, 160 × 38%. सो सर दैट कम्स टू 60.8. यहाँ पे 80 × 35%, तो सर दिस इज 28. चलो तो यहाँ पे ओपनिंग कुछ नहीं, यहाँ पे ओपनिंग आएगा 60.8, यहाँ पे ओपनिंग आएगा 28. तो चलो यहाँ पे डेफर टैक्स अभी कितना क्रिएट हुआ, बैलेंसिंग फिगर होगा ना ये, 60.8 क्रिएट हुआ, बराबर है? ठीक है, बाद में यहाँ पे रिवर्स हुआ, कितना रिवर्स हुआ? 32.8 रिवर्स हुआ, बिकॉज क्लोजिंग कम हो गया, और यहाँ पे 28 रिवर्स हो गया. चलो तो डेफर टैक्स लायबिलिटी क्रिएट हो रहा है. जब डेफर टैक्स लायबिलिटी क्रिएट होता है तो सर लायबिलिटी लायबिलिटी क्रिएट होता है, पीनल डेबिट होता है, तो पीनल में डेबिट मतलब पीनल में लेस करना है. चलो 60.8 मुझे लेस करना है, 60.8 लेस करना है. बाद में रिवर्सल हो रहा है, कितना रिवर्सल हो रहा है? 32.8 रिवर्सल हो रहा है. तो रिवर्सल के टाइम पे इट विल बी अ पॉजिटिव फिगर एंड यहाँ पे भी रिवर्सल हो रहा है. ठीक है, सो
एंड दिस इज 273. यहाँ पे मैचिंग कंसेप्ट फुलफिल नहीं होएगा बिकॉज यू कैन नॉट चेक कि भाई ये जो 420 मेरा अकाउंटिंग इनकम दिख रहा है, दैट इज प्रॉफिट बिफोर टैक्स, माइनस टैक्स रेट करेगा तो मुझे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मिलेगा, ऐसा नहीं होगा. बिकॉज करंट ईयर टैक्स जो है, करंट टैक्स, वो मेरे करंट ईयर के रेट के हिसाब से हुआ है. डेफर टैक्स मेरे नेक्स्ट ईयर के टैक्स रेट के हिसाब से हुआ है. मतलब अगर मैं ईयर वन का बात करूँ तो ईयर वन का ये जो 104 है ना, दैट इज कैलकुलेटेड बेस्ड ऑन 40%, एंड ये जो डेफर टैक्स है ना, दैट इज कैलकुलेटेड बेस्ड ऑन 38%. तो आपका यहाँ पे मैचिंग कंसेप्ट फुलफिल नहीं होगा. सो मैचिंग कंसेप्ट विल नॉट फुलफिल इफ The tax rates are different for different years. अगर same है हर साल के लिए, year one, year two and year three में tax rate same है, तो वहाँ पे मेरा matching concept fulfill होगा, ठीक है? So this is with respect to your deferred tax asset and liability वाला concept. Accounting entry देख लेते हैं. चलो year one में क्या entry होगी? तो sir year one में मेरा penal debit होएगा. Penal account debit 2, current tax 2, deferred tax liability. करंट टैक्स कितना है 104 एंड दिस इज 60.8, तो 164.8. बाद में ईयर टू में मेरा पीएनएल डेबिट करना है, मुझे डेफर टैक्स लाइबिलिटी रिवर्स करना है टू करंट टैक्स. करंट टैक्स का पे प्रोविजन फॉर टैक्स लिखना तो भी लिख सकते हो. यहाँ पे 190 आएगा, यहाँ पे 32.8 आएगा. 190 माइनस 32.8, दैट कम्स टू 157.2 मेरा पीएनएल डेबिट हुआ. यहाँ पे सेम होगा, दैट इज पीएनएल डेफर टैक्स लाइबिलिटी टू करंट टैक्स, ठीक है? करंट टैक्स इज नथिंग बट 175, दिस इज 28, सो दैट कम्स टू 147. तो ये आपकी अकाउंटिंग एंट्रीज भी होगी. सो विद दिस स्टैंडर्ड इज ऑल्सो ओवर. नाउ Let us move to the next AS 24 discontinuing operation. Again, this is nothing but the disclosure standard, a small standard, not so important from examination point of view. Now, discontinuing operation matlab kya? Matlab, sir, operation discontinue ho gaya? The answer is no. Operation discontinue ho raha hai. Pehle to yahan pe samajh lo, business band nahi ho raha hai. If business is getting closed down, तो sir वहाँ पे तो going concern assumption ही valid नहीं होगा. Going concern assumption is not valid. Financial statement needs to be prepared on NRV basis. तो business बंद नहीं हो रहा है sir, एक operation बंद हो रहा है, या फिर example एक segment बंद हो रहा है. Now discontinuing operation मतलब क्या? तो उसको define किया तो they are saying it should be a single plan to disposing of significant assets and liabilities either by selling in single transaction or by demerger or by spin-off of ownership. These are the three ways. Fourth way, disposing of assets and liabilities in piecemeal. And the last is nothing but termination through abandonment. ठीक है? तो सर ये discontinuing operation का उन लोगों ने एक just meaning दिया है कि these are the five ways through which you can discontinue your operation. 1, 2, 3, 4. And 5. Now, basically यहाँ पे important चीज क्या है? तो sir, that is nothing but initial disclosure event. अभी initial disclosure event मतलब क्या? तो sir, हमें कब से discontinuing operation का information अलग से disclose करना है? मतलब मैं बोलता हूँ sir, discontinuing operation, कोई operation को discontinue करने के लिए कभी 6 महीना लग सकता है, कभी 1 साल, कभी 2 साल, कभी 3 साल, बीच में 31 मार्च भी आएगा. तो सर 31 मार्च को जब मैं मेरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाऊंगा तो वहां पे मुझे प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम कंटिन्यूइंग ऑपरेशन एंड प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन, ऐसा दो अलग पार्ट डिस्क्लोज करना पड़ेगा मेरे पीएनएल में. अगर आप पीएनएल का फॉर्मेट देखोगे, पीएनएल स्टेटमेंट का फॉर्मेट, तो वहां पे लास्ट में दिया है प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम कंटिन्यूइंग ऑपरेशन. पूरा स्टेटमेंट से मुझे आंसर मिला, उसके बाद प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन बिफोर टैक्स, देन टैक्स एक्सपेंस ऑफ डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन, एंड लास्ट प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन आफ्टर टैक्स. सो सर वो मुझे अलग से डिस्क्लोज करना पड़ता है. कैश फ्लो स्टेटमेंट के अंदर भी मुझे अलग से डिस्क्लोजर देना है, दैट ऑपरेटिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटी से जो मुझे कैश इनफ्लो या आउटफ्लो आ रहा है, दैट इज फ्रॉम डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन. इफ इट इज देयर, देन आई हैव टू शो सेपरेटली. सो मुझे उसका अलग से डिस्क्लोजर देना पड़ेगा. बैलेंस शीट में भी एसेट्स एंड लाइबिलिटीज ऑफ डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन आई हैव टू डिस्क्लोज सेपरेटली, मुझे उसका अलग से डिस्क्लोजर देना पड़ेगा. बट सर कब से? मतलब एक एग्जाम्पल देता हूँ सर. मैनेजमेंट ने ऐसे ही सोचा, चल नहीं ऑपरेशन डिसकंटिन्यू कर देते हैं, तब से, मतलब मैनेजमेंट ने सोचा तब से डिसकंटिन्यू,
इन ऑपरेशन का डिस्क्लोजर देना है? द आंसर इज नो सर. एक कंक्लूडिंग एविडेंस होना चाहिए कि भाई ऑपरेशन डिसकंटिन्यू हो रहा है, तब से मुझे उसका डिस्क्लोजर देना स्टार्ट करना. तो यू कैन सी इनिशियल डिस्क्लोजर इवेंट इज द इवेंट आउट ऑफ दीज टू एंड विच एवर अकर्स अर्लियर. तो चलो बोलता है एंटरिंग इनटू एन अग्रीमेंट टू सेल सब्सटेंशियली ऑल द एसेट्स ऑफ द डिस्कंटिन्यूइंग ऑपरेशन. सर हम अग्रीमेंट में एंटर हो चुके हैं, बराबर है कि भाई ऑपरेशन को हमें बेचना है, उसके सारे के सारे एसेट्स को हम बेच रहे हैं, उसका हमने अग्रीमेंट में एंटर कर चुके हैं. और रिजोल्यूशन ऑफ डिस्कंटिन्यूइंग ऑपरेशन इज अप्रूव्ड इन द बोर्ड मीटिंग एंड अनाउंस. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन का रिजोल्यूशन अप्रूव कर दिया है एंड अनाउंस भी कर दिया. इन दोनों में से दिस एंड दिस, इन दोनों में से जो भी पहले होता है फ्रॉम दैट पर्टिकुलर डेट वी हैव टू स्टार्ट गिविंग डिस्क्लोजर विद रिस्पेक्ट टू डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन. नाउ द लास्ट पॉइंट इन दिस इज नथिंग बट ऐसी कौन कौन सी सिचुएशन है या कौन कौन सी एक्टिविटी जो डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन नहीं गिनी जाती. दैट इज फॉलोइंग मे नॉट बी कंसिडर एज डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन. ये डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन नहीं गिना जाएगा. फर्स्ट इज ग्रेजुअल फेजिंग आउट ऑफ अ प्रोडक्ट लाइन और अ क्लास ऑफ सर्विसेज. सेकेंड डिसकंटिन्यूइंग इवन इफ एब्रप्टली सेवरल प्रोडक्ट्स विद इन एन ऑनगोइंग लाइन. शिफ्टिंग ऑफ सम मार्केटिंग एक्टिविटी और आई कैन से द प्रोडक्शन एक्टिविटी. Closing of facility to achieve productivity improvements or cost savings. So sir, productivity improvements or cost saving के लिए अगर हम से example कोई facility close करे, that will not be considered as a discontinuing operation. आपको भले लगे कि सर ये तो operation बंद हो रहा है, but उसको exception में रखा है, हमें उसका अलग से disclosure नहीं देना. Change in the scope of the operation and selling the subsidiary. Sir, subsidiary बेच रहे हो तो पूरा company ही हमारा sell off हो रहा है, तो वो एक discontinuing operation नहीं कहना जाएगा. ठीक है. Now quickly see one question is there. In this particular question they are saying resource enterprises produces the standard type of tools and equipments for industrial use. Company carry out its production into three processes. It has been found that over a period of time cost of production of the first process is 15% higher than the market price of the intermediate product available freely in the market. बोलता है तीन process A, B, C. तो हमारा जो फर्स्ट ए प्रोसेस है ना, उसमें जो हम प्रोडक्ट बना रहे हैं, जो हम बाद में प्रोडक्ट बी को पास ऑन करते हैं फर्दर प्रोसेस के लिए, तो हम जो प्रोडक्ट बना रहे हैं ना उसका कॉस्ट इज 15% मोर देन द अवेलेबल प्रोडक्ट इन द मार्केट. मार्केट में डायरेक्टली वो रेडी प्रोडक्ट अवेलेबल है और हम प्रोडक्शन करें तो 15% उसका कॉस्ट ज्यादा आ रहा है. एंड देन हम प्रोडक्ट जो हम बना रहे हैं उसको हम प्रोसेस बी में ट्रांसफर करते हैं फर्दर प्रोसेसिंग के लिए. तो एक काम करते हैं, हमारा प्रोसेस ए बंद कर देते हैं, सीधा मार्केट से खरीदते हैं, प्रोसेस बी के अंदर धकेलते हैं, तो ऑब्वियसली वी विल क्लोज डाउन. दिस विल नॉट बी कंसिडर एज डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन बिकॉज दिस इज इन द नेचर ऑफ कॉस्ट सेविंग्स और अगेन से प्रोडक्टिविटी इंप्रूवमेंट के लिए हम ये ऑपरेशन को डिसकंटिन्यू कर रहे हैं. अभी हमने एक्सेप्शन देखा, दैट इज नथिंग बट दिस वन, क्लोजिंग ऑफ अ फैसिलिटी टू अचीव प्रोडक्टिविटी इंप्रूवमेंट्स और कॉस्ट सेविंग्स. ठीक है, लेट अस मूव टू द नेक्स्ट स्टैंडर्ड, दैट इज AS 26. अगेन इंटरेस्टिंग स्टैंडर्ड, नाइस स्टैंडर्ड, AS 26 इंटेंजिबल एसेट्स. अब ये स्टैंडर्ड के अंदर एक स्टैंडर्ड मर्ज हुआ, दैट इज नथिंग बट AS 8. AS 8 वाज रिगार्डिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर. मतलब ये जो AS 26 है ना, AS के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के ऊपर अच्छा डिस्कशन किया है. रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर का क्या करना चाहिए एंड सो ऑन. नाउ लेट अस क्विकली कम टू द इम्पॉर्टेंट पार्ट कि भाई ये स्टैंडर्ड में इम्पॉर्टेंट पार्ट क्या है जिसके ऊपर क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है. तो पहले तो मैं बोलता हूँ ये इंटेंजिबल एसेट. इंटेंजिबल एसेट इज नथिंग बट द पार्ट ऑफ पीपी ओनली. पीपी का टेंजिबल पोर्शन इज कवर्ड बाई AS 10. इंटेंजिबल के लिए अलग से स्टैंडर्ड है. अब इंटेंजिबल एसेट के अंदर सेल्फ जनरेटेड इंटेंजिबल एसेट, सेल्फ जनरेटेड इंटेंजिबल एसेट. अब सेल्फ जनरेटेड इंटेंजिबल एसेट के अंदर एक तो होगा इंटरनली जनरेटेड, दूसरा होगा रिसर्च एंड डेवलपमेंट. अभी इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल एसेट के अंदर अगर कॉस्ट सेपरेटली आप मेजर कर सकते हो तो रिकॉग्नाइज करो, एल्स वी जस्ट नीड टू इग्नोर दैट एंड वी कैन नॉट रिकॉग्नाइज बिकॉज इंटरनली जनरेटेड है. जैसे किसी एग्जाम्पल गुडविल का बात करो, अगर गुडविल है सेल्फ जनरेटेड इंटेंजिबल एसेट है, इंटरनली जनरेटेड है, तो सर गुडविल का हम वैल्यूएशन नहीं कर सकते. और वैल्यूएशन कर सकते हैं बट सर वॉट विल बी द कॉस्ट ऑफ द गुडविल, हमारा एक्विजिशन कॉस्ट है वो हम नहीं बता सकते सर, उसकी एंट्री क्या पास करेंगे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते. सो इंटरनली जनरेटेड और अगेन से सेल्फ जनरेटेड गुडविल कैन नॉट बी शोन इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स. ठीक है,
देन सर रिसर्च एंड डेवलपमेंट, अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर ही मेजोरिटी क्वेश्चंस है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट के अंदर दो फेज है, एक है रिसर्च फेज, दूसरा है डेवलपमेंट फेज। अब रिसर्च फेज के अंदर क्या होता है, रिसर्च फेज के अंदर सर वी एक्वायर द न्यू नॉलेज, ऑल टुगेदर न्यू नॉलेज, बराबर है। तो सर रिसर्च फेज में भी खर्चा होता है, बट ये जो रिसर्च फेज के अंदर जो खर्चा होता है वो स्ट्रेट अवे हमें क्या करना है, उसको स्ट्रेट अवे हमें पीएनएल में राइट ऑफ कर देना है, बिकॉज वो टाइम पे जस्ट रिसर्च हो रहा है, कोई इनटेंजिबल एसेट बन नहीं रहा है, कोई इनटेंजिबल एसेट डेवलप नहीं हो रहा है। तो सर रिसर्च फेज का जो भी कॉस्ट होगा, जो भी एक्सपेंडिचर होगा, स्ट्रेट अवे दैट विल गो टू योर पीएनएल। नेक्स्ट इज नथिंग बट द डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, मतलब जो हमने रिसर्च किया है, जो न्यू नॉलेज एक्वायर किया है, उसका एप्लीकेशन करके हमें इनटेंजिबल एसेट को डेवलप करना है। बेस्ट एग्जांपल इज नथिंग बट ऑफ कोविड वैक्सीन। पहले तो रिसर्च किया गया कि भाई ये कोविड कोरोना वायरस है क्या, कैसे होता है, किसको होता है, इसके सिम्टम्स क्या है, अगर कोविड होता है तो उसके बाद आफ्टर इफेक्ट्स क्या है, कैसे पता चलेगा कि भाई ये कोविड हुआ है, एंड सो ऑन। जस्ट पहले रिसर्च किया, डायरेक्टली यू कैन नॉट स्टार्ट मेकिंग वैक्सीन, बॉस फार्मा कंपनी डायरेक्टली वैक्सीन बनाना शुरू नहीं कर सकते, बिकॉज पहले तो बैकग्राउंड पता होना चाहिए कि भाई किस चीज के लिए वैक्सीन बनाना है, कैसे वैक्सीन बनाना है, क्यों वैक्सीन बनाना है, एंड किसके लिए बनाना है, ठीक है। तो पहले तो रिसर्च हुआ कि भाई व्हाट इज दिस कोरोना वायरस इज ऑल अबाउट, एंड देन वो रिसर्च का जो एक्सपेंडिचर था वो तो स्ट्रेट अवे पीएनएल में चला गया, बिकॉज वो टाइम पे तो कोई इंटेंजिबल एसेट बनना शुरू भी नहीं हुआ था, ठीक है। नाउ डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर का मैं बात करता हूँ, तो सर यहाँ पे वैक्सीन बनना शुरू होगा, अभी वैक्सीन भी एक दिन में बन जाएगा, दो दिन में बन जाएगा, नहीं सर, छः छः आठ आठ नौ नौ महीना, एक एक साल निकल जाता है वैक्सीन बनाने के लिए। तो सर इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन सर डेवलपमेंट फेज के अंदर बहुत खर्चा होता है, ट्रायल एंड एरर होते हैं, ट्रायल रन होगा, ये केमिकल के साथ वो केमिकल मिक्स किया जाएगा, बहुत बार फेलियर आएगा, वापस से ट्राई करेंगे, बाद में पहले हम बर्ड्स के ऊपर ट्राई करेंगे वैक्सीन, देन एनिमल्स के ऊपर ट्राई करेंगे, देन ह्यूमन बॉडी के ऊपर ट्रायल करेंगे, एंड सो ऑन। बिकॉज जब वैक्सीन बनाएंगे देन वी हैव टू कीप एन नंबर ऑफ थिंग्स इन माइंड, बिकॉज ये वैक्सीन जनरली सबको सेम ही जाने वाला है, एंड ऑल पीपल आर देयर विद डिफरेंट डिफरेंट डिसीजेस, किसी को डायबिटीज होगा, किसी को शुगर, मतलब वही हो गया डायबिटीज, किसी को लेट अस एग्जांपल बीपी का प्रॉब्लम होगा, किसी को लेट अस एग्जांपल थायराइड होता है, तो ये एग्जिस्टिंग डिजीज के साथ हर एक बॉडी ये वैक्सीन अडॉप्ट करना चाहिए, उसका साइड इफेक्ट नहीं आना चाहिए, ये सारे के सारे इम्प्लीकेशंस को कंसिडर करके ये वैक्सीन बनाया जाता है। तो डेवलपमेंट फेज के अंदर बहुत सारा खर्चा होता है, डेवलपमेंट फेज के अंदर बहुत सारा खर्चा होता है, बिकॉज एवरी ह्यूमन बॉडी इज लिविंग इन डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर ऑल्सो। लेट अस एग्जांपल कोई नॉर्थ में रहता है, कोई राजस्थान में रह रहा है, कोई मुंबई में रह रहा है जहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत है। सो ऑब्वियसली इफ आई एम टॉकिंग अबाउट वैक्सीन द पर्सन इज मेकिंग, जो साइंटिस्ट है, हमें यहाँ पे बैठे बैठे ऐसा लगता है यार अभी तक वैक्सीन आया नहीं, बट they have to cover all the possibilities, all different types of humans, different types of body, and then वो vaccine बनेगा, बराबर है। तो अभी ये जो development phase के अंदर जो भी खर्चा हुआ उसका क्या करना है, उसको हमें capitalize करना है या नहीं करना है, तो simple वहाँ पे चार conditions दे रखी है, but मैं चार condition के जगह में बोलता हूँ एक काम करो ना, recognition criteria देख लो। recognition criteria क्या बोलता है, that it is probable that the future economic benefits associated with the asset will flow to the एंटरप्राइज, मतलब वो पर्टिकुलर इंटेंजिबल एसेट अगर हम रिकॉग्नाइज करते हैं तो उससे ऑर्गेनाइजेशन को फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलेगा, एंड कॉस्ट ऑफ द इंटेंजिबल एसेट कैन बी मेजर्ड रिलायबली, देन एक काम करो वो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को क्या करो, रिकॉग्नाइज करो, एल्स यू हैव टू राइट ऑफ द डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर स्ट्रेट अवे टू द पीएनएल, आपको उसको स्ट्रेट अवे पीएनएल में राइट ऑफ कर लेना है, ठीक है। नाउ इनटेंजिबल एसेट को कैसे राइट ऑफ करना है, अमोर्टाइज करना है, उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। जैसे टेंजिबल एसेट के ऊपर हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं, बराबर है, तो इनटेंजिबल एसेट को हम राइट ऑफ करेंगे, अमोर्टाइज कर रहे हैं। इनटेंजिबल एसेट का लाइफ कैन नॉट बी मोर देन 10 ईयर्स अनलेस एंड अंटिल इट इज प्रूव, सो देयर इज अ रिबटेबल प्रेजम्पशन दैट लाइफ ऑफ द इनटेंजिबल एसेट विल बी 10 ईयर्स ओनली, मतलब अनलेस अंटिल प्रूव इनटेंजिबल एसेट का लाइफ विल बी 10 ईयर्स। अगर 10 ईयर से ज्यादा है इंटेंजिबल एसेट का लाइफ, इट मींस यू हैव टू प्रूव, आपको डॉक्यूमेंटेशन वगैरह सब बताना पड़ेगा किसको, तो ऑब्वियसली ऑडिटर चेक करेगा कि भाई इन लोग ने इंटेंजिबल एसेट का लाइफ 15 ईयर्स कंसिडर किया है, तो क्या उसका लाइफ एक्चुअल में 15 ईयर्स है या नहीं, एल्स इंटेंजिबल एसेट का लाइफ कैन नॉट बी मोर देन 10 ईयर्स। नाउ इंटेंजिबल एसेट को राइट ऑफ कैसे करना है, तो मतलब सर इंटेंजिबल एसेट को राइट ऑफ करना है,
in the ratio of economic benefits which we are going to derive from that particular intangible asset. If we are unable to ascertain the economic benefits to be derived from that intangible asset, then in that particular case, we have to write off intangible asset on straight line method basis. अब मैं बोलता हूँ सर इंटेंजिबल एसेट का लाइफ है 6 years, तो 6 साल में स्ट्रेट लाइन मेथड के बेसिस के ऊपर राइट ऑफ करो. अगर इंटेंजिबल एसेट का लाइफ है 10 years, तो 10 years में स्ट्रेट लाइन मेथड के बेसिस के ऊपर उसको क्या करो, राइट ऑफ करो. ठीक है, लेट मी क्विकली शो यू दिस क्वेश्चन नंबर 1. लॉन्च अ प्रोजेक्ट फॉर प्रोड्यूसिंग प्रोडक्ट इन नवंबर 2008. द कंपनी इनकर्ड रुपीज 30 lakhs टुवर्ड्स रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंसेस अप टू 31st March 2010. Due to unfavorable market condition, the management feels that it is not possible to manufacture and sell the product in the market for next so many years. It means, agar main intangible asset ko recognize bhi karta hoon, so are we going to get the future economic benefits associated with this asset? The answer is no, sir. Hume koi future economic benefit nahi milne wala hai. Mera recognition criteria hi fulfill nahi ho raha hai. I will not recognize. The management hence wants to defer the expenditure write-off to future years. Matlab ye bol raha hai ki expenditure ko hum dheere-dheere P&L mein leke jayenge. Matlab intangible asset bolke recognize karenge. धीरे धीरे इसको अमोर्टाइज करेंगे. द आंसर इज दिस ट्रीटमेंट विच मैनेजमेंट इज डिसाइडिंग टू गिव दैट इज नथिंग बट इनकरेक्ट. एडवाइज द कंपनी एज पर द एप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड. ठीक है, दैट वाज द आंसर फॉर दिस. लेट अस मूव टू द लास्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, दैट इज नथिंग बट AS 29, प्रोविजंस, कंटिंजेंट लायबिलिटीज एंड कंटिंजेंट एसेट. फर्स्ट स्टैंडर्ड जब मैंने चालू किया था, That is AS4. AS4 के अंदर पता था contingencies and events occurring after balance sheet. तभी बोला था कि वहाँ से contingency उठाई और यहाँ पे डाल दिया provisions, contingent liabilities and contingent asset. So let us quickly see what do you mean by provision. Provision is a liability which can be measured only by using a substantial degree of estimation. It involves estimation. पता है हम लोग ने ASFI में भी discuss किया था. That is nothing but change in accounting estimate. वहाँ पे मैंने provision का example दिया था, provision for doubtful debts. बराबर है? ठीक है. प्रोविजन को रिकॉग्नाइज करने की 3 कंडीशन है. पहला, द एंटरप्राइज हैज अ प्रेजेंट ऑब्लिगेशन एज अ रिजल्ट ऑफ द पास्ट इवेंट. प्रेजेंट ऑब्लिगेशन मतलब सर ऑन बैलेंस शीट डेट, ऑन बैलेंस शीट डेट 31st मार्च को ऑब्लिगेशन होना चाहिए. इट इज अ प्रोबेबल दैट एन आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज एम्बोडाइंग इकोनॉमिक बेनिफिट्स विल रिक्वायर टू सेटल द ऑब्लिगेशन. प्रोबेबल मीन्स सर सर्टन, सर्टन, और आई कैन से प्रोबेबिलिटी is more than 50%. Probability of loss is more than 50%. If remember, मैंने आपको एक चार्ट भी दिया था जहां पे मैं बोलता हूँ सर probability of loss, if it is more than 50%, provision create करो. If it is up to 50%, then contingent liability. क्या करना है? Contingent liability दिखाना है. And if it is remote, then we have to ignore. वापस बोलता हूँ. Probability of loss is more than 50%, तो provision create करो. Probability of loss is up to 50%. या तो 50-50, या तो probability of loss is just 20%, 30%, 40%, 50%. So probability of loss is up to 50%, then show it as a contingent liability. If the probability of loss is remote, then we have to ignore. So this is with respect to whether to create a provision or to show as a contingent liability, or we just need to ignore. That is nothing but provision, contingent liability, या तो ignore. Now, here they are saying, प्रोविजन रिकॉग्नाइज करते टाइम इट इज अ प्रोबेबल. अभी जब मैं बोल रहा हूं यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉस इज मोर देन 50%, तो प्रोविजन क्रिएट करना है. बराबर है? सो सर दैट इज नथिंग बट प्रोबेबल लॉस. क्या बोलते हैं उसको? प्रोबेबल लॉस. देन अप टू 50% कंटिंजेंट लाइबिलिटी, दैट इज नथिंग बट पॉसिबल लॉस. क्या लिखा है? पॉसिबल लॉस. सो आई एम रिपीटिंग वन सेकेंड. If the probability of loss is more than 50%, then provision create karna hai, for which we say it is nothing but the probable loss. Then, if the probability of loss is up to 50%, that is nothing but contingent liability karke show karna, that is known as a possible loss. Sir, ho bhi sakta hai, nahi bhi ho sakta hai. But probability of loss is more than 50%, it means sir, it is a probable loss. Certain sir, hoga hi hoga, jiski probability is more than 50%. Theek hai.
A reliable estimate can be made of the amount of the obligation. बोलता है कि सर इट इज अराइजिंग आउट ऑफ पास्ट इवेंट. इट इज नथिंग बट द प्रेजेंट ऑब्लिगेशन अराइजिंग आउट ऑफ पास्ट इवेंट. इट इज प्रोबेबल दैट देर विल बी आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज एम्बोडाइंग इकोनॉमिक बेनिफिट्स will be required to settle the obligation and the reliable estimate can be made of the amount of the obligation. These are nothing but the recognition criteria. ठीक है, contingent liability तो आपको already पता ही है. So you can see contingent liability, there is a possible obligation. There is a possible obligation. अभी मैंने आपको ऊपर बताया सर प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉस इज मोर देन 50%. इट मीन्स इट इज सर्टन लॉस होने वाला. इट मीन्स इट इज अ प्रोबेबल लॉस. तो प्रोविजन क्रिएट करो. प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉस इज अप टू 50%. इट मीन्स इट इज अ पॉसिबल लॉस. क्या करना है सर? कंटिंजेंट लायबिलिटी दिखाना है. बराबर है? तो सर देयर इज अ पॉसिबल ऑब्लिगेशन दैट अराइजेस फ्रॉम द पास्ट इवेंट एंड द एग्जिस्टेंस ऑफ विच विल बी कंफर्म्ड ओनली बाय द अकरेंस और नॉन अकरेंस ऑफ वन और मोर अनसर्टेन फ्यूचर इवेंट्स नॉट होल्ली विद इन द कंट्रोल ऑफ द एंटरप्राइज. अब यहाँ पे और एक लाइन दिया है. अ प्रेजेंट ऑब्लिगेशन दैट अराइजेस फ्रॉम द पास्ट इवेंट बट इज नॉट रिकॉग्नाइज्ड बिकॉज इट इज नॉट प्रोबेबल. प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है बट इट इज नॉट प्रोबेबल दैट एन आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज एम्बोडाइंग इकोनॉमिक बेनिफिट्स विल बी रिक्वायर्ड टू सेटल द ऑब्लिगेशन. इट इज नॉट सर्टेन. तो स्टिल वी विल शो दैट एज अ कंटिंजेंट लायबिलिटी. ठीक है, कंटिंजेंट लायबिलिटी का ट्रीटमेंट क्या करना? तो जस्ट एज अ फुटनोट दिखाना है दैट ऑल यू आर अवेयर. कंटिंजेंट एसेट सर, कंटिंजेंट एसेट को तो हम रिकॉर्ड भी नहीं कर सकते बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, तो उसको कहाँ पे दिखाना? तो सर उसको डायरेक्टर्स रिपोर्ट में जस्ट डिस्क्लोज करना है. क्विकली सी अ स्मॉल क्वेश्चन. आफ्टर वेडिंग इन 2004-05 10 पीपल डाइड पॉसिबली एज अ रिजल्ट ऑफ द फूड पॉइजनिंग फ्रॉम द प्रोडक्ट सोल्ड बाय द एंटरप्राइज. बाप रे बाप, शादी में जाना बंद करना पड़ेगा. लीगल प्रोसीडिंग्स आर स्टार्टेड सीकिंग डैमेजेस फ्रॉम द एंटरप्राइज बट इट डिस्प्यूट्स लायबिलिटी. Up to the date of approval of the financial statement for the year 31st March 2005, the enterprise's lawyers advise that it is probable that the enterprise will not be found liable. Negative statement diya. It is probable that the enterprise will not be found liable. To sir, ye kya ho jayega? Sir, possible loss ho jayega. Kya ho jayega? Possible loss and mujhe contingent liability karke dikhana hai. Kya dikhana hai? Contingent liability. Theek hai, aage. However, when the enterprise prepares financial statement for the year 31st March 2006, अच्छा ये अभी तक केस चल ही रहा है. The lawyers advise that owing to developments in the case, it is probable that the enterprise will be found liable. It is probable that the enterprise will be found liable. Can I say this is nothing but the probable loss? Probable loss. क्या करना पड़ेगा सर? Provision create करना पड़ेगा. ठीक है. So you can see 31st March 2005. यहाँ पे 31st March 2006. There is no present obligation. So no provision is required. Contingent liability करके show करना है. यहाँ पे there is a present obligation. So your provision is recognized. Question number 2. Nice question. Everyone please pay attention. Venu Limited sold 1 lakh vacuum pumps during the year with a warranty condition to make good by repairs or replacement any manufacturing defects reported within 6 months from the date of sale. ठीक है, तो यहाँ पे सर हम वारंटी देते हैं. कितने टाइम को वारंटी देते? तो सर 6 months from the date of sale. रिपेयर करने का या तो रिप्लेसमेंट का. पास्ट एक्सपीरियंस इन दिस रिगार्ड शोड दैट देयर वर नो रिप्लेसमेंट. मतलब पास्ट एक्सपीरियंस देखा तो कभी रिप्लेसमेंट हुआ ही नहीं, तो सर अभी उसका प्रोविजन क्रिएट करने की भी जरूरत नहीं है. ठीक है, आगे. बट माइनर और मेजर रिपेयर्स वर नेसेसिटेटेड टू द एक्सटेंट ऑफ 10% और 5% रिस्पेक्टिवली ऑफ द यूनिट सोल्ड. ठीक है सर, रिपेयर्स के लिए अभी हमें प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा बिकॉज देयर इज अ प्रेजेंट ऑब्लिगेशन. There is a present obligation arising out of past event. Past event मतलब क्या? तो सर sale of vacuum pumps ये past event है. Present obligation क्या है? तो सर हमें warranty provide करना पड़ेगा. सर अगर कुछ भी problem आता है तो हमें सर वो repairs and maintenance करके देना पड़ेगा. तो सर past event is nothing but sale of vacuum pumps. Sir present obligation is nothing but with respect to expense of repairs and maintenance. ठीक है सर. Second condition क्या? It is probable that. अभी एक second मुझे यहाँ बताओ. Probability of loss is what? Sir, probability of loss is more than 50%, up to 50% or remote. Ab, you will be thinking, ki, sir, yahan pe to 10%, 5% diya. Matlab, sir, probability of loss is up to 50%. Toh, ye toh contingent liability ho gaya. The answer is no.
ये 10% और 5% जो दिया है दैट इज नथिंग बट विद रिस्पेक्ट टू क्वांटम, मतलब कितने नंबर ऑफ यूनिट्स में माइनर एंड मेजर रिपेयर्स आ सकता है उसके बारे में दिया है। बट सर माइनर एंड मेजर रिपेयर्स आएगा ही आएगा वो इन लोगों ने यहाँ पे बोल दिया, दैट इज नथिंग बट एफिशिएंसी यहाँ पे लिखा है उन लोगों ने, माइनर और मेजर रिपेयर्स वर नेसेसिटेटेड, मतलब आएगा ही आएगा। सो इफ आई वॉन्ट टू राइट योर probability of loss is 100%, sir ये खर्चा होने ही वाला है, it means it is certain, if it is certain क्या create करना है सर, हमें provision create करना है। अब provision create करना वो पता चल गया, बट अभी कितना create करना है तो उसके लिए मुझे past experience देखना पड़ेगा, तो past experience अगर मैं देख रहा हूँ तो 10% cases में minor repairs आ रहा है, 5% cases में major repairs आ रहा है, तो sir 10% केसेस में माइनर रिपेयर्स, चलो माइनर रिपेयर्स का खर्चा 1000 रुपया, मेजर रिपेयर्स का खर्चा 6000 रुपया, ठीक है। तो सर टोटल कितने वैक्यूम पंप बेचे, 1 लाख, उसके अंदर 10% केसेस में माइनर रिपेयर्स आएगा तो उसका 1000 रुपीज, प्लस वही 1 लाख वैक्यूम पंप में 5% केसेस में मेजर रिपेयर्स आएगा जिसका खर्चा कितना 6000 रुपीज। अगर आप कैलकुलेट करोगे सो यू विल गेट द टोटल ऑफ 400 लाख जिसका मुझे प्रोविजन क्रिएट करना चाहिए। So with this AS 29 is also over. All the very best. Thank you so much. God bless. Bye bye.